Let us start with Vande Mataram. I would request all of you to please stand up on your seats. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Sujana. शीतला सस्य श्यामला मातरम् वंदे मातरम् शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितयामिनी पुल्लकुसुमित द्रुमदल शोभिनी सुहासिनी सुमधुरभाषिणी सुखदां वरदातरम् थैंक यू सो मच प्लीज बी सीटेड टुडे 23 जुलाई 2023 वी मार्क बर्थ एनिवर्सरी ऑफ लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक एंड चंद्रशेखर आजाद Both the leaders were revolutionaries who, with their sheer will and grit, were able to do what everyone thought impossible. Today, in this auditorium, what is considered as incurable by mainstream and accepted as such by society at large is being proven otherwise. So let us start with honoring our chief guest, former Justice Shri Kolse Patil ji. From Maharashtra, I would request Kolse Patil ji to please come. R.R. Fulia ji to please come up. I would request Acharya Manish ji to please come up and honor him. Next, I would like to call up on stage Dr. Ram Adhar Yadav ji, Executive Director, Health Ministry, Nepal, to please come up on stage. And I would request Acharya Manish ji to please honor him. I would like to call up on stage Shri Anil Sharma ji, MLA, Bulandshahar, UP. And to honor him, I would request Dr. Praveen Kumar, IAS and homeopath, to please come up and honor him. Now I would request Shri O.P. Gupta ji to please come up on the stage. And to honor him, I would request Yogesh Mittal ji to please come up and honor him. Now I would request Dr. Gagan Thakur to please come up on the stage. Dr. Biswarup Roy to please Vedika Batra, Professor Dr. Harichandra BP, and Dr. Gurudev to please. Okay. I would also request Dr. Abhishek Gupta, Adhyaksh Ayurveda Federation of India, Dr. Atul Varshne, Member NCISM, Dr. P. Mantri Haryana Sarkar, Shri S.P. Sisodia Ji, Representative Sitapur MP, Dr. Rajendra Prasad, BJP, Dr. Sel, Dr. Bhupender Singh, and Dr. Yashpal Saxena to please come up on the stage. I would also request Mr. Manish Mehta, Director in Charge, HIMSS NCR Meerut,
and board of director, member board of director Gina Sikho Limited, to please come up. I would also request Shri B.K. Prasad ji to please come up on the stage. Shri Satinder Kumar DM, Delhi, to please come up on the stage. We welcome both of them with our heart. Shri R.R. Fulia ji, to please come up on the stage. Ashutosh Mittal ji and Yogesh Mittal ji, to please come up. We also have the book launch, another book launch compiled and curated by Professor Harichandra B.P., Associate Professor, M.S. Ramaiah Institute of Technology, Bengaluru. He has curated Dr. B.R.C.'s 26 books and more than 1,000 videos and compiled it into a comprehensive book named Kukhyat Rogon Ki Chikitsaon Ka Ilaj Biswaroop. Among that, I would and launch this book in Kannada. Thank you so much, sir. Dr. Bipin, Chief Secretary, National Secretary, Vishwa Hindi. Thank you so much. Now, I would request Kolse Patil ji to stay back. Dr. B.G. Kolse Patil is an avid social activist and former Justice of Bombay High Court. He thought he would better serve India through social activity than judiciary. Inspired by the ideology of Jyotirao Phule Sahu Maharaj and Dr. B.R. Ambedkar, he resigned from his job and took to social activism. I would like to invite Justice Kolse here and share his experience with us. Thank you very much. मेरे सब भाई और बहनों और डॉक्टर विश्व चंद्रशेखर आज़ाद के जन्मदिन पर हम यहाँ मिले हैं. क्रांति उनका डीएनए था. डॉक्टर चौधरी का भी डीएनए क्रांति का ही है. मैं हमेशा कहता हूँ कि दुनिया में दो लॉबीज है जो हमें चैन से सोने नहीं देती, रहने नहीं देती. वो एक लॉबी है मेडिकल
फील्ड और दूसरे शस्त्रास्त्र निर्मिति। तो ये शस्त्रास्त्र निर्मिति की बात नहीं हम करेंगे, लेकिन मेडिकल फील्ड की बात करेंगे कि हमारे ये वहाँ कहावत है कि डॉक्टर, मराठी में कहावत है, डॉक्टर जगवतात का नागवतात। मतलब है कि डॉक्टर हमें जिंदा रखते हैं, ये हमको भिखारी बनाते हैं। तो ये कहावत सही मायने में आप सब ने कभी न कभी अनुभव किया होगा। मैं खुद कोविड से बीमार था और डॉक्टर साहब का एक वीडियो देखकर मैंने वो फॉलो किया, उनको फ़ोन किया। मैं और मिसेस हम दोनों ही घर में रहते हैं, मैं अभी 82 साल का हूँ, मिसेस और हम दोनों घर में थे। डॉक्टर साहब ने बोला कि कुछ नहीं लेना, नो मेडिसिन, और जो प्रिस्क्रिप्शन है नारियल पानी है वो सब, डीएपी डाइट हमने शुरू किया और सही मायने जिंदा वापस आए, ये हमारा नसीब है। तो वैसा कुछ नहीं था, लेकिन ये WHO जागतिक कॉन्स्पिरेसी है आप सबको लूटना और लूटने की इजाज़त देना। हमारे डॉक्टर साहब क्या कर रहे हैं? मैं तो हमेशा कहता हूँ कि जो खुद के लिए जीता है वो हमेशा के लिए मरता है, जो दूसरों के लिए जीता है वो हमेशा जिंदा रहता है, यही प्रतीक है चंद्रशेखर आज़ाद। तो डॉक्टर क्या मांगते हैं आपसे? वो बोलते हैं मुझे, मेरे पास मत आओ, तो वीडियो देखो और वीडियो से आप ठीक हो जाएंगे। वो यदि बोलते कि पहले मेरे पास आओ तो बात अलग है। तो मैंने खुद अनुभव किया, मेरे मिसेस को भी कैटरेक्ट था और कुछ था, ये रेटिना था और भी प्रॉब्लम था, ग्लूकोमा के कुछ मालूम नहीं नाम, लेकिन हमने कुछ नहीं किया। डॉक्टर ने बोला वैसे DIP डाइट तो करते हैं, एक्सरसाइज भी करते हैं। डॉक्टर ने बोला उसको, मेरी खुद मेरी बेटी ऑप्थोमोलॉजिस्ट है, MS है, वो भेजती थी डॉक्टर के पास। तो डॉक्टर ने खुद बोला कि आपको आने की ज़रूरत नहीं, आपकी तकलीफ गई है। मैं वैसा वीडियो भी डॉक्टर साहब को भेजा था। ऐसे कई लोग हैं जिनको मैंने, अभी मेरे दोस्त बैठे यहाँ कुलदीप करके, उनका मैं सरनेम भी नहीं जानता, लेकिन उनको तकलीफ हुई तो मैंने कहा जाओ डॉक्टर साहब को मिलो। डॉक्टर ने हिम में उसने अभी उन्होंने अभी कब 3 दिन का कोर्स किया, वो भी करने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन उनको लगा कि नहीं जाएंगे, क्योंकि डॉक्टर ऐसे बोलते नहीं कि हमारे यहाँ आके कोर्स करो और हमें पैसे दो। तो ये जो सेल्फलेस सर्विस है, मैं आपके माध्यम से सबको विनती करता हूँ, सभी मेडिकल फील्ड के लोगों को, अरे आप लूट रहे हैं तो लूटो ना, उनको हम कैसे रोक सकते, हम नहीं रोक सकते, लेकिन जो नेक काम कर रहा है उसके पीछे क्यों पड़े हैं, उनके पीछे क्यों पड़े हैं? और जब हम लोग उनकी ट्रीटमेंट लेके हम कंप्लेन नहीं कर रहे हैं तो आप बाहर के लोग क्यों जलते हैं उनके ऊपर? जलना है, ये जलन है, जरूरत क्या है? तुम तुम्हारा काम करो, हम हमारा काम करेंगे, हमारे डॉक्टर हमारा काम हम सब लोगों को सुखी रखते हैं, तो आपको क्या करना है? लेकिन होता नहीं। ये भारत एक ऐसा ही देश है, एक ही देश है ऐसा, कि जो अभी किसी ने आपने पढ़ा होगा, अभी अभी एक न्यूजीलैंड के लेखक ने लिखा है, ब्रायन करके उसका नाम है, कि बोले भारत जैसा डिसऑनेस्ट और करप्ट देश दूसरा दुनिया में नहीं। और ये हमें लोग ऐसा कहते तो हमको शर्म क्यों नहीं आती? जब कोई अच्छा काम करता है डॉक्टर जैसा तो उसके पीछे हम पड़ने की जरूरत क्या है? और मैं हमेशा कहता हूं कि हम सबने सोचना चाहिए, अभी किसी को दोष देने का देने की जरूरत नहीं है, हो नहीं सकता, दोष देने से कुछ नहीं होता। हम सबने सोचना चाहिए कि यह है, ये हमारे देश के बारे में हमारे मन में खोट क्यों आती है दूसरों? जब हमारे तुकाराम महाराज कहते हैं, कितने मिनट डॉक्टर साहब, कितने मिनट है मुझे, कितने मिनट है बेटा? ठीक है, अच्छा 5 मिनट है मेरे लिए, छोड़ दो, लेकिन मैं संत तुकाराम का एक उदाहरण दे के छोड़ देता हूँ। संत तुकाराम कहते थे कि समाज कैसा होना चाहिए, जैसा कि हम सब एक बॉडी है, बॉडी एक बॉडी, ये हाथ को ईजा
जख्म होती है, ईजा होती है, तो हम दूसरे हाथ को तकलीफ होती है ना। जैसे हम सबको जब ईजा होती है, कुछ तकलीफ में हम लोग है, तो हम दूसरे एक दूसरे के साथ क्यों नहीं देते? उसमें क्या पैसे लगते हैं, उसमें क्या तुम्हारा सेक्रीफाइस होता है? लेकिन हम नहीं करते और हम सोचते हैं कि लो लूटने की संधि है, अभी लूटो उसको। तो मैं आप सबको विनती करता हूँ कि आप सबको बोलते रहो, जो डॉक्टर साहब पर जलते हैं उनको भी समझाओ, तो आप भी उसी मार्ग से चलिए। नहीं चल सकते तो इनको कोसने की क्या जरूरत है? प्रेस कॉन्फ्रेंस लेके यदि कोई किसी को हिम्मत होती तो आता इधर आता, क्योंकि ये तो रिजल्ट दिखाते हैं ना। और हर वो लफ्ज जो भी एक सेंटेंस बोलते हैं वो प्रूफ है, उनके पास प्रूफ है। मॉडर्न प्रूफ होगा, नोबेल पारितोषिक विनर होगा, हमारा पुराना साइंस होगा। वो वाक भट्ट वाक से कहा, डॉक्टर साहब को बड़ा होने में कम इंटरेस्ट है, डॉक्टर साहब को आप सबको मदद करने में ज़्यादा इंटरेस्ट है। इतना बोल के मैं मेरा भाषण ख़त्म करता हूँ। आप सब यहाँ आए, मुझे भी यहाँ आपके परिचय का मौका मिला, मैं आपका सबका आभारी हूँ, डॉक्टर साहब का आभारी हूँ, और मैं वादा करता हूँ। धन्यवाद सर। नाउ आई वुड रिक्वेस्ट श्री अनिल शर्मा जी, MLA फ्रॉम बुलंदशहर, टू प्लीज कम ऑन द स्टेज एंड शेयर हिज एक्सपीरियंस ऑन DIP डाइट एंड HWI थेरेपीज। प्लीज सर। धन्यवाद बहन। आज यहाँ डॉक्टर BRC आचार्य मनीष जी और उनके साथ बहुत सारे नेचुरोपैथ यहाँ पधारे हैं, सभी का स्वागत। और इसी क्रम में बहुत सारे यहाँ पेशेंट्स मरीज जो अच्छे हुए हैं इस सबको करके, उनका भी स्वागत करता हूँ पूरी प्रेस मीडिया का। पर दो मिनट में एक बात मैं कहना चाहूँगा, मेरे पूर्व वक्ता ऑनरेबल जज साहब ने जो बात कही उसी के साथ मैं अपने आप को सबद करना चाहता हूँ। ट्रीटमेंट के नाम पे कि हम आपका इलाज करेंगे, हमें मारने का सामान हमारे शरीर में देने वाले जो लोग हैं उनसे मुक्ति का एक ही रास्ता दिखाया गया है, जो हमारी बहुत पुरानी हमारी परंपरागत एक विधा है, उसमें आयुर्वेद का भी इन्होंने इनकॉर्पोरेट किया है, और बहुत सारे इन्वेंशंस, नए विज्ञान, नई साइंसेस, जिन पे जो इन्वेंशंस हुआ है उसको कुछ की कोई बात ही नहीं करता, उसको इनकॉर्पोरेट करके जो एक इसको बहुत सुंदर इसको स्वरूप देते हुए, प्रारूप देते हुए लोक कल्याण के लिए जो किया है, निश्चित रूप से इस मंच के माध्यम से मैं भूरी प्रशंसा करना चाहूँगा। सारे ऐसी इनकी व्यावहारिक रूप में प्रैक्टिकली देखा है, मैं कैंसर पेशेंट रहा हूँ, और किस प्रकार से जो एलोपैथी की जो विधा है वो किस तरीके से हमें मौत के नज़दीक ले जाती है, और किस तरीके से जो प्राकृतिक चिकित्सा का जो ये जो प्रोसीजर है, जो प्रक्रिया है, किस प्रकार से हमें जीवित रखने के लिए प्रेरित करती है और हमें जीवनदान देती है, उसका मैं स्वयं जीता जागता मैं एक सबूत हूँ। और बहुत सारे आज बहुत सारे पेशेंट्स भी यहाँ हैं, और कुछ लोग प्रेस में, यूट्यूब पे, अन्य माध्यमों में सिर्फ कहते हैं, सबसे बड़ी बात है कि ये कहते नहीं हैं, ये उसको प्रैक्टिकली प्रयोग रूप में दिखाने का भी काम करते हैं, और पूरे देश में लोगों को ठीक करके, उनकी बीमारियों को रिवर्स करके, बड़ी बड़ी असाध्य रोगों को दूर करके इन्होंने ये स्थापित करने का काम किया है कि भारतवर्ष की जो हमारी पौराणिक जो हमारी हमारे हमारे इन्वेंशंस थे, हमारे ऋषि हमारे मुनियों ने जो चीज़ें ढूंढी, आज इस युग में भी, साइंस के विज्ञान के युग में भी कितने प्रासंगिक हैं, और जिसको ये गोरे लोग जिसको इन्वेंशन करके और बड़ा उस पर गर्व करते हैं वो उसके सामने कुछ भी नहीं है। बहुत ज़्यादा समय नहीं लूँगा मैं, पूरी इस टीम को, इस पूरे समूह को मैं धन्यवाद देता हूँ, और सारे ऐसे लोगों को, और मैं तो करता ही हूँ, और जो लोग यहाँ से ठीक होकर के जाते हैं लोक कल्याण के इस मिशन में, वो भी इससे जुड़ें और अन्य लोगों को भी ये बताएं कि अगर जीवित रहना है, स्वस्थ रहना है, अच्छा जीवन स्वस्थ रहते हुए अगर व्यतीत करना है, तो निश्चित रूप से प्रकृति की गोद में हम लोगों को आना चाहिए, और उसको सिस्टमेटाइज करके, चाहे वो डिप डाइट है, चाहे वो और बहुत सारी चीज़ें हैं। बहुत सारे धन्यवाद, आभार, थैंक यू। थैंक यू सो मच सर। नाउ आई वुड, इंडिया एंड नेपाल हैव ऑलवेज बीन कंसिडर्ड एज वन। टू क्रॉस द बॉर्डर्स नो पासपोर्ट और वीज़ा और एनी ऑफिशियल परमिशन इज रिक्वायर्ड। You can simply go through a scooty
or a bicycle. In our HIMSS group of hospitals, one can find patients from all parts of Nepal at any point of time. Today, we have among us Dr. Ram Adhar Yadav, Executive Director, Ministry of Health, Government of Nepal. Our effort is to provide the patients from Nepal the same facilities as provided in HIMSS hospitals. With this hope, Ministry of Health, Government of Nepal, to please come up on the stage and do his presentation. Namaste, all of you, respected chairperson, former Honorable Chief Justice, distinguished guests, dignitaries, media persons, and all the team of Dr. BRC. I express sincere gratitude to Dr. Biswadeep Rai Chaudhary inviting me and share and thoughts our institutions also, which is done such a small research in me. I am also graduate from this land. जितना भी शिक्षा मैं यहीं से पाया हूँ, दिल्ली यूनिवर्सिटी से पढ़ा हूँ, और बहुत अच्छा लगता है. See, Ayurveda or natural system of medicines, and Dr. BRC is doing conglomerations of all these chikitsa paddhati. Ayurveda is also same science. It's all the conglomerations of Veda, Upanishad, religions, सभी को मिला करके आयुर्वेद चिकित्सक भी अपने में प्रैक्टिस नहीं करते हैं. आयुर्वेद के प्रिंसिपल से निकाल करके डॉक्टर विश्व राय जी ने विच इज डेवलप वेरी नाइस प्रिंसिपल दैट इज DIP डाइट. एज यू नो आयुर्वेद आई बिलीव ऑल्सो द डिजीज इज मेनली ड्यू टू आहार विहार. हम खाना बिगाड़ते हैं तब सफरर होते हैं और दोष दूसरे चीज को देते हैं. मॉडर्न मेडिसिन खाते हैं अपना शरीर को बिगाड़ते हैं. हमें इस वजह से पहले प्रेजेंटेशन शुरू करने के बाद डॉक्टर रचना मैडम ने बता दिया है कि नेपाल और भारत के बारे में इट्स ए पॉलिटिकल बाउंड्री ओनली. कल्चरल हमारा सेम है, हेरिटेज सेम है, रिलेशन सेम है, फूड सेम है, हर चीज़ हम सब एक है. बस ओनली वी आर डिवाइडेड बाय पॉलिटिकल बाउंड्री ओनली. तो सफरर भी सेम है, डिजीज भी सेम है. नाउडेज नॉट ओनली भारत, नॉट ओनली सते जा रहे हैं. इसको कैसे रोका जाए? इट्स नॉट ड्यू टू It's not possible by prescribing allopathic medicines. That's why हम सबको सोचना है कि कैसे ये डाइट को DIP डाइट आहार विहार को कैसे आगे बढ़ाए. इसी सेंस में हम एक छोटा सा प्रेजेंटेशन पेश कर रहे हैं विच इज डन इन आवर
इंस्टीट्यूट इधर से एक हाँ दिस इज कॉन्सेप्ट वॉज जनरेटेड डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी विजिटेड आवर इंस्टीट्यूशंस एंड ही गेव लेक्चर ऑन DIP डाइट इन आवर इंस्टीट्यूशंस सो मेनी नेपलीज डॉक्टर पार्टिसिपेटेड ऑन दैट इवेंट्स एंड दे ऑल्सो एक्सेप्टेड वाई नॉट एक्सेप्टेड बिकॉज दिस इज ऑल्सो ए पार्ट ऑफ आयुर्वेदा बट वी अनफॉर्चुनेटली आयुर्वेदा फिजिशियन ऑल्सो फॉरगेटिंग दिज ऑल दिस थिंग नाउ डॉक्टर BRC रिवाइविंग basic core principle of Ayurveda and the principles concept and hypothesis was generated by using DIP diet and Ayurveda medicine to treat the diabetes patient मधुमेह patients हम सब भारत और नेपाल में सब लोग जानते हैं सब लोग को मालूम है डायबिटीज शायद नहीं सुना होगा लेकिन मधुमेह तो सब लोग को मालूम है हमारे चिकित्सा पद्धति में हम सब सब लोग को मधुमेह बोलते हैं So, when you see the incidence of this diabetes is a major worldwide health challenge. Not only individual, sab samaj mein hote rahe, individual ke saath saath gaon, mahalla, sahar, sab affected hote ja rahe. Aur ek IDF ke data ke anusar, 537 million people worldwide suffered with diabetes mellitus. 6.7 million deaths are directly attributed to the diabetes mellitus. Next. Isko, when you talk about the diabetes and Ayurveda, so it is called Madhumeha. As you know, Ayurveda may 20 टाइप्स के मधुमेह कहा गया प्रमेह कहा गया है उसी में एक टाइप्स है मधुमेह मधु मीन्स शहद हनी और जैसे शहद टाइप का मीठा पेशाब पास होने लगे डैट इज मधुमेह हम सिंपल भाषा में बोल सकते हैं एंड इट इज ऑल्सो रिगार्डेड एज ए महारोग इन आयुर्वेदा बहुत बड़ा एंड दिस इफेक्ट If you don't control the diabetes mellitus, it affects from the head to feet of the body. If you don't control by dietary advisory, that affects your central nervous system to locomotory systems. So, Amish, कारण क्या है? What is the reason behind it? Diabetes mellitus बढ़ते जा रहा है So first, enjoying sedentary lifestyles. We are enjoying. We don't follow the regular exercise, which is our heritage. हम खेत में काम करना भूल गए चलना बोलना भूल गए योगा प्राणायाम करना भूल गए हमारा heritage है यहाँ भारत का प्रधानमंत्री सम्मान्य प्रधानमंत्री शायद UN में एक international योगा का नियम रखा शायद उनको सब लोग को प्रणाम करना चाहिए और डैट इज़ ड्यू टू ये योगा से भी हम काफ़ी हद तक डायबिटीज को कंट्रोल कर सकते हैं सो इन्जॉइंग सेडेंट्री हैबिट्स एंड प्लेजर ऑफ स्लीप एक्सेसिवली ब्रह्म मुहूर्त में उठने के हैबिट हम लोग को भूल गए सुबह में तो उठते ही नहीं शायद मुझे लगता है दिल्ली में रहने वाले और लोग बहुत कम उठते हैं नॉट ओनली दिल्ली इन मोस्ट ऑफ द मेट्रो सिटीज जो उठने का समय सूर्य उदय के बाद ही होता है इस वजह से प्लेजर ऑफ स्लीपिंग एक्सेसिवली जो ज़्यादा सोते रहते हैं उनको डायबिटीज होता है टू मच यूज ऑफ योगर्ट एंड इट्स प्रिपरेशंस मैं बहुत प्रसन्न होता हूँ कि BRC डॉक्टर साहब ने हमेशा कहते हैं कि एनिमल बेस्ड डाइट मत लो इट्स कॉज इज डायबिटीज मेलाइटिस नॉट सी द प्रिंसिपल दिस इज ऑल्सो In Ayurveda, if you take excessive milky products, if you take excessive non-veg product, that induce diabetes mellitus. Milk or milky preparations, newly harvested cereals,
नया अनाज हम ज़्यादा नहीं सेवन करना चाहिए. दैट मीन्स नेक्स्ट इज फ्रेश वाइन्स. अल्कोहल को सेवन मत करना चाहिए. इफ़ यू टेक मोर एंड मोर अल्कोहल इट डैमेज योर लिवर एंड इट डैमेज ऑल अवर ऑल बॉडी पार्ट्स ऑल ऑर्गेन्स ऑफ योर बॉडी एंड नॉट ओनली वो इट इंड्यूस डिफरेंट सॉर्ट ऑफ डिजीज ऑल्सो. एक्सेसिव यूज ऑफ जैगरी. उस टाइम सफ़ेद चीनी का कंसेप्ट नहीं था. जैगरी का कंसेप्ट था, गुड़ का कंसेप्ट था. गुड़ तो चीनी से तो बहुत सुपीरियर है. इवन दो पहले ज़माने में तो गुड़ ने चीनी का नहीं मिलने के बावजूद जैगरी दे आर यूजिंग द जैगरी दैट इन फॉर्म ऑफ द शुगर. सो इफ यू टेक हम ज़्यादा जैगरी प्रोडक्ट लेने से भी डायबिटीज हो सकता है. और कफज कफ कारक चीज़ हर जो ठंडा होता है, फ्रिज का आइटम होता है, उसकी वजह से डायबिटीज मेलाइटिस होने की संभावना ज़्यादा होते हैं जी. व्हाट वी डिड टिल द पेशेंट डीआईपी डाइट एंड जीके डिकॉक्शन. एज यू नो मुझे लगता है कि सब लोग को मालूम होगा ये गुडुची गिलोय जिसको हम कहते हैं. काकमाची काकमाची सोलानम निग्रम हर घर घर में सबको खेतों में भी मिलता है. कुटकी और खदीर कत्था ये चारों ड्रग का क्वाथ कसाय पिलाया पेशेंट को एलॉन्ग विथ डीआईपी डाइट. देखिए बैक करिए सी द डीआईपी डाइट का मेन जो डॉक्टर विश्व राय चौधरी उनके कंसेप्ट में आधारित है वही प्रयोग किया है डीआईपी डाइट में. और हर पेशेंट को दिया है मॉर्निंग में, ब्रेकफास्ट में, डिनर लंच में और डिनर में एज प्रिस्क्राइब बाय डॉक्टर विश्व राय चौधरी. यू नो बेटर डीआईपी डाइट ऑल ऑफ यू. नेक्स्ट क्या है इसका जस्टिफिकेशन व्हाई वी सिलेक्टेड दिस टॉपिक ओनली. सो अनकंट्रोल्ड डायबिटीज मेलाइटिस बहुत सारा पेशेंट ऐसा है कि देखा गया है कि बहुत सारा मेडिसिन लेने के बावजूद भी डायबिटीज कंट्रोल नहीं हो रहा है, कंट्रोल ही नहीं है. बहुत साइड इफेक्ट देते हुए बहुत साइड इफेक्ट होते रहते हैं तब भी कंट्रोल नहीं करता है कोई भी मेडिसिन. सो कंट्रोल बाय डीएम डिस्पाइट ऑफ यूजिंग ए मॉडर्न मेडिसिन आर इंक्रीजिंग डे बाय डे. इवन इंसुलिन इवन लॉट ऑफ ओरल हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट दे आर टेकिंग इवन दो डायबिटीज नॉट कंट्रोल. सो रिसेंटली मोर रिसर्च इन फोकस ऑन डीआईपी डाइट एंड आयुर्वेदा मेडिसिन एज वेल. व्हाई दिस रिसर्च बिकॉज ऑल आहार इज सेफ एंड आयुर्वेदा मेडिसिन इज नॉन टॉक्सिक. सो वी अटेम्प्ट टू इंटीग्रेट अप्रोच ऑफ डीआईपी डाइट एंड जीके थ्री डिकॉक्शंस. जीके थ्री मीन्स इसमें गिलोय और तीन कौ वाला चीज आता है इस वजह से हम जीके नाम दिया है इसको. सी कौन बोया कस्ता हम बैक करें वो पॉइंटर वो हो गया. हाँ चलाने आप ठीक है वो रखिए. नेक्स्ट करिए था नेक्स्ट नेक्स्ट. सो फर्स्ट ऑब्जेक्टिव टू एक्सेस इफेक्ट ऑफ डीआईपी एंड जीके थ्री का साइज इन ट्रीटमेंट ऑफ द मधुमेह. और स्पेशल ऑब्जेक्टिव जो हमने बनाया है नेक्स्ट करिए to find out whether discontinuing the allopathic medicines and being on a particular plant-based diet can manage the diabetes. बहुत सारा patients को जितना भी allopathic medicine देने के बावजूद भी diabetes control नहीं होता है. इस concept के आधार में हम ये दे सकते हैं तो बहुत सारा patient को हम दूसरे तीसरे दिन से जैसे BRC डॉक्टर साहब ने अपना सेंटर में कर रहा है. मुझे आचार्य मनीष से बात हो रहा था कि वो लोग भी ऐसे करते हैं अपना सेंटर में. वो लोग सब पेशेंट को कंप्लीट स्टॉप करके
डाइटरी पैटर्न में रख के ठीक कर रहे हैं, लेकिन उस टाइम हम सब टोटली डाइट के साथ साथ आयुर्वेदिक मेडिसिन दिए पेशेंट में टू इवेल्युएट द क्लिनिकल कैरेक्टरिस्टिक्स बायोकेमिकल पैरामीटर्स। इतना नहीं, हम तो पेशेंट को, हर पेशेंट को दिन में 4 बार ब्लड शुगर चेक किए अपने सेंटर में, DIP डाइट एंड आयुर्वेदा डिकॉक्शंस काम कर रहा है कि नहीं, ये कैसा है, और बायोकेमिकल चेंजेस शरीर में क्या क्या आता है इन दिस नेक्स्ट। सो दिस इज बेसिकली नेक्स्ट रेंडमाइज कंट्रोल ट्रायल नेक्स्ट। सो डायग्नोसिस क्राइटेरिया जिस व्हिच आई फॉलो टू ट्रीट द पेशेंट ऑफ डायबिटीज मेलाइटस HbA1c वी कंसिडर्ड HbA1c 6.5 एंड ग्रेटर देन 6.5 एज ए डायबिटीज पेशेंट्स एंड इन फास्टिंग ब्लड शुगर लेवल इज मोर देन 126 एंड 2 आवर्स प्लाज्मा ग्लूकोज इज मोर देन 200 पर डेसीलेटर्स एंड रैंडम ग्लूकोज इज मोर देन 200 पर डेसीलेटर एज पर द गाइड ऑफ द ADA अमेरिका डायबिटीज एसोसिएशन। दिस इज डायग्नोस्टिक नेक्स्ट। इंक्लूजन क्राइटेरिया इन रिसर्च वी इंक्लूडेड 30 to 75 ईयर्स ऑफ द पेशेंट्स इन आवर रिसर्च पेपर रिसर्च। एक्सक्लूजन दोज हु आर टेकिंग, बेसिकली इंसुलिन को हम एक्सक्लूड किए थे, लेकिन बहुत सारा क्लिनिकल प्रैक्टिस में इंसुलिन वाले पेशेंट को भी हम ये मतलब ये DIP डाइट एंड GK3 डिकॉक्शन देने के बावजूद इंसुलिन उसको हम बंद करवा दिए, लेकिन तब भी रिसर्च में डाटा लेने के समय में हम इंसुलिन वाला पेशेंट को एक्सक्लूड किया था इसमें। प्रेग्नेंट एंड नर्सिंग वुमेन डायबिटीज रिलेटेड कॉम्प्लिकेशन जिसको है और एंड इन सीवर इम्यून डिफिशेंसी पेशेंट पार्टिसिपेशन इन अदर क्लिनिकल ट्रायल हॉस्पिटलाइजेशन विथ हाइपोग्लाइसेमिक एपिसोड एंड रिसेंट मेजर सर्जिकल प्रोसीजर ऑल दीज पेशेंट्स आर एक्सक्लूडेड फ्रॉम आवर रिसर्च नेक्स्ट नेक्स्ट। सो वी अलॉटेड 134 पेशेंट्स एंड इन दैट इन इंटरवेंशनल ग्रुप्स वी इंक्लूडेड 53 पेशेंट्स एंड इन कंट्रोल ग्रुप इन 54 पेशेंट्स एंड इन दिस इन इंटरवेंशनल ग्रुप वी कंप्लीटेड 53 पेशेंट्स एंड GK3 प्रिपरेशंस। आप सभी को मालूम है कि क्वाथ कैसे बनाया है, घर में कसाई कैसे बनाता है, काढ़ा कैसे बनाता है, सेम प्रोसीजर वही फॉलो किया है और ये चारों मेडिसिन्स का काढ़ा बना करके पेशेंट को 96 ml सुबह शाम देते थे और DIP डाइट अलॉन्ग विथ DIP डाइट नेक्स्ट प्रोसीजर। फ्रॉम ये सब इन पेशेंट रख करके हमें उपचार किए, पेशेंट को रिसर्च किए और Day 1 to 12 weeks तक पेशेंट को हम HbA1c के लिए हाइपोग्लाइसेटेड HbA के लिए हम पेशेंट को अपने सुपरविजन में रखें नेक्स्ट। सी बेसलाइन लैबोरेटरी टेस्ट एंड साइन एंड सिस्टम एनालिसिस के साथ साथ ईच एंड एवरी पेशेंट्स को दिन में 4 बार ब्लड शुगर नापते थे 7 डेज के लिए, बिकॉज यू डॉक्टर BRC ऑल्सो फॉलोइंग 7 डेज प्रोसीजर आई थिंक इन हिज इंस्टीट्यूशंस। वी फॉलो द सेम्स एंड डेली 4 times वी एग्जामिन द ब्लड शुगर लेवल्स नेक्स्ट। अलॉन्ग विथ ब्लड शुगर लेवल्स प्राइमरी आउटकम ऑफ दिस रिसर्च टू रिड्यूस द हाइपोग्लाइसिड hemoglobin levels and secondary outcome our research is fasting blood sugar PPG CBC lipid profile all these blood parameters ko normal rakhna hai aur next results next if you see here basically female patient par zyada participant mujhe hum log ko mila tha us time और एज ग्रुप 50 से 70 तक के एज ग्रुप का पेशेंट डायबिटिक हिस्ट्री उन लोग को 10 ईयर्स का 5 to 10 ईयर्स का डायबिटीज हिस्ट्री सारा पेशेंट को था। मोस्ट ऑफ द पेशेंट मेटफॉर्मिन आप सब लोग को मालूम है कि
बहुत सारा पेशेंट इनिशियल स्टेज में दे यूज टू टेक मेटफॉर्मिन मेडिसिन, सो 27% पेशेंट यूज टू टेक मेटफॉर्मिन मेडिसिन, सल्फोनाइल यूरिया 13% एंड अदर मेडिसिन 11% पेशेंट्स, एंड ऑल्सो हाइपरटेंसिव 14% एंड कोलेस्ट्रोल के लिए जो पेशेंट जो सेवन करते थे वो 18% मेडिसिन सेवन करते थे उस टाइम. नेक्स्ट और एवरी 4 से 6 आवर में हम सबको वाइटल चेक करते थे. नेक्स्ट सी द बेस लाइन एंड आफ्टर 120 डेज रिमार्केबल रिडक्शन ऑफ द ग्लाइकोसाइलेटेड HP इन कंट्रोल ग्रुप इंटरवेंशनल ग्रुप ऑफ द पेशेंट्स आफ्टर यूजिंग दिस GK3 डिकॉक्शंस एंड DIP डाइट. नेक्स्ट एंड इन बेस लाइन फास्टिंग ब्लड शुगर्स वी टेस्टेड फ्रॉम Day 1 to 7 days, you see remarkable reductions of the fasting blood sugar level in interventional group by using the DIP diet and GK3 decoction, or you can say Ayurvedic decoctions. Next. See. And also, body mass index भी reduce हो गया. ब्लड प्रेशर्स भी कंट्रोल हो गया, पेशेंट को डिसलिपिडीमिया भी कम हो गया. ये बहुत अचम की बात है. मर लोग वंस दी शुगर इज कंट्रोल, कोलेस्ट्रोल कंट्रोल हो गया, HDL, LDL सब कंट्रोल हो गया. नेक्स्ट सी डिस्कशंस में नेक्स्ट. सो इट वॉज ए रैंडमाइज कंट्रोल ट्रायल, first integrated approach of DIP and Ayurveda medicines in context of Nepal, and we find good results by using DIP diet and Ayurveda decoctions in our hospitals. And hospital admitted study participating accessibility to close monitoring and good compliance. Kabhi limitations thora isme kya tha ki long term 3 मंथ के स्टडी बस था ये हमारे पास, लेकिन इसमें कोई शरीर में विटामिन B12 का डिफिशेंसी हुआ कि अदर सॉर्ट ऑफ डिफिशेंसी हो गया ये चेक नहीं कर पाए, ये हमारे पास लिमिटेशंस है इसमें रिसर्च के. नेक्स्ट कंक्लूजन्स में DIP डाइट एंड GK3 डिकॉक्शंस, यू कैन से द आयुर्वेदा डिकॉक्शंस वॉज फाउंड टू बी इफेक्टिव ग्लाइसेमिक कंट्रोल एवं द Type 2 डायबिटीज पेशेंट्स, and our effective DIP approach can be applied type 2 diabetes mellitus. Sometimes what happens by using the DIP diet, if the sugar is not controlled, multiple approach of Ayurveda you can apply to treat the diabetes patient also, in the sense of by using the Ayurveda decoctions or Ayurveda medicines, definitely treat the diabetes patients, and सभी medicines को आप बंद करवा सकते हैं, taper करवा सकते हैं, last में stop करवा सकते हैं by using Ayurvedic medicines also. Next. Thank you. Thank you, sir, for your wonderful presentation. Now I would request Shri R.R. Fulia ji, retired IAS officer and presently Vice Chancellor of Chaudhary Devilal University, Sirsa, Vice Chancellor Guru Jambeshwar University of Science and Technology, and Chairman of Maharaja Agrasen Medical College, to come up on the stage and honor Dr. Ram Adar Singh with a memento.
थैंक यू सर। थैंक यू सो मच सर। नाउ आई वुड रिक्वेस्ट डॉक्टर विश्वरूप रॉय चौधरी टू कम अप ऑन द स्टेज एंड प्रेजेंट हिज स्पीच। थैंक यू, थैंक यू, धन्यवाद। थैंक यू, थैंक यू। वंदे मातरम साथियों, धन्यवाद सर। थैंक यू, थैंक यू, धन्यवाद। आप सबका स्वागत है आज के कार्यक्रम में, और हमारे चीफ गेस्ट और हमारे मित्र सामने फॉर्मर हाई कोर्ट जज जस्टिस कोलसे पाटिल जी एंड माय डियर फ्रेंड्स, अभी जो मैंने बोला, जो आपने अभी बोला, वंदे मातरम, 1947 से पहले ये बोलना क्राइम था, और इसमें कई लोग जेल जाते थे, जेल जाने का प्रावधान था। और 1947 के बाद जब आज़ादी मिली, उसके बाद से आप आज़ाद हैं वंदे मातरम बोलने के लिए। लेकिन अब मैं जो बोलने जा रहा हूँ, एक क्राइम मैं अभी करने जा रहा हूँ, किडनी फेलियर, डायबिटीज़ टाइप 1, थैलेसीमिया, कैंसर, हार्ट डिजीज़ क्योर हो सकता है, क्योर होता है। अभी आप पिछले एक मिनट में जो देख रहे हैं, जिसे अब वो कानून की नज़र में एक क्रिमिनल है, यानी कि मैंने उल्लंघन किया ड्रग एंड मैजिक रेमेडी एक्ट 1954 का। ये वो एक्ट है जो 1940 में अंग्रेजों ने बनाया था, ड्रग एक्ट, जो 1930 में उन्होंने इनिशिएट किया था कि कुछ ऐसा किया जाए कि आयुर्वेद को दबाया जाए, देश से निकाला जाए, और जो भी आयुर्वेद के प्रैक्टिशनर हैं उन्हें जेल भेज दिया जाए। तो इस तरह से 1930 से 1940 चला, फिर ड्रग एक्ट को लागू कर दिया गया, और अंग्रेजों के जाने के बाद ड्रग एक्ट बन गया, ड्रग एंड मैजिक रेमेडी एक्ट, यानी कि नाउ आई एम ऑलरेडी ए क्रिमिनल एंड ऑलरेडी ये केस चल भी रहा है, ड्रग एंड मैजिक रेमेडी एक्ट मेरे खिलाफ। तो अब आपने अभी देखा प्रेजेंटेशन ऑन द DIP डाइट बाय हेल्थ मिनिस्ट्री, गवर्नमेंट ऑफ नेपाल, और इससे पहले भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने DIP डाइट पे क्लिनिकल ट्रायल किया, वो भी रैंडमाइज कंट्रोल ट्रायल था, और उसके भी नतीजे ऐसे ही कुछ थे। ये डायबिटीज़ पे है, वो हड्डियों की बीमारी पे था, थायराइड पे था, उसके नतीजे भी इतना ही उनमें जो कंट्रोल ग्रुप और इंटरवेंशन ग्रुप में इतने ही लोग थे। तो इससे ये क्लियर होता है, ठीक तो हो सकता है, क्योर हो सकता है, लेकिन वो बोलना अलाउड नहीं है। और अब एक और बार दोबारा से मैं क्राइम करने जा रहा हूँ, ड्रग एंड मैजिक रेमेडी एक्ट, यानी कि मैजिक करने जा रहा हूँ। मैजिक के लिए जो लोग मुझे ऑनलाइन सुन रहे हैं इस वक्त, या TV में देख रहे हैं, ये लाइव है साधना चैनल पे, ये लाइव है अभी सुदर्शन न्यूज़ पे, या ऑनलाइन में जो देख रहे हैं, आपको अगर किताब अभी लेनी है तो आप किताब इस लिंक में जाके इसी वक्त डाउनलोड कर सकते हैं, इस वक्त साथ साथ पढ़ सकते हैं। और आप सब जो फिजिकली यहाँ पे हैं, आई एम श्योर आपके हाथ में किताब आ गई है, और किताब के साथ साथ एक मैजिक पेन भी आ गया होगा, ये पेन अपने हाथ में ले लीजिए। ड्रग एंड मैजिक रेमेडी एक्ट तो एक मैजिक होने वाला है, यानी कि ये एक्ट एक बार फिर से टूटने वाला है। इस वक्त स्विच करता हूं। ये क्लोज लेना है, आप कैमरामैन इतना क्लोज कीजिए कि ये पेन ठीक से देख पाएं, आप दिखा पाएं। क्लोज आगे आ जाओ। कैमरामैन यहाँ पे,
जो जूम पे हैं, जो इससे कनेक्टेड है, इसमें चाहिए मुझे। आई नीड द कैमरा हियर। आ जाएगा, जिसको नहीं मिला वो मिल जाएगा, डोंट वरी, डोंट वरी। ये ऑनलाइन के लिए कौन ले? आप हैं तो करते क्यों नहीं आप? देखिए यहाँ पे बड़ा सिंपल है, आपके हाथ में सुख पेन है, आप में से अभी जो आपसे बातचीत हो रही थी, तो काफ़ी सारे पार्टिसिपेंट्स आप में से सब DIP डेट जानते हैं और DIP डेट के बारे में जानते हैं, लेकिन कई सारे पार्टिसिपेंट ऐसे बोलते हैं कि कोई DIP डेट खाना ही नहीं चाहता और फिर भी ठीक होना चाहता है। तो अब ये पेन है, जिस पेन से आप देखेंगे, आई कॉल इट अ सर्केडियन पेन। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसको क्लोज कीजिए ताकि स्क्रीन पर देखें, मैं इसको इधर आ जाता हूँ। यू हैव टू वॉच द स्क्रीन, आप थोड़ा इधर आ जाइए, इस तरफ आइए, एंड आप अगर देखें जितना क्लोज हो सकता ताकि इसको पढ़ पाएं, आप पढ़ पाएं, और क्लोज कीजिए, और क्लोज कीजिए, सो दैट पीपल आर एबल टू रीड। यहाँ पे आप देख रहे हैं एक टाइम स्केल है, मिडनाइट से लेके अगले दिन 24 घंटे का टाइम स्केल है, टाइम स्केल है। और यहाँ पे चार रिंग है, इन रिंग को मैं सेट कर रहा हूँ, जिसमें लिखा है FOOD। इफ़ यू कैन रीड, दिस इज वॉट इज रिटन, FOOD। अब यानी कि FOOD को आप एक साथ जोड़ेंगे तो दैट बिकम्स द फूड। ये फूड लिखा हुआ आपको दिख रहा है स्क्रीन पे, अपने पेन पे। इमेजिन कीजिए ये टोटल अमाउंट ऑफ फूड है जो 24 घंटे में आप खाते हैं, वो 1 किलो हो सकता है, 2 किलो हो सकता है, फूड में जो भी चीज़ आप खाते हैं वही मान लीजिए टोटल जितना खाते हैं वो FOOD इतना खाते हैं। अब ये जो टोटल फूड आप खाते हैं, मैं वो क्या खाते हैं, वो DIP डाइट लेते हैं, कौन सी डाइट लेते हैं, इस पर मैं बात नहीं कर रहा हूँ। ये फूड दिन में कौन से टाइम पे खाते हैं उस पर निर्भर होगा कि आप बीमार होने वाले हैं, बीमार रहने वाले हैं, या बीमारी आपकी ठीक होने वाली है। अगर इस फूड को मैं टाइम के अनुसार शिफ्ट करता रहूं तो वो शिफ्टिंग डिसाइड्स कि आपकी बीमारी के स्टेटस क्या होगा। फॉर एग्जाम्पल सनसेट शाम को मान लो 6 बजे होता है, 6 बजे के बाद इस फूड को मैं रख दूं कि आप ये डिसाइड करें कि मैं यही वाला फूड पूरा खाऊंगा, लेकिन सुबह से रात तक मैं जो खाता हूं वो सुबह से रात तक ना खा के रात के 6 बजे के बाद मैं खाना शुरू करूंगा, और यही 2 किलो फूड मैं ये ब्रेकफास्ट लंच डिनर 6 बजे के बाद मैं खा के ख़त्म कर दूंगा, रात के 10 बजे तक, 12 बजे तक, 2 बजे तक। आपने फूड चेंज नहीं किया, आपने क्वांटिटी चेंज नहीं किया, आपने सिर्फ टाइम जोन चेंज कर दिया, आपने शाम को खाना शुरू कर दिया। या आप यूं मानिए कि मैं आधा फूड जो है सुबह 6 बजे से पहले खा लूंगा और आधा शाम के 6 बजे के बाद खा लूंगा। आपने ये दो रूइंग रिप्रेजेंट 50% ऑफ द फूड, एंड बाकी पहला दो रूइंग FOOD ये रिप्रेजेंट 50% ऑफ द फूड। तो आपने डिसाइड किया कि सुबह 6 बजे से पहले मैं खाऊंगा, शाम के 6 बजे के बाद खाऊंगा। अगर ऐसा कोई कर दे, जो कि शिफ्ट वर्कर होते हैं वो ऐसे ही कुछ खाते हैं क्योंकि उनको शिफ्ट में जाना पड़ता है, दिन भर सोते हैं तो रात को खाते हैं, या फिर जो IT के प्रोफेशनल है वो भी रात को खाते हैं, जो TV के एंकर है वो भी कई बार रात को खाते हैं, दिन में उतना नहीं खाते। ये जो आप देख रहे हैं, अगर आप DIP क्यों ना खाएं, दिस कैन गिव यू कैंसर, दिस कैन गिव यू हार्ट डिजीज। आपने सिर्फ टाइम को चेंज कर दिया, टाइम एज डिजीज और टाइम एज मेडिसिन। जितना आप फूड को सनलाइट के अलावा शिफ्ट करते हैं आगे एंड पीछे, उतना आपकी बॉडी बीमार होती रहती है, उतना आप कैंसर के करीब जाते हैं, किडनी फेलियर के करीब जाते हैं, उतना ही आप डायबिटीज़ एंड हाइपरटेंशन के करीब जाते हैं। तो सिंपल, जब कोई मेरे पास आता है तो पहले तो मैं ये बताता नहीं DIP डाइट कौन सा डाइट। सिंपल रूल, अगर किसी को ये एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हैं, आप में से बहुत लोगों को पता ही है, दोज़ हू फॉलो अस, कि अगर आपको डायबिटीज़ है, अगर आपको हाइपरटेंशन है, अगर कोई मोटा है, अगर किसी को थायराइड है, अगर किसी को बॉडी पेन है, सिर्फ आपको इतना करना है कि 8 बजे के बाद, इसको मैं स्लाइड कर रहा हूँ और जहाँ पे टाइम 8 बजे का दिख रहा है उसके बाद मैंने FO को रख दिया कि मेरे पूरे 24 घंटे का आधा फूड मैं 8 से 12 के बीच में खा लूँगा। वो 8 से 12 में क्या खाएंगे, वो आप वही खाइए जो खा रहे हैं, रोटी सब्जी दाल चावल उल्टा सीधा जो भी,
8 से 12 के बजे के बीच में मैं 50% फूड खा लूँगा और बाकी जो 50% उसका आधा लंच में करीब 2 बजे और बाकी मैं 6 बजे डिनर में खा लूँगा. दिस मीन्स आई एम गोइंग टू फिनिश माई डिनर बिफोर 6 PM. जैसे ही आपने ये सेटिंग कर दी अपने पेन में, अपने लाइफस्टाइल में, आप देखेंगे विद इन ए वीक्स टाइम, एक हफ्ते में, आपका ब्लड शुगर, आपका ब्लड प्रेशर वो ड्रॉप होने लगेगा, आपका पेन कम होने लगेगा, आपके बॉडी में स्वेलिंग वो कम होने लगेगी, आपकी एनर्जी लेवल वो बढ़ने लगेगी. आपने खाना नहीं बदला, आपने सिर्फ खाने की टाइमिंग को बदली, यानी कि द 50% ऑफ फूड टू बी ईटन बिटवीन 8 to 12, राइट. और उसके बाद बाकी 50% को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं. एक पार्ट को आपने खाया लंच में जो कि 2 बजे हो सकता है, एक पार्ट को आपने 6 बजे खा लिया. आप अगर हमारे हॉस्पिटल आएंगे हिम्स हॉस्पिटल में तो ये रूटीन है, यानी कि हमें ये पता है वो पेशेंट किसी भी चीज़ का मरीज क्यों ना हो, कैंसर का हो, हार्ट का हो, बस उसको इस हिसाब से खाना देना है. और जैसे ही हिसाब से खाना देंगे और ऐसा एक हफ्ता करेंगे तो हर दिन वो बोलेगा कि मेरी भूख बढ़ रही है, हर दिन बोलेगा मेरा पेन कम हो रहा है, उसका एक्सेस कहीं फ्लूड डिपॉजिट है तो वो विजिबली दिखेगा कम होना. तो दिस बिकम्स टाइम एज मेडिसिन. तो थैंक यू. अब आपको सिर्फ इतना करना है कि स्टेथोस्कोप गले में लटकाने की जगह इस पेन को जेब में रखना है. द ओनली थिंग यू हैव टू डू, राइट. तो यानी कि ठीक होना, ठीक रहना बहुत आसान है, उसके लिए पैसा भी खर्च नहीं करना है. हम ये भी नहीं बोल रहे हैं कि आप ये मत खाओ और वो खाओ, हम सिर्फ इतना बोल रहे हैं खाने का टाइम अगर ऐसा करते हैं तो ऑटोमेटिकली हमारा जो सर्कैडियन रिदम बॉडी का वो ठीक होने लगता है. अब इसको शिफ्ट कर सकते हैं, वो अपने आप ही ठीक होने लगता है. और जब वो अपने आप ठीक होने लगता है तो बॉडी में जो कैंसर था, जो हार्ट डिजीज था, वो कम होने लगता है. कैसे कम होता है, कैसे पता चलेगा, आपके सवालों के जवाब अभी आगे मिलेंगे. दिस इज़ द नोबेल प्राइज़ विनिंग साइंस जो 2017 का है, मैं उसी की बात कर रहा हूँ. हालांकि ये 2017 से पहले आयुर्वेद में ऑलरेडी सदियों पहले लिखा हुआ है, लेकिन उसको लिखा तो है वो अपनी जगह पे, उसको ज़िंदगी में हमें लिखना है, ज़िंदगी में ढालना है. तो पहला तो यही हुआ कि आप सबके पास ये सर्कैडियन पेन आ गया है. आपको कोई बोले मैं बीमार हूँ, ये पूछने की ज़रूरत नहीं कौन सी बीमारी है, कब से है, हिस्ट्री की कोई आवश्यकता नहीं है. सिर्फ उसको बोलना है यू हैव टू ईट बिटवीन द ब्रैकेट ऑफ 8 AM to 6 PM, राइट. क्या ये ज़िंदगी भर करना है, जब तक ठीक रहे तब तक करना है, जब तक ठीक ना हो एक हफ्ता, दो हफ्ता, तीन हफ्ता. व्हेन योर सिम्टम आर गॉन, व्हेन योर मेडिसिन आर गॉन, आप बिल्कुल ठीक हैं, तो इसको थोड़ा और फ्लेक्सिबल कर सकते हैं 8 AM to 8 PM कि जो भी मैं खाऊंगा इसके बीच में ही खाऊंगा और उसके अलावा कुछ नहीं खाऊंगा. 12 घंटे आपने खाया और 12 घंटे नहीं खाया, राइट. तो हम अपने हॉस्पिटल में क्या करते हैं, 2 रूल लगा देते हैं. पहला रूल कि भाई हम ये टाइम एज मेडिसिन, एंड सेकेंड द DIP डाइट, जिसको आप ऑलरेडी जानते हैं, जो आपने देखा प्रेजेंटेशन भी. ये दोनों अगर एक साथ कर लें, राद एंड सेइंग कि भाई कुछ भी खा लो उस 8 घंटे के ब्रैकेट में, हम अगर ये भी जोड़ दें कि DIP डाइट ही खाओ लेकिन वो इस ब्रैकेट में खाओ, एंड देन मैंने देखा है कि 90% लिटरली 90%, जिसमें से बहुत सारे पेशेंट आज यहाँ पे हैं जो अभी बताएंगे, 90% ऑफ द पेशेंट, 90% ऑफ द बीमारियाँ इतने से में ही गायब होना शुरू हो जाती है. एंड यू सी द इफेक्ट विद इन द फर्स्ट वीक, एक हफ्ते के अंदर ही. तो जो अभी क्लिनिकल ट्रायल यहाँ हुआ था, राइट, जो अभी डिस्कस हुआ था, ये सारी चीज़ें यानी कि अब 2 देशों के गवर्नमेंट ने देखा, लेकिन वो देखने के बाद हुआ क्या, ये सिर्फ किताबों में है, राइट. इसको जग जाहिर नहीं कर रहे, इसको पब्लिसाइज नहीं कर रहे, बल्कि कोई अगर पब्लिसाइज करके करे बोलेगा कि ये ठीक हो सकता है, ठीक हो रहा है, तो उसके ऊपर भी कानून लगा रहे हैं. आप जानते हैं कि आज का जो कार्यक्रम है, इस कार्यक्रम की एड कल और कई सारे दिन हमने, हमारे आचार्य जी ने कई सारे फुल पेज ऐड दिया, फ्रंट पेज ऐड दिया, ये कल का ऐड है, परसों का ऐड है, अलग अलग अखबार में. एक अच्छी चीज़ जो फ्री में अवेलेबल है वो लोगों तक पहुंचाने के लिए खुद का पैसा खर्चा करके इतना बड़ा ऐड देने की आवश्यकता कैसे पड़ गई, जबकि अपेरेंटली तो गवर्नमेंट को, सरकार को, लोगों को चिंता है कि लोग ठीक हो जाएं, ये तो ऑटोमेटिक हो जाना चाहिए, राइट. यहाँ इस कार्यक्रम से पहले भारत में जितने भी हेल्थ अथॉरिटीज़ हैं उन सबको हमने पोस्ट, ये स्पीड पोस्ट का सारे मेरे पास ये एक्नॉलेजमेंट्स हैं, हमने भेजा ईमेल करीब 5,000 भेजे कि इंसान ठीक होने के लिए. देखिए आज जयंती है, चंद्रशेखर आज़ाद जयंती है, बाल गंगाधर तिलक जयंती है, उन्होंने नारा दिया था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं उसे लेके ही रहूँगा, स्वराज इज़ माई बर्थ राइट एंड आई शैल हैव इट.
स्वराज तो मिल गया, उन्होंने दिला दिया। मैं ये मानता हूँ आज उनके जयंती के दिन, हेल्थ फ्रीडम इज माय बर्थ राइट एंड आई शैल हैव इट। किसी को हेल्दी रहने के लिए कोई इंश्योरेंस की ज़रूरत हो, पैसे की ज़रूरत हो, बड़े हॉस्पिटल की ज़रूरत हो, जान पहचान की ज़रूरत हो, ऐसा नहीं है। अगर वो पैदा हुआ है, इस धरती में है, उसका हक है टू रिमेन हेल्दी। और मैं अपने एक्सपीरियंस से, आप सब एक्सपीरियंसड है, आप सब, आप में से बहुत सारे पेशेंट अभी स्टेज पर आने वाले हैं, आपने देखा है कि ठीक होना आसान है, बशर्ते कि वो टेक्निक पता हो, करेक्ट मेथड पता हो। लेकिन ये जो ठीक होना है, ये लोग तक क्यों नहीं पहुंचा रहे? ज़रा सोचिए, वंदे मातरम, मैंने बोला वंदे मातरम का मतलब तो सिर्फ इतना ही है, आई सल्यूट यू मदर। इसमें खराब बात तो कुछ भी नहीं है। इसको अंग्रेजों ने क्यों बैन कर दिया होगा? इससे क्या खतरा लग रहा होगा? इससे खतरा ये है कि उनके एग्जिस्टेंस को खतरा लग रहा था, राइट? कि जैसे ही कोई वंदे मातरम बोलता है, एक साधारण आदमी के बॉडी में, उनके मन में क्रांतिकारी भाव आ जाते हैं। एकदम से उसको ये पता चल जाता है कि मैं गुलाम हूँ, मुझे उसके अंदर एक नई जोश आ जाती है। तो जब भी यूथ बोलते थे वंदे मातरम, वो सिर्फ एक शब्द नहीं था उनके लिए, उनके वो एहसास दिलाता था कि आप गुलाम हैं, वो एहसास दिलाता था कि हम कुछ कर सकते हैं। तो जिस चीज से एग्जिस्टेंस को खतरा हो जाए, वो चीज बैन कर दो। ये तब भी था और ये अब भी है। जो इलाज या जो कोई नुस्खा, उससे अगर लॉबी, एलोपैथिक लॉबी की एग्जिस्टेंस खत्म हो जाए, तो उसको आने मत दो। कोई ऐसा लॉ बीच में घुसा दो, तो ये यही आप देख रहे हैं। मतलब ये कि आज की तारीख में अगर आप देखें, तो आप सबको लगता है हम आज़ाद हैं, लेकिन मुझे लगता है हम सब जू में हैं। आप सबको चेन से बांधा हुआ है। किसी को थायराइड के चेन से बांधा हुआ है, किसी को डायबिटीज़ के पिंजरे में डाला हुआ है, किसी को हाइपरटेंशन के बाड़ों में डाला हुआ है, ऐसे नहीं है। अब जरा सोचिए, अगर इस जू की बात करें, जो जू में ही बच्चा पैदा हुआ हो जानवर का, उसको क्या लगेगा? यही दुनिया होती होगी। उसे पता ही नहीं कि आजादी क्या है, उसे लगता यही आजादी होती होगी। देखो, जब से मैं पैदा हुआ यही तो देख रहे हैं। तो जब से आप और हम पैदा हुए, हम भी यही देख रहे हैं कि किसी की तो डायबिटीज ठीक नहीं होती, किसी की तो थैलेसीमिया ठीक नहीं होता, हम तो यही देख रहे हैं। तो ये समझना होगा कि हम एक ऐसे पिंजरे में हैं, पैदा ही हुए हैं, कि एक तो हमें बाहर की दुनिया भी कोई होती है, इससे बाहर निकलने का रास्ता भी होता है, वही नहीं पता। जबकि रास्ता कितना सिंपल है, यहाँ पे पूरे देश से, लगभग हर स्टेट से एक पेशेंट यहाँ पे चल के आए हैं, चाहे वो नॉर्थ ईस्ट हो, चाहे गुजरात हो, चाहे वो महाराष्ट्र हो, दूर दूर से पेशेंट यहाँ पे आए, जो आपके बीच में बैठे हैं। वो सिर्फ ये आपको बताने आए हैं कि पिंजरा तोड़ के हम बाहर निकल चुके हैं, आप भी निकलो। थैंक यू। तो पिंजरा तोड़ने का रास्ता बड़ा ही सिंपल है, पिंजरा तोड़ने का हथियार आपके हाथ में ऑलरेडी है, ये रहा हथियार, राइट? ये हथियार भी आपको दे दिया गया है, तो अब पिंजरा टूट जाना चाहिए। अब देखिए, यहाँ पे इतना एफर्ट क्यों लग रहा है, आपको मैंने बता दिया कि इससे हमारे भारत में जो भी तंत्र चलते हैं, और सबसे ज़्यादा जो इन्फ्लुएंशियल है एलोपैथी लॉबी, उसका एक रोल होता है और उसकी एग्जिस्टेंस। जैसे अभी अभी डॉक्टर राम आधार जी ने प्रेजेंटेशन दिया, अगर इसको कोई सीरियसली ले लेगा तो वो सब तो डायबिटीज़ की दवाइयाँ खाना बंद कर देंगे और वो ठीक हो जाएंगे। और ना केवल डायबिटीज़ की दवाई खाना बंद कर ठीक हो जाएंगे, वो ये भी समझ जाएंगे कि बीपी की भी इसी से ठीक होता है, वो भी समझ जाएंगे थायराइड की दवाई भी इसी से छूटती है। और जब ये समझ और समझ चलने लगेगी, उससे एग्जिस्टेंस, डेंजर टू द एग्जिस्टेंस ऑफ द लॉबी, राइट? तो ये फार्मा लॉबी बोल सकते हैं हम। तो इस पोस्टर को आप ध्यान रखिए कि वो एग्जिस्टेंस को डेंजर ना हो, इसलिए ये ताना बाना बना हुआ है, इसीलिए ये पिंजरा बना हुआ है, ताकि हमें एहसास हो कि भाई इंसान है और ये तो बस यूं ही खिलौने हैं। इसीलिए तो एक हम सब इस जू में हैं, जहाँ पे हमें अलग अलग बेड़ों में बांधा हुआ है, किसी न किसी बीमारी के नाम से, किसी न किसी बीमारी के बहाने। तो वो बीमारियाँ जिन्हें आप सोचते आए हैं कि ये तो आला इलाज है, इसको तो हम तोड़ ही नहीं सकते, क्योंकि हमने देखा किसी ने तोड़ा नहीं अब तक। लेकिन आज आप देखिए कि कुछ लोगों ने ज़रूर तोड़ा है, वही क्रांतिकारी लोग, पेशेंट नहीं, पेशेंट तब थे, अब क्रांतिकारी लोग। आपका वो पिंजरा, आपका जब बोल रहा हूँ तो सिर्फ जो 300 लोग यहाँ बैठे, मैं इनकी बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूँ इस वक्त लाइव लाखों लोग देख रहे हैं, दो टीवी चैनल में, जो नेशनल टीवी चैनल है, ऑनलाइन देख रहे हैं, मैं सबकी बात कर रहा हूँ, राइट? एक रिवोल्यूशन की बात कर रहा हूँ। तो वो पिंजरा हम तोड़ सकते हैं, और उसका पहला स्टेप मैंने आपको बता दिया, टाइम एज मेडिसिन, जो कि बड़ा आसान है। और इम्पॉर्टेंट ये है
कि ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जब हेल्थ मिनिस्ट्री आयुष मिनिस्ट्री ने जो DIP डाइट पे क्लिनिकल ट्रायल किया उसके ये सब कुछ रेफरेंसेस हैं जिससे ये सिद्ध हो गया, चाहे वो टाइप 2 डायबिटीज़ हो, इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज़ हो, ये जर्नल में छपा है, जो चांसेस है कि वो छूट सकता है, हर बार छूट सकता है, लेकिन जितने पहले बताएं उतना अच्छा है, वो जल्दी छूट जाएगा। तो यहाँ पे पहले तो आपको ये समझ जाना चाहिए कि अच्छा हम समझ गए कि हम जू के अंदर हैं और हमें इन पेड़ों से बांधा है। तो ये कहानी थोड़ा 5 मिनट में समझेंगे, फिर हम स्टेप बाय स्टेप समझेंगे इसे निकलना कैसे। जो लोग निकले हैं वो अपनी कहानी आके यहाँ सुनाएंगे, राइट। तो इसको समझने के लिए मैं एक ही उदाहरण लूँगा समझाने के लिए। ये उदाहरण है पिछले 2 सालों का 3 सालों का। याद कीजिए 2020 के बाद कि एक टाइम आया कि कोई ऐसा भूत आ गया जो आपको खा जाएगा, तो उसका एक ही तरीका बचने का कि घर के अंदर बंद हो जाओ। तो आप सबने वो माना, आप सबने वो किया, राइट। 2020 जनवरी ऑनवर्ड्स पहले तो भूत को टीवी में दिखाया, फिर बोला कि अब बंद ही हो जाओ, भूत आ गया है। जिस तरह से बच्चे को हम डराते हैं कई बार कि जब हम चाहते हैं बच्चा घर से बाहर ना जाए, हम बोलते हैं कि बाहर शेर आ जाएगा, तो वो डर के बैठ भी जाता है, राइट। तो वैसे ही एक डर जो दिमाग में डाला गया। और 27 जनवरी जो मेरा पहला वीडियो आया था, स्टेट्समैन में पहला आर्टिकल आया था, दैनिक भास्कर में मेरा पहला आर्टिकल आया था, जब मैंने बोला था कि भाई ये जो कोरोना बोल रहे हैं तब COVID-19 नाम नहीं आया था, ये सिर्फ एक फ्लू है जिसे ऐसे स्कैम कर देंगे, तब ये सब कुछ चल रहा था। तो हमारे बीच में योगेश मित्तल जी भी यहाँ पे हैं सर कहीं पे। तो इन्होंने बोला डॉक्टर साहब 800 करोड़ लोग बोल रहे हैं कि भाई ये एक पैंडेमिक है, ये कुछ अजीब और गरीब चीज़ है, और आप अकेले बोल रहे हैं कि भाई ये एक नॉर्मल फ्लू, एक स्कैम है। लेकिन अगर कोई चीज़ सच है तो स्टार्ट तो अकेले से ही होगी, लेकिन आज हम अकेले नहीं, आप सब भी हमारे साथ हैं तभी यहाँ पे हैं, राइट। तो इम्पॉर्टेंट तो ये है नहीं ना कि कितने लोग बोल रहे हैं, इम्पॉर्टेंट ये कि सच क्या है, दैट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट। तो हमने क्या किया उस वक्त नाइस एक्सपर्ट हाथ रेस करें, आप देख रहे हैं यहाँ पे नाइस, वो पीछे की तरफ सारे नाइस एक्सपर्ट्स यहाँ बैठे हैं, पूरे देश से आए हुए, तो 750 के आसपास उस वक्त थे, अब थोड़े और ज़्यादा हैं। तो हम सब ने एक हेल्पलाइन जून महीने में निकाला और पूरे देश में हमारे हर डिस्ट्रिक्ट में कम से कम एक नाइस एक्सपर्ट, कि जिसको भी ये लगता है कि कोई भी फ्लू का सिम्टम है जिसे कोविड बोला जा रहा है, तो इमीडिएटली इस नंबर को कॉल करो और हम आपके घर पहुँचेंगे। या प्रेम जी भी आए वेस्ट बंगाल से, अरे देर सर आप यहाँ पे हैं, प्रेम जो वेस्ट बंगाल में हैं वो प्रेम जी को जानते होंगे, राइट। तो घर घर जाके सब लोगों का मास्क उतार के उनके साथ खाना खा के ये दिखाया कि भाई ये कोई अछूत वाली बीमारी या बीमारी ही नहीं है, फ्लू है, वो ठीक हो जाएगा, और ठीक किया भी। और सारे नाइस एक्सपर्ट ने मिलकर 60,000 पेशेंट को ठीक किया विद जीरो मोर्टलिटी, 60,000 पेशेंट्स को, 60,000। और एक कोविड सेंटर था, कोविड सेंटर हम तो फ्लू सेंटर बोलते हैं, और जहाँ भर्ती की फैसिलिटी भी थी, और ये आप देख रहे हैं। और इस कोविड सेंटर में जो नाइस एक्सपर्ट थे उनमें से कोई है क्या यहाँ पे, इधर है, हाँ चित्रा जैन आप इधर ही हैं, राइट, इधर वीडियो में भी दिखेंगी आप। तो आप देख रहे हैं ये वो था 2020-2021 की बात जब लोग घर से नहीं निकलते थे। ये सब हमारे बच्चे हैं, ये 8 साल की है, आप कितने साल के हो, 8 साल का है, ये 14 साल की है, वो 15 साल का है। तो ये सब छोटे बच्चे हैं हमारे यहाँ पे कोरोना पॉजिटिव पेशेंट्स, बिल्कुल फिट हो गए। हमारी जो जीत हुई है उसका वीडियो अभी जस्ट आपके सामने आने वाला है। तो ये जो आपने देखा ये उस वक्त की बात है जब कोई घर से नहीं निकलता था, किसी के घर में कोई अगर माँ बाप बुखार हो गया तो उठा के वो हॉस्पिटल छोड़ के फिर भूल ही जाते थे। और ये वो समय की बात है जब उसको लाश लेना या देना ये भी ट्रांजैक्शन नहीं था, लाश को आप ही जला दो, इतना डर या इस तरह का माहौल था। उस माहौल के बीच में ये वीडियो आप में से कई लोगों ने देखा भी होगा, और तब आयुष मंत्रालय को जिस तरह से आज इन्विटेशन दिया हमने, तब इन्विटेशन दिया आओ हमारे फ्लू सेंटर में आके देखो। उन्होंने फ्लू सेंटर में आए और 3 महीने का ऑब्जर्वेशन स्टडी किया और ऑब्जर्वेशन स्टडी के रिपोर्ट हमें सौंपा, राइट, ये मई महीने की बात है 2021 में, और जिसमें उन्होंने ऑब्जर्व किया कि एक हफ्ते के अंदर अधिकतर सारे के सारे पेशेंट ठीक हो गए। और उसके बाद वहाँ डांस का प्रोग्राम, गाने का प्रोग्राम, लोग मिलने भी आते थे, यानी कि सोशल डिस्टेंसिंग नामो निशान नहीं था। और उसके बाद कोई भी अनटूवर्ड एडवर्स रिएक्शन किसी को भी नहीं हुआ, और
ये मॉडल जो है 3-स्टेप फ्लू डाइट का, कोकोनट वाटर का, सिट्रस फ्रूट जूस का, जो नाइस एक्सपर्ट्स का मॉडल है, इस मॉडल से बड़े माइल्ड टू सीवियर केस ऑफ कोविड, जो हम फ्लू बोलते हैं, को फ्यूचर में ठीक किया जा सकता है। ये रिपोर्ट आयुष मिनिस्ट्री ने मेल पे मुझे भेजा, ये रिपोर्ट आपके आंखों के सामने, ये रिपोर्ट आप लिंक है, इसमें जाके आप रिपोर्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो अब तो ये ऑफिशियल हो गया, हमने सोचा 23 जुलाई 2021, आज से 2 साल पहले यही वाला दिन हमने आचार्य महेश जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जनता को बताया। कोई डरने की बात नहीं, डरने की बात तो पहले भी नहीं थी, लेकिन अब तो ये और ऑफिशियल हो गया, ये रिपोर्ट भी आ गई। जब ये मीडिया में गया और मीडिया में जाने के बाद 28 जुलाई, उसके 5 दिन बाद आयुष मिनिस्ट्री से एक इस तरह का एक प्रेस रिलीज आया, और इस प्रेस रिलीज में आयुष मिनिस्ट्री ने बोला कि जो नाइस एक्सपर्ट बोल रहे हैं कि वो ठीक हो जाते हैं, वो हम नहीं मानते हैं, और दिस कंक्लूजन इज सो मेड अ पार्ट ऑफ एकेडमिक एक्टिविटी, इट कैन बी एक्सेप्टेड ओनली आफ्टर थोरो साइंटिफिक स्क्रूटनी। तो ये एक एकेडमिक एक्टिविटी थी, जबकि ये तो एक साइंटिफिक स्क्रूटनी थी, ऑब्जर्वेशन स्टडी था, जिसमें 10,000 से अधिक डेटा लिए गए थे, 3 महीने से अधिक टाइम लगा था, आयुष मिनिस्ट्री के कई डॉक्टर लगे थे, और उसके कंक्लूजन था, और बोलते हैं कि ये अभी नहीं एक्सेप्ट करेंगे, साइंटिफिक स्क्रूटनी के बाद एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है ना। और साइंटिफिक स्क्रूटनी ये कब की बात, 2 साल पहले की बात है, 2 साल में साइंटिफिक स्क्रूटनी हुई नहीं। अगर ये इतना बड़ा मुद्दा है कोविड, उसका एक सोल्यूशन सामने दिख रहा है, 2 साल भी निकल गए, क्या हुई नहीं? अगर तो ये रिजेक्ट हो गए तो रिजेक्ट बोलो, एक्सेप्ट हो गए तो एक्सेप्ट बोलो, नहीं ना रिजेक्ट बोलना ना एक्सेप्ट बोलना, इसको दबा देना है। और मेरे पास मेल भी आया कि खबरदार ये बात आगे कहीं फैलाई तो हम आपके ऊपर ड्रग एंड मैजिक रेमेडी एक्ट लगा देंगे। तो अब हमने तो अपना काम चालू रखा, लेकिन इसके बाद कई सारे और दबाव आने लगे। उनमें से एक दबाव ये था, हरियाणा मेडिकल काउंसिल, उनका बड़ा फनी क्वेश्चन था कि आपने किससे पूछ के इन लोगों को ठीक किया, पहले ये बताओ। और उन सारे पेशेंट्स का डेटा हमें दो, 5,000 पेशेंट, इनको 5,000 पता था, वैसे 60,000 है, और अगर 15 दिन के अंदर आपने रिस्पॉन्ड नहीं किया तो हमें आपके खिलाफ एक्शन लेना पड़ेगा, ये इसमें लिखा हुआ है। तो मेरा जवाब था और आज भी यही जवाब है, ये मेरा देश है, ये इस देश के देशवासी हैं, ये ठीक होना चाहते हैं, हम ठीक कर सकते हैं, तो हमें किसी की इजाज़त लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और मैंने आगे लिखा, आप WHO के गुलाम होंगे, हम गुलाम नहीं हैं। तो फिलहाल हम 5,000 नहीं, 1,000 पेशेंट का ही रिकॉर्ड भेज रहे हैं, इनको देखो, स्टडी करो, 15 दिन के अंदर अगर आपने रिस्पॉन्स नहीं किया, कहीं ऐसा ना हो कि मुझे आपके ऊपर कोई एक्शन लेना पड़े। तो ये मेरा जवाब था उनको। आप सोच रहे होंगे इसके बाद क्या हुआ होगा, इसके बाद 15 दिन बीते थे या नहीं बीते थे, मैं भूल भी गया उस चीज़ को, और मेरा स्टाफ मेरे कमरे में आया, सर आपके ऑफिस में, हमारे ऑफिस में छापा पड़ गया है। मैंने कहा छापा पड़ गया है, किसका छापा पड़ा? तो कहा कि, मैंने कहा जो भी आए उनको बुलाओ। तो आयुष मिनिस्ट्री से लोग आए थे, और मैंने कहा मैडम क्या कर सकते हैं हम, कहते हैं कि हरियाणा मेडिकल काउंसिल का कंप्लेंट है। मैंने कहा क्या ये छापा है? कहा अभी तो छापा नहीं, अभी तो सर्वे है। मैंने कहा फ़र्क क्या दोनों में? कहा फिलहाल आप सारे जितने भी डेटा वो दे दो। मैंने कितना डेटा दे दें? कहा 3 महीने का दो। मैंने कहा 5 मिनट देंगे तो मैं 3 साल का भी दे सकता हूँ। तो 5 मिनट उन्होंने दिए, 3 साल का डेटा दिया, उन्होंने जो जो मांगा वो दिया, कहा कि आपके सर्टिफिकेट भी दो। मैंने कहा वो तो हमेशा तैयार रहता है, ये बुक के पीछे भी मैंने मेरे क्वालिफिकेशन सर लिखा हुआ है। तो मैंने वो भी उनको दे दिया और वो चले गए। अब सोच रहे होंगे अब क्या हुआ होगा। आप याद रखिए, इस देश में आज भी पहले की तरह अगर अंग्रेजों के गुलाम, WHO के गुलाम इस जैसे लोग हैं, तो आज भी चंद्रशेखर आज़ाद, बाल गंगाधर तिलक के रास्ते पे चलने वाले लोग भी हैं। इसीलिए मैं समझता हूँ कि भाई जो सही रास्ता, सच का रास्ता है, वो उस पे चलना चाहिए, राइट। और बात मेरी या कोई एक इंसान की नहीं है, बात तो इंसानियत की है। और हम सब समझते हैं, सोचते हैं कि हम जाएंगे तो क्या देखे जाएंगे, बच्चों को, बच्चों को मकान देना, बिल्डिंग देना, बच्चों को एक अच्छा समाज देना बड़ा ज़रूरी है, बाकी चीज़ तो खुद ही बना लेंगे, बनाना होगा तो, राइट। तो उसी डायरेक्शन में आप और हम बढ़ने वाले हैं, बढ़ रहे हैं। जितने एग्रेसिवली, ये लाइव है तो ये मेरा ऑफिशियल स्टेटमेंट है, माने
दिल्ली मेडिकल काउंसिल, हरियाणा मेडिकल काउंसिल मुझसे सबूत मांग रही है कि कोकोनट वाटर क्यों पिलाया, वो भी फ्री में। ऐसा नहीं कि पैसा लिया इसका, नाइस एक्सपर्ट यहाँ सारे, किसी ने कुछ पैसा नहीं लिया। क्यों खिलाया कोकोनट वाटर, क्यों खिलाया सिट्रस फ्रूट जूस, और क्यों ठीक हो गए? ठीक है, तो जितना एग्रेसिवली हमसे पूछ रहे हो सबूत, ये जो वैक्सीन आप लेके आए हैं, मैं 2020 से बताते जा रहा था कि ये मत लगाना, इसके लगाने के बाद मौतें होंगी, जो आप देख भी रहे हैं कि लोग खड़े खड़े मर रहे हैं। और अब तो ये CDC गवर्नमेंट ऑफ US ने एक्सेप्ट कर लिया है कि वैक्सीन की वजह से हो रहा है। WHO ने कंपनसेशन प्रोग्राम शुरू कर दिया है पूरे कई सारे कंट्रीज में कि कोविड वैक्सीन की वजह से लोग मर रहे हैं, एक्सेप्टेड है, साइंटिफिकली प्रूवन है, जो कि पहले से पता था, और उसको चुपचाप बैठ जाओ, हमको पैसा देंगे, ये कार्यक्रम भी शुरू है, राइट? तो अगर हम पूछें ये वैक्सीन लगा दिया, देश का नुकसान किया, जान माल का नुकसान किया, और जिस जो बचे हुए हैं आप में से जिंदा और वैक्सीनेटेड हैं, तो क्या पता अगले दिन किस दिन आप उठ ही ना पाएं, ये एक खतरा दिमाग में अभी भी मान के चलिए, राइट? तो अगर आप पूछें कि क्या कोई एविडेंस है कि ये वैक्सीन किसी भी रूप में कारगर होगी, ये सवाल भी तो आपको पूछना चाहिए जिन लोगों ने लगाया। बल्कि ये एविडेंस है और पहले से भी था, ये वैक्सीन से लोग मरेंगे, जो कि मर ही रहे हैं साथ में ये है। तो कोविड के बहाने आपको डराया, कई लोग बोलेंगे सही में था, क्योंकि लोग क्यों मरे इतने सारे, इस सब का जवाब पेज नंबर 22 चैप्टर नंबर 1 जो बुक आपके पास है, सारे एविडेंस मैंने दिए इस पर ना जाके, आज का जो कार्यक्रम है उस पर आगे बढ़ेंगे। और वो ये कि ये सारी बुक में मैं बताता आया हूँ, ये जो चक्कर चल रहा है जो पिछले 2 साल में हुआ है, जो 2 साल पहले 2020 की किताबें हैं कि ऐसा होने वाला है, ऐसा होगा। अभी क्या है कि याद रखिए कि जो डर है, डर एक सबसे बड़ा बीमारी है। सबसे बड़ी बीमारी क्या है? डर। अगर कोई इंसान डर जाए तो उसकी इम्यूनिटी कम हो जाती है, आप सबको ऑलरेडी पता है। और अगर उसको ये पता हो कि ठीक होने का रास्ता बड़ा सिंपल है, एग्जाम्पल मैं देता हूँ कि आजकल आप देख रहे हैं कि खड़े खड़े लोग मर रहे हैं, तो हमारे जितने नाइस एक्सपर्ट आपको ट्रेनिंग है कि जैसे ही कोई किसी को हार्ट अटैक के सिम्टम्स आएंगे या किसी को ब्रेन स्ट्रोक के सिम्टम आएंगे, तो हमारे हॉस्पिटल जाएंगे तो हर जगह कोने कोने में अदरक मिलेगा, अदरक। तो उसको अदरक चबा चबा के खिलाना है, उसको चबाता रहेगा, वो रिवाइव होता रहेगा। ऐसा ही हादसा हुआ, हमारे एक नाइस एक्सपर्ट रवि भुइयर है जो कि बड़े अधिकारी हैं नागपुर में ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में। इनकी खूबी यह है कि इनके सामने किसी ने मास्क पहन लिया, अभी नहीं 2021 की बात कर रहा हूँ, तो तब चालान करते थे, इनके सामने मास्क पहनना अलाउड नहीं, और तब हर जगह मास्क था। और जब मुझे रिसीव करने आए एयरपोर्ट में, तो मैंने देखा कि पूरे एयरपोर्ट में किसी ने मास्क नहीं पहना, मैं समझ गया कि ये आए होंगे, रिसीव करने ऑलरेडी पहुंच गए होंगे। तो ये इनका दबदबा है, तो ये हमारे नाइस एक्सपर्ट भी हैं और अधिकारी भी हैं। इनके सामने प्रोटेस्ट करने हजारों लोग आए, किसान आए किसी वजह से, और उसमें से एक किसान को ब्रेन स्ट्रोक आ गया हाथों हाथ, जो इन सबका हेड था सचिन। और तब वही अदरक वाला फॉर्मूला जो मैंने आप सबको बताया है, जो हमारे हॉस्पिटल में होता है कि जैसी हो अदरक चबाते चबाते वो खाता जाएगा, चबाता जाएगा आंसू निकलते जाएंगे, जैसे जैसे आंसू निकलता जाएगा वो रिवाइव होता जाएगा। तो उनको लगे 22 मिनट और वो खड़ा हुआ और कहता मैं अपना घर चलता हूँ, सचिन, राइट, नागपुर। और अगले दिन क्योंकि वो मीडिया लेके आया था, तो मीडिया ने देखा अपने आँखों के सामने, और मीडिया का रिपोर्ट यहाँ पे आया। और जब ये मीडिया रिपोर्ट आया तो वहाँ की जो मेडिकल काउंसिल है उनका फ़ोन गया रवि भुइयर के पास कि किससे पूछ के आपने इनको ठीक किया। लेकिन ये भी इनका जवाब था कि उस वक्त सामने पड़ा है, मैं तेरे पास जाऊँ क्या पूछने के लिए? तो कहा कि क्या आप डॉक्टर हो? तो मैंने कहा क्या मैंने दवाई दी है? मैंने तो अदरक दिया है। तो आप ये समझिए कि जो ये ठीक होने के तरीके हैं वो बहुत मुश्किल नहीं है, बल्कि वो बहुत आसान है, वो बहुत महंगे नहीं है, बल्कि वो बहुत सस्ते हैं। सिर्फ इतना है कि वो आप तक नहीं पहुंच पा रहा है, बट प्रॉब्लम सिर्फ इतनी है, राइट? अगर इस प्रॉब्लम की दूरी को कर दें तो आपके दिमाग से डर ही खत्म हो जाएगा। यहां मैं बात कर रहा हूं एक पेशेंट की, अहन्या अरुदेव, अहन्या और अहन्या के साथ अहन्या के अंकल आए हुए हैं यहाँ पे, और अहन्या के अंकल जो हैं वो खुद पीडियाट्रिशियन हैं। इस तरह के बच्चे हमारे मेरे बहुत सारे ऐसे पेशेंट हैं जिन जो बच्चे नेफ्रोटिक सिंड्रोम के पेशेंट हैं, जिनको बता दिया जाता है कि ट्रांसप्लांट करना पड़ेगा, स्टीरॉयड लेना पड़ेगा, ज़िंदगी ख़राब है, बच्चे को कभी भी कुछ हो सकती है, जैसे भी बताया। तो ये कहानी बताना ज़रूरी है, बिकॉज मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ, डिफ़िकल्ट दिखने वाला बीमारी कितना आसानी से ठीक हो सकता है, उसका एक एग्जांपल। तो माइक से ऑल योर्स,
ये हैं डॉक्टर अविनाश राइट। डॉक्टर अविनाश जो आप कहाँ से आए हैं? मुजफ्फरपुर बिहार से। ओके, तो अंकल हैं अहन्या के? यस सर। आप खुद ही डॉक्टर हैं तो आप बताइए जी। ये बच्ची जो 2000 माइको, हाँ यस सर जी, ये बच्ची मेरी रिलेटिव भी है और फर्स्ट टाइम 2021 में मेरे पास आई थी, जिसका बॉडी स्वेलन था। मेरे पास आए तो रूटीन चेकअप किया गया तो पता चला इसको नेफ्रोटिक सिंड्रोम है। नेफ्रोटिक सिंड्रोम जी। फिर इसको मैं कुछ बेसिक ट्रीटमेंट स्टेरॉइड्स जो हमारे मेडिसिन में है चालू किया। उसके बाद देखा गया कि इसको बहुत सा रिजल्ट अच्छा नहीं आ रहा है। फिर हमारे नियरर जो नेफ्रोलॉजिस्ट थे, DM नेफ्रोलॉजिस्ट है, उनके पास रेफर किया गया। तो वहाँ से इनका ट्रीटमेंट वर्क चालू हुआ, लेकिन देखा गया वहाँ भी रिजल्ट बहुत अच्छा नहीं था। फिर वो भी डॉक्टर साहब उसको रेफ़र किए एम्स। फिर वहाँ पर इसे एम्स रेफ़र किया गया, वहाँ पर मैक्सिमम जो स्टेरॉइड्स का डोज दिया गया। तो देने के बाद देखा गया कि इसको बॉडी स्वेलिंग और भी बढ़ता जा रहा है और एक और भी साइड इफ़ेक्ट जैसे कि पूरे बॉडी में हेयर आना चालू हो गया था। तो फिर ये लोग सेटिस्फाइड नहीं थे, डरे हुए थे। फिर हमारे पास आए कि अब अंकल क्या करें, इसको क्या करना चाहिए। तो हम बोले, इसी बीच में हमको हमारे कुछ आयुष फ्रेंड हैं, आयुष डॉक्टर्स, उनसे बात ही चल रही थी, हिम्स के बारे में बताएं और मैडम से बात हुई। तो हमको हिम्स से चंडीगढ़ रेफ़र किए और उसका जो ट्रीटमेंट चालू हुआ, जो जिस तरह का ट्रीटमेंट बताएं उसी बेसिक ट्रीटमेंट चालू दिया गया। और देखिए अभी कि आप देख सकते हैं कि पूरा वेल एंड फिट है। ग्रेट। इसका जो पहले का फिगर था वेरी स्वेलन थी, पूरे बॉडी में हेयर आ चुका था स्टेरॉइड्स कारण से, और अभी ठीक है। वंडरफुल वंडरफुल, और ठीक ही रहिए। मेन सिम्टम्स जो इसमें तो एल्बुमिन में एल्बुमिन आना होता है, जब हम लोग यूरिन चेकअप करते हैं उसमें एल्बुमिन प्लस आता है, मतलब उसमें फाइंडिंग मिलता है। तो अभी तो हमेशा स्टेरॉइड देने के बाद ही 3+, 4+ आते थे और डोज बढ़ाने के बाद भी कुछ इम्प्रूवमेंट नहीं मिला। फिर लेकिन जब से यहाँ पर आए, डाइट थेरेपी कुछ ये सब मेडिसिन दिया, आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट दिया गया आप लोग के सेंटर पर, तो अभी बच्ची ठीक है और वी आर ऑल सेटिस्फाइड। ग्रेट, थैंक्स टू हिम। डॉक्टर अविनाश जो हैं ये खुद पीडियाट्रिशियन हैं, और मैं बताना चाहूँगी कि डॉक्टर साहब भी जो हैं वो हमारे पेशेंट हैं। आज की डेट में इस बच्ची को 60 mg स्टीरॉयड दिया गया था, जो कि एक मैक्सिमम डोज है, और इनको ये इंस्ट्रक्शन दिया गया था कि इस डोज को 30-35 mg से नीचे नहीं लेकर जाना है। और एक बात बोला गया था कि 18 साल तक ही इसका ये ट्रीटमेंट के सारे ये चलेगी। तो ये बच्ची आपके सामने है, 9 महीने हुए हैं इसको हमारे साथ, जो ये DIP डाइट पर है और घर पे खेला खेली करते करते ये हॉट वाटर इमर्शन भी करती है मेक शिफ्ट अरेंजमेंट से, एंड देयर इज़ नो स्वेलिंग। जिस दिन ये पहले दिन मैंने इसको वीडियो कॉल पे देखा था, उस दिन इस बच्ची की शक्ल जो थी वो पहचान में नहीं आ रही थी कि एक्चुअली इसके फीचर्स क्या हैं। तो डॉक्टर विनाश जो हैं, इनका मुजफ्फरपुर में हॉस्पिटल है, पीडियाट्रिशियन बच्चों का हॉस्पिटल है, तो इन्होंने खुद ही इस बच्ची को मुझसे इंट्रोड्यूस कराया था और ये हिम्स में आए और उसके बाद में आज तक ये चल रहे हैं। एंड आज की डेट में इस बीच में भी एक एपिसोड हुआ जो कि बड़ा स्केरी था, कि शी हैड फीवर, हाई ग्रेड फीवर, पहले इसकी प्रॉब्लम ऐसे स्टार्ट हुई थी। तो उससे सब लोग डर गए, इनके घर के लोग भी काफ़ी डर गए कि अभी तो जो है हो सकता है दोबारा से इसका जो चालू करना पड़े स्टीरॉइड्स। लेकिन आई विल लाइक टू कंग्रेचुलेट देम, इन्होंने पैरासीटामोल का एक टैबलेट भी इस बच्ची को नहीं दिया, 104 बुखार था उसके बावजूद। थैंक यू। एक गुड एग्जाम्पल है किस तरह से नेफ्रोटिक सिंड्रोम आयुर्वेदिक साइंस से ठीक किया जा सकता है। यस, और ये से ही ठीक किया जा सकता है, कोई और तरीका नहीं, दिस इज द ओनली वे। थैंक यू सो मच। आप में से जो लोग हमारे बुलाने पे मेडिकल एसोसिएशन से या आयुष मिनिस्ट्री से, हेल्थ अथॉरिटी से आए हैं, इस लेक्चर के बाद इन पेशेंट से मिल सकते हैं। इन पेशेंट का जो रिकॉर्ड है पहले का अभी का वो देख सकते हैं, इसीलिए आए हैं आपको दिखाने के लिए, अपनी जांच या अपनी सेटिस्फैक्शन पूरी तरह कर सकते हैं। जितना कम इंटरवेंशन हुआ हो उतना आसान होता है ठीक करना। जब कोई स्टीरॉयड में बच्चे को ऑलरेडी चले गए या बच्चा या पेशेंट ऑलरेडी इंसुलिन डिपेंडेंट हो गए, अभी रुको जरा, हाँ जस्ट आई विल कॉल देम, जस्ट होल्ड। तो वो कुछ इस तरह से होता है, जैसे मान लो ये आप देख रहे हैं आप हैं और ये है डायलिसिस, ब्लड ट्रांसफ्यूजन,
इंसुलिन, स्टीरोइड, जितनी समय हो जाएगा मगरमच्छ के मुंह में रहते हुए उतना मुश्किल होगा आपका उससे बचना, उतना ज़्यादा डैमेज होता जा रहा है जितने देर तक मगरमच्छ के मुंह के अंदर बंद है। तो ये समझ लीजिए जितना समय निकल गया है इंसुलिन लेते लेते, जितना समय निकल गया स्टीरॉयड लेते लेते, जितना समय निकल गया डायलिसिस कराते कराते, जितना समय निकल गया ब्लड ट्रांसफ्यूजन करते करते, इट इज इक्वलेंट टू कि आप उतनी देर अपने आप को छुड़ाए बिना मगरमच्छ के ग्रिप में हैं। तो अब मगरमच्छ के ग्रिप से कैसे बाहर निकलना है ये बड़ा ही इम्पॉर्टेंट है। तो उसके लिए अब जैसे आपने बच्चे को देखा, और ऐसे बच्चे अक्सर, ये तो चलो हॉस्पिटल आ गए थे तो हम बोलते हैं घर पे ही ठीक करो, DIP डाइट आप घर पे भी ले सकते हो, राइट, पैसे भी बचेंगे, बच्चे को ट्रेवल भी निकलना पड़ेगा। लेकिन इस तरह के जो पेशेंट हैं जो ऑलरेडी इंटरवेंशन में फंस गए हैं, मगरमच्छ के ग्रिप में आ ही गए हैं, तो अब आपको सर्जरी करनी पड़ेगी। तो मैं आपको सर्जरी सिखाने वाला हूँ कि ऐसे पेशेंट अगर आपको मिले जो पेशेंट अभी आने वाले हैं स्टेज पे, तो हम कैसे उसकी ट्रीटमेंट करते हैं, आप कैसे उसकी सर्जरी करेंगे। सिखाने का मकसद इसलिए ये है, ये लेके आना है दिस टू, ये टेबल और इसके ऊपर ये रख दो। तो यहाँ पे आगे रखो, बिल्कुल आगे और आगे, बस ठीक है। तो ये है आपका ऑपरेशन टेबल, एक सर्ज, और इसमें यहाँ पे दो चीज़ और भी मैं है मेरे पास, ये पीछे ही रहेगा। आज आप दो पहले वक्ता और मेरे दो मित्र से मिले हैं, इनसे मिला दूँ। ये हैं जस्टिस पाटिल जी, यहाँ बैठे हुए हैं, ये है MLA अनिल जी। तो अब मैं आपके लिए ऑपरेशन थिएटर बना रहा हूँ, उसमें आपको नर्स चाहिए होते हैं, डॉक्टर चाहिए होते हैं, सर्जन आप खुद हैं, ठीक है ना, तो वो सब आपको दे रहा हूँ। ये सिंबॉलिक है सर, आपकी मदद से हम लोगों तक पहुँचेंगे। जब भी जस्टिस पाटिल जी से मेरी बात होती रही है, एज ए मुझे अपना हमारे वेलविशर हैं, हमारे दोस्त हैं, और सोचते हैं सब कुछ अच्छा हो जाए, तो जब किसी पेशेंट के लिए बात करते हैं, खुद के लिए बात करते हैं, इनके बातों में ये बोलते हैं, जैसे अभी सर आप भारत यात्रा में थे, भारत जोड़ो यात्रा में, कि मैं 25 किलोमीटर चला लेकिन उसके पैरों में दर्द होने लगा या कमज़ोरी आ गई, अब क्या करूँ, या ये बच्चा है इसको बुखार हो गया, तो ये इसका हाथ गर्म हो गया है, बॉडी गर्म, अब क्या करूं, या ये बहुत पेन में है, वो दर्द को कैसे कम करूं। मतलब जो सिम्टम्स हैं, आपके शब्दों में सिम्टम ज़्यादा आते हैं, आज भी ऐसी था, सिम्टम को ज़्यादा बोलते हैं कि तकलीफ क्या है। तो इन्हें मैं बोलता हूं ट्रू पेशेंट, रियल पेशेंट, असली पेशेंट। अब ये जो अनिल जी हैं यहाँ पे, सर कहाँ पे, एक बार हाथ रेस कर दीजिए, अभी आप थे यहाँ पे, राइट, आपने सुना, इनका फ़ोन आता कई बार, अरे डॉक्टर साहब कैसे हैं, मैंने कहा मैं ठीक हूँ सर, आपने मेरा व्हाट्सएप देखा, हाँ देखा सर, अरे यार बहुत गड़बड़ हो गई, देखो जरा रिपोर्ट में क्या है। तो ये हैं कागजी पेशेंट कागज में, मैंने कहा सर आप, मैंने कहा सर आप ठीक हैं, हाँ नहीं मैं ठीक हूँ, अभी एक रैली करके दूसरे लेन में जा रहा हूँ, और वो रात को पहुँचूंगा यार, पता नहीं चार दिन से ऐसे चल रहा है, मैं बिल्कुल फर्स्ट क्लास हूँ। मैंने तो परेशान किया, सर वो रिपोर्ट देखो, रिपोर्ट, मैंने कहा अच्छा देखता हूँ दोबारा से, हाँ क्या है देखा, मैंने कहा सर इसमें आपके हिसाब से कोलेस्ट्रॉल, हाँ देखो कोलेस्ट्रॉल देखो वो फिर बढ़ गया, वो 196 हो गया। मैंने कहा कितना चाहिए सर, कम से कम 150 तो होना ही चाहिए। मैंने कहा सर आज मेरा डिज़ाइनर छुट्टी पे, कल आएगा तो 150 कर देंगे सर तो बोलने का मतलब ये है कि कुछ हुआ नहीं है, जो भी कुछ हुआ है कागज़ में हुआ है, इनको कुछ नहीं हुआ, ठीक है ना। तो दो तरह के पेशेंट, तो अगर आपकी सोच ऐसी है कि आप बॉडी में सिम्टम क्या है, डिस्कम्फर्ट क्या, वो तो मैं कम कर सकता हूँ, लेकिन अगर आप कागज़ में पेशेंट हैं तो वो मेरा डिज़ाइनर कम कर देगा। जिस तरह का कागज़ चाहिए आपको, जो आपको रिपोर्ट चाहिए, वो डिज़ाइनर बहुत एक्सपर्ट है, वैसे ही आपको डिज़ाइन करके बना के दे देगा। तो इन्हें बोलते हैं हम ट्रू पेशेंट, इन्हें बोलते हैं नकली पेशेंट या कागज़ के पेशेंट। तो ये दोनों चीज़ यहाँ पे हैं, और तीसरी चीज़ यहाँ पे है व्हाट वी कॉल एज हॉट वाटर इमर्शन। तो हॉट वाटर इमर्शन क्या है ये मैं आपको बता दूँ, तो इसके लिए ये सिमुलेशन किया गया है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपका जो बुक है, बुक में लास्ट में जो पोस्टर है ना, उस पोस्टर में, वो पोस्टर ही यहाँ पे है बुक के लास्ट में, अभी देखने की जरूरत है, अभी आप पोस्टर यहीं पे है। ये हमारे मित्र हैं, वो इंजीनियर हैं हमारी तरह, आदिल, आदिल है यहाँ पे, आदिल नहीं आया आज, तो आदिल जी आए क्या, नहीं, तो उन्होंने ये सिमुलेशन किया है कि जब आप पानी में बैठते हैं, तो पानी में बैठना एक साइंस है, मेडिकल साइंस है, जब आप पानी में बैठते हैं, जैसे हॉट वाटर इमर्शन है,
तो इस वक्त आप सबके बॉडी के ऊपर 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, लेकिन जब पानी में बैठेंगे तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के साथ साथ पानी का प्रेशर जुड़ जाएगा, लेकिन वो भी वेरिएबल है। इसमें सबसे ज़्यादा नीचे क्या, कौन सा वाला पार्ट है? आपके पैर है। आप देखेंगे पैरों के आसपास ये लाल है, सबसे ज़्यादा प्रेशर यहाँ पे, उससे कम यहाँ पे, उससे कम यहाँ पे। ये प्रेशर डिफरेंस है, वाटर प्रेशर बट अ डिफरेंट लेवल पे डिफरेंट है। ये जो प्रेशर डिफरेंस है वो ब्लड को नीचे से ऊपर ले जाता है, दिस प्रेशर डिफरेंस। ये प्रेशर डिफरेंस प्लस हीट 40 डिग्री टेम्परेचर, जब ये दोनों जुड़ जाते हैं तब आपका स्किन बन जाता है 3rd kidney, राइट, एज सिंपल एज दैट। और बॉडी के अंदर जो भी चीज़ एक्सेस है, फालतू है, वो बॉडी से बाहर जाना, ट्रेवल करना शुरू हो जाता है, स्किन के रास्ते बॉडी के बाहर जाना शुरू हो जाएगा। वो कैंसर का पेशेंट बोलें, वो थैलेसीमिया का पेशेंट बोलें, वो डायलिसिस का पेशेंट, CKD का पेशेंट बोलें, तो ये सिंपल प्रिंसिपल है। हमारे हॉस्पिटल में जब कोई पेशेंट आता है तो हम बेसिकली अगर उसको बहुत पेन है या अगर वो ऑलरेडी डायलिसिस पे है, उसके पैर हाथ सूजे हुए हैं, तो हमें पता है कि बॉडी से पानी एक्सेस है, ये बॉडी को नहीं चाहिए, इसको बाहर निकालना है। बाहर निकालने के लिए अगर बॉडी को ये प्रेशर डिफरेंस दे दें एंड 40 डिग्री टेम्परेचर दे दें, पोर्स खुलेंगे तो अंदर की चीज़ जो बॉडी को नहीं चाहिए, बॉडी विल स्टार्ट डिस्कार्डिंग। और जब ये प्रोसेस होगा, 2 घंटे लगते हैं इसको, उसके बाद जब वो बंदा उठेगा उसके हाथ पैर बॉडी में वेट भी कम हो जाएगा उसका, 500 ग्राम किसी का 1 किलो वेट, ये तब तक कम होता जाएगा जब तक कि बॉडी के अंदर से सारे डिस्कार्डेड चीज़ बाहर ना आ जाए, एज सिंपल एज दैट। तो ये जो है वी कॉल इट ग्रेविटेशनल रेजिस्टेंस एंड डाइट सिस्टम, ग्रैड सिस्टम, जो आज से करीब 1.5 साल पहले 2 साल पहले मैंने आविष्कार किया था, इसके वीडियोज़ बनाए थे। मकसद ये है कि ये सारी चीज़ें घर पे किया जा सकता है, दिस प्लस DIP डाइट प्लस टाइम एज मेडिसिन, ये आपका सर्जरी का पेन, कि जब भी कोई आपको मिले जो हमारे हॉस्पिटल में होता है, जो आप घर पे कर सकते हैं। अभी जो यहाँ पेशेंट, जो हमारे ऐसे पेशेंट हैं जो एक टाइम पे डायलिसिस पे थे, राइट, तो ये देखिए हॉट वाटर इमर्शन में, ये तो हॉस्पिटल का पिक्चर देख रहे हैं, राइट, और 2 घंटे आप बैठे हैं, यहाँ तक पानी है, और 2 घंटे में क्या हो रहा है, बॉडी के अंदर से जो थिंग्स, मान लो शुगर का पेशेंट है तो एक्सेस शुगर हुआ, ग्लूकोज हुआ, अगर तो वो एक्सेस है तो बॉडी से बाहर जाएगा, स्किन के रास्ते जाएगा, अपने आप ही जाएगा, राइट। तो इंटरेस्टिंग बात ये है, ये सारी चीज़ें जो हम हॉस्पिटल में करते हैं ये घर पे भी की जा सकती है। इनफैक्ट वो घर पे ही करते हैं, यहाँ जितने भी पेशेंट आप देखेंगे 90% ऐसे हैं जिनसे हम में से कोई भी नहीं मिला। मैं तो 100% पेशेंट से पहली बार मिल रहा हूँ, हमारे हॉस्पिटल में आए नहीं, और सब लोगों ने घर पे ठीक हुआ, जब ठीक हो गए तब उन्होंने बताया कि हम ठीक हो गए। तो वो सारे पेशेंट का स्वागत करता हूँ, प्लीज़, जो हमारे CKD के पेशेंट्स हैं, क्रॉनिक किडनी डिजीज के पेशेंट थे, जो डायलिसिस पे जाते थे 5 महीने 6 महीने साल 1.5 साल 2 साल, जिन्हें बोल दिया गया था कि डायलिसिस जिंदगी भर करो या ट्रांसप्लांट कराओ, तब उन्होंने ये वीडियोज़ देखे और ये ग्रैड सिस्टम देखा। ग्रैड सिस्टम जो है, क्या ये प्रूवन है? मैंने ये देखा है, ग्रैड सिस्टम का जो ऑब्जर्वेशन स्टडी हुआ है दयानंद आयुर्वेदिक कॉलेज, दयानंद आयुर्वेदिक कॉलेज से डॉक्टर गगन है यहाँ पे, एंड यस डॉक्टर गगन है, थैंक यू सर, एंड ओ डॉक्टर ओम गुप्ता फ्रॉम श्रीधर यूनिवर्सिटी, प्रो वाइस चांसलर, आप भी यहाँ बैठे हैं। आप लोगों ने, दोनों ने मिलकर देखा कि ये सिस्टम में जो जाता है क्या वो ठीक होते हैं, तो उन्होंने पाया 75% का डायलिसिस 100% छूट जाता है, 75% का डायलिसिस 100% छूट जाता है, बाकी जो 25% है उसका डायलिसिस कम होने लगता है, पूरी तरह नहीं भी छूटता है तो, राइट। सो व्हाट आई एम सेइंग, ऐसा नहीं कि जो हमारे पास आएगा 100% क्योर कर पाते हैं, लेकिन ऐसा है कि क्योर होता है, हो सकता है, राइट। तो ये जो इंटरनेशनल जर्नल ऑफ हेल्थ केयर मैनेजमेंट है उसमें एक्सेप्टेड ऑन 22 फरवरी एक्सेप्ट कर लिया है, छपेगा कौन कब ये तो यही जानते हैं। फिलहाल जिन पेशेंट से मैं मिलाने जा रहा हूँ वो घर पे, उन्होंने इस तरह का अपना जुगाड़ बना रखा है, वो जुगाड़ आपके सामने है और वो पेशेंट भी आपके सामने, मोस्ट वेलकम, कम हेयर ऑन द स्टेज। आप सब यहाँ पे क्रांतिकारी लोग हैं जिन्होंने दुनिया से अलग सोचा, हम पे विश्वास किया, आप पे विश्वास किया, और खुद ही एक एग्जाम्पल बन गए। और ये जो आप देख रहे हैं, ये प्लीज़, वो क्रॉनिक किडनी डिजीज़ जो डायलिसिस पे थे और अब जिनकी डायलिसिस छूट गई है पूरी तरह, वो ये आपके सामने अलग अलग शहर से, अलग अलग स्टेट से आए, और मैं दोबारा बता दूं, घर पे किया इन्होंने, मतलब कि घर पे होना पॉसिबल है। हमारे हिम्स हॉस्पिटल के फाउंडर, मेरे पार्टनर आचार्य मनीष, आप भी एक बार स्टेज में आ जाएं और माइक।
थोड़ा सा आप एड्रेस कर दें हमारा मकसद मिशन। जी नमस्कार सभी को। आयुर्वेद में एक श्लोक है, धर्मार्थ काम मोक्षणाम आरोग्यम मलबूतमम, कि धर्म अर्थ काम और मोक्ष ये चार पुरुषार्थ है जिसको प्राप्त करने के लिए हमें मानव जीवन मिला। हम जानवर नहीं बने, लेकिन वो मिलेगा ही तभी जब जीवन आरोग्य में हो। और आज भारत में 40 करोड़ लोग बीमार हैं, गोलियां खा रहे हैं, दवाइयां खा रहे हैं। तो जैसे इन लोगों ने हिम्मत करके अपने आप घर पर ही खुद को ठीक किया, तो यही हमारी मुहिम है कि पूरा भारत घर पर स्वयं ही ठीक हो जाए। सिर्फ 5 से 10% लोग जो ज़्यादा जिनको प्रॉब्लम है, जिनको केयर की ज़रूरत है, हम चाहते हैं सिर्फ वही हिम्स में आएँ, बाकी सभी लोग अपना इलाज हम घर पर खुद करें। तो आज चंद्रशेखर आज़ाद की जयंती पर मैं और डॉक्टर बिश्रूप, हमारी पूरी टीम यहाँ अवेलेबल है, डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर इंदु, डॉक्टर अनु, डॉक्टर विदिका, तो सारी टीम हमारी यहाँ पे है। हम एक ही बात आप लोगों से टीवी के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से बोलना चाह रहे हैं कि कोई भी बीमारी लाइलाज नहीं है। जैसे डॉक्टर साहब ने बोला कि इन्होंने तो अपराध कर लिया, तो मैं अभी ये अपराध नहीं करूँगा, क्योंकि अगर एक अंदर जाएगा तो एक बार भी होना चाहिए निकाल के लाने के लिए। तो एक अपराध, क्योंकि होता है ना, एक व्यक्ति छक्का मारे तो एक को एक एक रन लेना चाहिए। किस दिन मैं छक्का मारता हूँ उस दिन ये एक रन ले लेते हैं, ताकि एक बैट्समैन आगे बढ़ के खेले, एक बैट्समैन पीछे। बाकी आज हेल्थ अथॉरिटीज़ के और काफ़ी ज़्यादा फेडरेशंस के और काफ़ी हमारे बुलाने पे कई MPs, कई MLAs ने अपने रिप्रेजेंटेटिव को भी यहाँ भेजा हुआ है, तो उन सबका भी थैंक यू है कि आप लोग जो यहाँ देख रहे हो और जो पेशेंट यहाँ अवेलेबल हैं, आप इनसे मिलो, इनकी रिपोर्ट चेक करो, इनकी पूरी जांच करो। अगर सही है तो भारत के हर स्कूल में, हर कॉलेज में ये ट्रेनिंग शुरू करो आहार विहार की, क्या खाना है, क्या नहीं खाना, क्या ज़्यादा खाना है, क्या कम खाना है, क्या अच्छा क्या बुरा। तो इस मुहिम में हमें भारत के हर आयुर्वेदिक डॉक्टर्स की, हर होम्योपैथिक डॉक्टर की, हर नेचुरोपैथिक डॉक्टर की आवश्यकता है कि इस मुहिम में हमारा साथ दो। हम पूरे भारत को घर बैठे स्वस्थ बनाना और सिखाना चाहते हैं। थैंक यू वेरी मच। और एक लाइन में और बोलना चाहूँगा, बहुत सारे लोग जो घर पे नहीं सेट हो पाते तो हमारे हॉस्पिटल में आते हैं। हमें बड़ा दुख होता है कि हमें उन लोगों से चार्जेस लेने पड़ते हैं, क्योंकि हमारा मन नहीं होता, लेकिन हॉस्पिटल एक ऐसी व्यवस्था है कि सबको सैलरीज देनी है, इतना बड़ा सिस्टम है। तो मैं आप सब जो लोग देख रहे हो, जितने नाइस एक्सपर्ट वाइस एक्सपर्ट देख रहे हैं, आप एक मुहिम शुरू करो, हर व्यक्ति को बोलो कृपया अपना हेल्थ इंश्योरेंस ज़रूर कराए, क्योंकि वो हेल्थ इंश्योरेंस हमारे आयुर्वेद के सभी हॉस्पिटलों में चलता है। आपका इलाज बिल्कुल निःशुल्क हो सकता है, पैसा भी नहीं लगेगा, और सिर्फ 700 रुपये से 1000 रुपये में लगभग आपका 5 से 10 लाख का हेल्थ इंश्योरेंस हो जाता है। तो बिल्कुल 700 रुपये महीना क्या होता है, 800 रुपये महीना क्या होता है, मतलब एक साल का 10,000 रुपया, और उसमें आपका 5 लाख का इलाज फ्री हो जाए, तो मैं कहता हूँ इससे कोई बड़ी बात नहीं है। तो आप सब लोगों से यही उम्मीद करता हूँ कि आप हमारा साथ देंगे और इसी तरह हिम्स को और हमारी टीम को आशीर्वाद देते रहेंगे। थैंक यू, धन्यवाद। थैंक यू सर, थैंक यू। सो हमारे बीच पेशेंट्स हैं और हमारे बीच डॉक्टर अनु, BMS डॉक्टर, एंड डॉक्टर इंदु, डेंटल डॉक्टर। तो आप पेशेंट को इंट्रोड्यूस करें, पेशेंट अपने आप को इंट्रोड्यूस करें और गाड़ी को आगे बढ़ाएं। गुड आफ्टरनून टू ऑल। ये पेशेंट्स के जो प्रोफाइल हैं वो पीछे हैं, थोड़े से अभी हैं, थोड़े अगले पन्ने पे, थोड़े अगले पन्ने पे। ये सारे डायलिसिस पेशेंट्स हैं, जिसमें आप देख रहे हैं लक्ष्मी हैं जो दिल्ली से ही हैं, राइट। फिर पगडला सुगेंद्र हैदराबाद से आप हैं, आप हैदराबाद से आए हैं, और आपसे मेरी बातचीत हुई थी थोड़ी देर पहले, तो पता चला जब मैं सनशाइन हॉस्पिटल जहाँ से आप डायलिसिस करके निकल रहे थे, 2 साल पुरानी बात है, ढाई साल हो गए इस चीज़ को, हाँ, 2020 के बाद, तो इन्होंने मुझे देखा वहीं पे बाय चांस, तो आज यहाँ पे हैं, लेकिन तब डायलिसिस कराते हुए देखा, आज डायलिसिस मुक्त होकर आए हैं यहाँ पे, राइट। तो उस दिन देखा और मिले नहीं, और आज हम पहली बार मिल रहे हैं। फिर ये पठान अब्दुल गुफार आप हैं, आपसे अभी पहली बार बाहर ही मिला हूँ मैं, बड़ौदा से हैं। और कृष्णलाल सेठी आप बैठी हरियाणा, कुरुक्षेत्र हरियाणा से हैं, बैठी सर। तो अब इन, अच्छा ठीक, हाँ ठीक है, ठीक, यस। ये लक्ष्मी जी हैं और मध्य प्रदेश से। पिछले साल अप्रैल 2022 में इनका एक मिसकैरेज हुआ, एंड रीज़न पता लगा बाद में कि हीमोग्लोबिन डाउन था, लेकिन उसके साथ साथ इनको हाथों और पैरों में स्वेलिंग हो गई, उसके इन्वेस्टिगेशंस हुई,
और फाइनली इनको एक हॉस्पिटल में एडमिट किया गया उदयपुर में, जहाँ पर इनके 3 डायलिसिस हुए 8 दिन में। उसके बाद इनको शिफ्ट किया गया दिल्ली आर्मी हॉस्पिटल में, जहाँ पर 29 अप्रैल तक इनके तकरीबन 7 डायलिसिस और हो गए। एंड उसके बाद आगे क्या हुआ, कैसे इनका सफ़र चला, वो ये अपने आप बताएंगे। मैं लक्ष्मी गुज्जर एमपी मंदसौर की रहने वाली हूँ। और जैसे हमने सोशल मीडिया द्वारा पता चला हिम्स हॉस्पिटल के बारे में, तो हम दिल्ली से वहाँ चले गए और वहाँ 1 जून को वहाँ चले गए। वहाँ जैसे डॉक्टर्स ने बोला थेरेपी लेना और डाइट भी लेना, जैसे उन्होंने बताया वैसे थेरेपी ली, डाइट भी ली और फिर हम घर आ गए वहाँ से। और यहाँ आके भी पूरा 1 साल हो गया अभी डायलिसिस थेरेपी ले रही हूँ और डाइट भी ले रही हूँ और डायलिसिस बिल्कुल बंद है। सो इट्स लाइक मोर देन 1 ईयर कि ये थेरेपीज बीच में मिस भी करती हैं, डाइट भी 60% ले रहे हैं एंड एक एलोपैथी मेडिसिन और एक आधी आयुर्वेदिक दवाई के साथ ये बहुत अच्छा कर रहे हैं, अपनी लाइफ अपना रूटीन को वापस ठीक से फॉलो कर पा रहे हैं। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर इंदु एंड लक्ष्मी जी फॉर अ वंडरफुल एक्सपीरियंस। और अब हम बात करेंगे 2 अपने वर्चुअल ओपीडी पेशेंट पार्टिसिपेंट्स की। मैं उनको पेशेंट्स नहीं बोलूँगी बिकॉज दे आर फ्री फ्रॉम डायलिसिस। और सबसे पहले मैं बात करूँगी पगाडाला जी की। पगाडाला जी प्लीज़ अपना हाथ उठाइए। पगाडाला जी की उम्र 39 ईयर्स है और ये सिकंदराबाद आंध्र प्रदेश से हैं। इनको जो डायलिसिस, इनको जो पता चला था कि IgA नेफ्रोपैथी CKD स्टेज 5 पेशेंट हैं ये, इनको पता चला था ये 2021 में और तब से ही ये डायलिसिस पर हैं। डॉक्टर्स ने इनको वीक में 2 बार डायलिसिस के लिए बोल दिया था और उसके बाद ये बहुत परेशान होते थे क्योंकि ये डायलिसिस से खुश नहीं थे। तो इन्होंने डायलिसिस अक्सर ये इंटरनेट में चेक किया करते थे कि डायलिसिस के ऑप्शंस क्या हैं, ऑल्टरनेटिव्स क्या हैं। तो तभी इनको पता चला डॉक्टर विश्वरूप रॉय चौधरी जी के बारे में और ग्रैड सिस्टम के बारे में। तो इन्होंने तुरंत वहाँ पर वर्चुअल OPD में एनरोल किया और हमारे ग्रैड थेरेपीज करने लगे। इनको एडवाइस दी गई कि कस्टमाइज डाइट फॉलो करेंगे ये एंड जो ग्रैड थेरेपीज है हेड डाउन टिल्ट एंड हॉट वाटर इमर्जन थेरेपी करेंगे, जो इन्होंने किया। और हमारी मॉनिटरिंग टीम ने इनको ग्रैड ऐप के ज़रिए बहुत अच्छे से मॉनिटर किया और देखा कि कुछ ही दिनों में इनके जो पैरामीटर्स हैं वो स्टेबलाइज होने लग गए और इनकी जो मेडिसिन हैं वो छूट गई। तो तभी इनको ये बताया गया कि अभी जो प्रेजेंट सिचुएशन है इनकी कि ये अब जो थेरेपीज हैं वो भी पार्शियली ही करते हैं, ये फुली नहीं करते क्योंकि इनका जो BP है एंड बॉडी वेट है वो वेल मेंटेन्ड है और विदाउट एनी मेडिसिन। तो अब मैं रिक्वेस्ट करूंगी प्रवीण जी से कि वो अपने बारे में 2 लाइनें बोलें। हाय, फर्स्ट ऑफ ऑल विश्वरूप सर को बहुत बहुत थैंक यू बोलना चाहूँगा। शायद अगर मैं उनसे नहीं मिल पाता या अगर उनका वीडियो नहीं देखता तो मेरा सिचुएशन कुछ अलग ही रहता था आज। उनके ग्रैड थेरेपी की वजह से वो डायलिसिस में जितना डिप्रेशन था वो तो मैं बता नहीं सकता हूँ। रोता था बहुत बार, मेरे बारे में कम सोचता था, फैमिली के बारे में ज़्यादा सोचता था, कैसा हो गया, आगे क्या करना है, ऐसे ही फाइंड आउट करता था YouTube में कुछ और अल्टरनेटिव है क्या कुछ और। तब मुझे नवंबर में अराउंड इनका ग्रैड थेरेपी के बारे में पता चला, VOPD सब्सक्रिप्शन लिया। जनवरी 17, 2022 को मेरा डायलिसिस स्टॉप किया गया था। तब इन्होंने बताया था कि हम 1 हफ्ते देखेंगे, अगर आपको बॉडी में कुछ डिस्कम्फर्ट है तो देन वी विल टेल क्या करना है। वो 1 हफ्ता, 2 हफ्ता, 3 हफ्ता ऐसा ऐसा गैप करते हुए ऑलमोस्ट मोर देन 1.5 ईयर तक मैं विदाउट डायलिसिस सस्टेन कर पाया। और ये पूरे गैप में मुझे कभी कोई कॉम्प्लिकेशंस या कुछ चीज़ें तो कुछ कभी नहीं हुई। मैं रोज़ सुबह अपने काम कर पाता हूँ, बाहर जाना, स्टेप्स चढ़ना, सब एवरीथिंग इज सब नॉर्मल ही है। इसमें मेन थिंग जो मेरे को ज़्यादा मैं खुद परेशान ये था कि मुझे हाइपरथायरॉयडिज्म का प्रॉब्लम था। मेरे बहुत बड़े डॉक्टर ने ये बता दिया था कि ये इनक्यूरेबल है, आपको लाइफ लॉन्ग मेडिसिन लेना है या आपको ग्लैंड निकाल देना है। मैं सोचा ठीक है यही मेथड है सोचा, लेकिन आप DIP डाइट स्टार्ट करने के 2 मंथ्स बाद
मेरा थायराइड का टैबलेट बंद हो गया, अभी मोर देन 1 ईयर हो गया। मेरा थायराइड इन रेंज रहता है विदाउट एनी टैबलेट, वो अभी तक समझ में नहीं आया था वो हुआ कैसे। वो कम्प्लीटली नॉन क्यूरेबल, सर्जरी करके निकाल देना ऐसा बोला था डॉक्टर ने। सो ये मेरा जर्नी है। एंड यहाँ पर आने से पहले थोड़ा कभी कभी डाउट्स रहता था कि मैं सस्टेन कर पाऊँगा या नहीं, मगर आज इन सबको देखने के बाद आई रियली फील मैं और थोड़ा स्टेप अप करना। अभी तो मैं 60% करके ही इतना तक आया थेरेपीज और डाइट, और थोड़ा अच्छा करके 100% एफर्ट देना है मुझे। ये इन लोगों को देखने के बाद मुझे पता चला। सो थैंक यू विश्वरूप सर, थैंक यू वेरी मच। अब मैं आप लोगों को दूसरे पार्टिसिपेंट से इंट्रोड्यूस कराना चाहूँगी। उनका नाम है पठान अब्दुल गफ्फार और एज जो है उनकी वो 42 इयर्स है और ये बड़ौदा गुजरात से आए हैं। इनको डायलिसिस सीकेटी के बारे में इस तरीके से पता चला कि इनका वेट लॉस बहुत हो रहा था और वेट लॉस के तहत इन्होंने अपने कुछ टेस्ट करवाए जिसमें इनको पता चला कि इनके KFT पैरामीटर्स काफ़ी हाई हैं। इन्होंने एक नेफ्रोलॉजिस्ट को कंसल्ट किया तो उन्होंने उनको बताया कि आप तुरंत डायलिसिस पे चले जाइए, बट बिकॉज इनका जो फाइनेंशियल कंडीशन थी वो बहुत अच्छी नहीं थी तो इन्होंने उसको डिले किया कुछ दिनों के लिए। बट डिले करते करते ये हुआ कि इनके जो डिस्कम्फर्ट्स थे वो बहुत ही ज़्यादा और बदतर होने लगे, इनकी जो स्वेलिंग है वो बढ़ने लगी एंड जो स्किन का कलर है वो और ब्लैक होने लगा। तो तभी इनको इमरजेंसी में एडमिट करना पड़ा एंड उसके बाद डॉक्टर ने बोला कि अब आपको हफ्ते में 2 बार डायलिसिस के लिए आना ही होगा और इस तरीके से इनके डायलिसिस स्टार्ट हो गए। बट बीच में इन्होंने इनको डॉक्टर विश्वरूप रॉय चौधरी जी के बारे में पता चला और ग्रैड सिस्टम के बारे में पता चला, तो अफोर्ड तो नहीं कर सकते थे उस वक्त, तो इन्होंने क्या किया कि अपने घर पे ही ग्रैड सिस्टम लगा दिया। दैट मींस कि हेड डाउन टिल्ट और एक जुगाड़ से बाथटब, और ये अपनी थेरेपीज करने लगे। थेरेपीज करके ये फ़ायदा हुआ इनको कि कुछ ही दिनों में इनके सारे डिस्कम्फर्ट्स चले गए और इन्होंने अपने आप ही डायलिसिस बंद कर दिए। अब आप आगे की स्टोरी मैं अब्दुल जी से बोलूंगी कि वो खुद शेयर करें। नमस्ते, अभी मुझे ऐसा नहीं लगता जैसे मैं किडनी का पेशेंट हूँ। मुझे कोई जात की तकलीफ नहीं, कोई बीमारी नहीं है और एकदम परफेक्ट। और जब मुझे बीमारी थी तब मुझे ऐसा था कि मेरे 11 जन का परिवार है और अकेला मैं कमाने वाला, और उसके अलावा मेरे सिवा कोई है भी नहीं, करेंगे तो क्या करेंगे, टेंशन बहुत ले रहा था। इतने में सर का यूट्यूब पे वीडियो देखा मैंने विश्वरूप सर का, और वहाँ पे देख के मुझे पता चला कि चलो ट्राई तो करते हैं। सर कौन सा पैसे ले रहे हैं मेरे पास से, खाली बोल रहे खाली ट्राई करो क्या होता है। मैंने धीरे धीरे डाइट चालू किया, हॉट वाटर किया और 6 हिट का प्रोग्राम चालू किया। इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से उनकी सबकी मदद से मेरे 15 दिन के अंदर सब डायलिसिस और जितनी भी मैं गोली लेता था सब मेरी बंद हो गई। और आप ये और भी मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ पूरी टीम का, विश्वरूप सर की, आचार्य सर की। बहुत मेहनत करते हैं, अपना समझते हैं और अपना समझ के अपने पीछे काम करते हैं। कभी भी कुछ भी हो, कुछ भी सवाल जवाब होता है, बहुत मोहब्बत से वो अच्छे से बात करते हैं। एक साल से अब्दुल जी डायलिसिस पे नहीं गए हैं, एक साल से और ज्यादा, 2.5 साल होना है। यस, बिल्कुल डायलिसिस नहीं, ना कोई बात की तकलीफ है। सुबह 6 बजे उठ करते मुझे रिश्ता के ऑटा मारना ही है, वर्दी लगानी है, उसके बाद मैं खुद का पर्सनल टेलर काम भी करता हूँ। और एनर्जी लेवल्स भी आपके पहले से बेहतर हुए? बेहतर है मैडम, ऐसा समझो कि बीमारी ही नहीं है। तालियां बहुत सारी, थैंक यू। एक चीज बोलना भूल गया, मेरा ये स्टार्ट कैसे हुआ था, मतलब मुझे रेगुलरली हेडेक आता था, जब भी धूप में जाता था हेडेक, दिन पूरा खराब। और मेरा गलती यह किया कि मैं डायरेक्टली ENT के डॉक्टर के पास जाना, वो पेन किलर देना, उसको यूज करना, पेन किलर लेना यूज करना। एक ENT डॉक्टर ने भी मेरा हाथ पकड़ के मेरा BP चेक नहीं किया, ना मुझे कभी भी एक रीनल प्रोफाइल टेस्ट के लिए भेजा। तो ये मीडियम से मैं लोगों को बोलना चाह रहा हूँ कि इफ़ यू फाइंड, अगर आपको वैसा कुछ सिम्टम्स है तो ये दिशा में भी एक बार देखिए कि रीनल प्रोफाइल कुछ प्रॉब्लम है क्या, क्योंकि किसी ने भी नहीं बताया मुझे। इवन मैं बोल सकता हूँ मैंने एक गोल्ड मेडलिस्ट ENT डॉक्टर के पास भी गया, उसने भी कुछ हाथ पकड़ के भी नहीं देखा कि सर ऐसा हेडेक रेगुलरली आ रहा था, हाँ ठीक है पेन किलर लो खत्म, पेन कम नहीं हो रहा है और डोज बढ़ाते गए। तो आप थोड़ा ये पॉइंट को माइंड में रख लीजिए। थैंक यू फॉर द एडवाइस। अब हम मिलते हैं कृष्ण लाल जी से, ये 77 ईयर्स ओल्ड अंकल जी। हाँ जी। इनको
अराउंड मार्च 2023 इसी साल में ब्रीथिंग इशू हुआ और इनको डेली नेबुलाइज करना होता था, तो ऐसे ही एक दिन नेबुलाइज करते हुए इनकी नेजल ब्लीडिंग शुरू हो गई और वो ब्लीडिंग 2-3 घंटे तक चली और उसकी वजह से इनको हॉस्पिटलाइज किया गया। वहाँ कुछ ट्रीटमेंट हुए जिससे ज़्यादा कुछ रिजल्ट नहीं निकला। उसके बाद इनको कुरुक्षेत्र में ही एक और दूसरे हॉस्पिटल में, आरोग्यम हॉस्पिटल में एडमिट किया गया, जहाँ पर इनके कुछ डायलिसिस हुए और उसके बाद ये हमारे कॉन्टैक्ट में आए और आगे इनके बेटे सुधीर जी आपको बताएंगे कि उसके आगे इनकी जर्नी कैसी रही। हाँ जी, सबको, डॉक्टर साहब को, यहाँ हिम्स के डॉक्टर जितने भी हैं, अन्य व्यक्ति सबको मेरा नमस्कार जी। ये पापा मेरे सामने आपके प्रत्यक्ष प्रमाण बैठे हैं जी, कहते हैं प्रत्यक्ष को मतलब प्रमाण की जरूरत नहीं होती। पापा मेरे आप सबकी डॉक्टर्स की वजह से, काबिल डॉक्टर डेराबसी के, हिम्स के, उनकी वजह से पापा मेरे आज ठीक हैं। इनकी डायलिसिस होगी 3 महीने से। पहले इनको हार्ट की प्रॉब्लम रहती थी, नेबलाइज करना पड़ता था इनको, घुटनों में दिक्कत रहती थी, सारी इनकी बीमारियां ठीक हो गई हैं यहाँ से। मैं इनका बहुत बहुत थैंकफुल हूँ जी, हिम्स का और पूरे स्टाफ का, काबिल डॉक्टरों का। क्या किया इन्होंने थोड़ा सा बता दीजिए, हिम्स में क्या किया? ग्रेट थेरेपी जो भी इनको देते हैं हम, हॉट वाटर इमर्शन और DIP डाइट वगैरह फॉलो कर रहे हैं पूरी इनकी, जैसे भी नेचुरोपैथी से हम इनको ट्रीटमेंट जैसे जैसे बताया गया हमें डॉक्टर्स ने, वो हम सब पालो कर रहे हैं। और डायलिसिस का क्या चल रहा है? डायलिसिस तो रुकी जी, 3 महीने हो गए। हाँ जी, हाँ जी, 3 महीने से डायलिसिस नहीं हो रही इनकी। हाँ जी, तो ये इस बात की भी एग्जांपल है कि एज जितनी भी हो, ठीक होना असंभव नहीं है। मतलब जब डॉक्टर ने वैसे ये कह दिया, हफ्ते में 2 दफ़ा लाज नहीं लगवानी पड़ेगी, फिर मेरे किसी ने हमने बताया भी हिंद में चले जाओ, हमें नहीं पता था हॉस्पिटल का, ये डेराबसी में जो है भाई वहाँ आप कैसे बच जाओगे इसको, और वही सही बात वही है कि वहाँ बच गया वाकई। अब भी ले रहा हूँ मैं घर पर हॉट वाटर थेरेपी दे रहा हूँ, वहाँ की मेडिसिन उससे ही खा रहा हूँ, डाइट भी उस हिसाब से जो डाइटिशियन ने बताया हुआ वहाँ की। बहुत बड़ी, थैंक यू। सोहिल खान, उम्र 20 साल है, ये झांसी के रहने वाले हैं जी सर। इनको किडनी की समस्या हुई और काफ़ी वीकनेस, थकान रहने लगी थी इनको जी सर, जी सर। और इसको इनको फिर हमारे बारे में पता लगा, इन्होंने कोई ट्रीटमेंट कहीं एलोपैथी में आगे बढ़ाया नहीं, इमीजिएटली सेवी हिम्स जयपुर के अंदर लगाए और इनका वहाँ पर इलाज हुआ। और अब आगे की जर्नी आप बताइए, आपको भी कैसा महसूस हो रहा है? सर मुझे काफ़ी अच्छा महसूस हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं, आपका इलाज लेने के बाद मुझे काफ़ी अच्छा फील हुआ, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, जो आपकी थेरेपी है बड़ी अच्छी है, उससे मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई, परेशानी भी कोई दिक्कत में नहीं आई। और डायलिसिस के लिए भी बोल दिया था काफ़ी डॉक्टरों ने, कि पकड़ के भी ले गए थे कि डायलिसिस आप करवा सकते हैं, अभी आपकी ज़्यादा जर्नी है नहीं कि डायलिसिस करा लीजिए, पकड़ के भी ले गए थे काफ़ी लोग, लेकिन उसके बाद मैंने मना कर दिया कि मुझे डायलिसिस नहीं कराना है, क्योंकि आधी डायलिसिस से ज़िंदगी ही ख़त्म हो जाएगी, फिर बचेगा क्या, कुछ नहीं। इसलिए मैंने मना कर दिया कि भैया मैं डायलिसिस नहीं कराऊंगा, डॉक्टरों से मना कर दिया। फिर उसके बाद आपका पता चला हॉस्पिटल का, हिम्स हॉस्पिटल जयपुर में, तो उसके बाद आपसे ट्रीटमेंट लिया, मैं आज बहुत बेहतर हूँ, डायलिसिस से भी बच गया, काफ़ी अच्छी ज़िंदगी जी रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब परेशानी ख़त्म हो चुकी है जी सर। और सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कि आदमी माइंड में रख लेता है कि मैं बीमार हूँ, वो चीज़ नहीं रखना है, बिल्कुल भी नहीं रखना है कि आप सोचें कि मैं बीमार हूँ, बिल्कुल नहीं है। आप आराम से रिलैक्स रहिए, सब कुछ करिए, घूमिए पीजिए और खाइए, बस मैं यही कहना चाहूँगा सबसे। सागर, सागर सूरत गुजरात से आए हैं, इनको अक्टूबर 2022 के अंदर पता लगा कि इनको किडनी की बीमारी है, करीब 20 किलो वज़न इनका कम हो गया और उसके बाद ये हॉस्पिटल में एडमिट हुए और 8-10 डायलिसिस इनकी हो गए, कंटिन्यू चलते रहे। उसके बाद जयपुर सेवी हिम्स का पता लगा, नवंबर में ये 2022 के अंदर वहाँ पे आए और उसके बाद से आज तक इनको कोई डायलिसिस कराने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। और आगे का अब आप बताइए, आपको अभी कैसा महसूस हो रहा है इसका? अभी तो जैसे रिलीफ है, जैसे मैंने हिम्स जयपुर में जैसे विज़िट किया, 2-3 दिन में मैंने जैसे ट्रीटमेंट लिया वैसे ही मुझे सब रिलीफ महसूस होना चालू हो गया। तो जैसे ही ट्रीटमेंट सर से पहले तो मिला, मैं हॉस्पिटल में जैसे जब मुझे से जब सिस्टम सब पता चला कि मुझे डायलिसिस वगैरह करना पड़ेगा, तो डॉक्टरों ने बहुत ज़्यादा डरा दिया था,
बहुत डरा दिया, तो डायलिसिस मुझे चालू करनी पड़ी। मंथ अराउंड जैसे मेरे डायलिसिस कंटिन्यू रहे, 8 to 10 अराउंड मेरे डायलिसिस हुई है। तो फादर ने मेरे सोशल मीडिया में देखा था, हिम्स हॉस्पिटल के बहुत से वीडियोज़ हैं, सब पॉजिटिव पॉइंट्स है जो नेबर्स वगैरह ने बताया। तो फिर मैंने सर से विजिट किया था, डॉक्टरों ने बोला था कि आपको ट्रांसप्लांट वगैरह करना पड़ेगा और 25 लाख अराउंड जैसा आपको टोटल खर्चा आएगा। तो मिडिल क्लास पर्सन के लिए वो बहुत बड़ी बात होती है, 25 लाख। वो जब पापा ने देखा सोशल मीडिया पे, फिर मैं सर से मिला था। सर से जयपुर में मिलने के बाद सर ने रिलीफ दिया, सब बताया कि जो भी है बहुत हाइपली आपको बढ़ाते हैं कि चेंज आउट करना पड़ेगा, ट्रांसप्लांट करना पड़ेगा, इतना खर्चा आएगा। वैसे कुछ भी नहीं है, जो बाकी की थेरेपीज़ वगैरह आप लीजिए, सब सेशंस अटेंड कीजिए सर के, और डेफिनेटली आपको मिलेगा, रिलीफ है और होगा। और मैंने जैसे ही सर से 2 दिन जो ट्रीटमेंट लिया, जो 7 डेज का अपना प्लानिंग होता है जिसमें हम ट्रेनिंग देते हैं, सर ट्रेनिंग देते हैं 7 डेज में, 2 दिन से ही मेरे को रिलीफ हुआ और तब से मैंने एक भी डायलिसिस नहीं करवाई है। अराउंड 8 मंथ कंप्लीट हो चुके हैं, एक भी मेरी डायलिसिस अभी हुई नहीं है 8 मंथ्स बस। थैंक यू। हाय, दिस इज टिम्सी गोयल फ्रॉम फरीदाबाद। ये नवंबर 2022 में हिम्स प्रीमियर आई थी, एंड आई स्टिल रिमेंबर जब ये आई थी शी वॉज कैरिंग दिस बिग बॉक्स ऑफ मेडिसिन। लेट्स आस्क हर। टिम्सी हाय। टिम्सी, आप बताएं, जब आप हिम्स प्रीमियर आई लास्ट ईयर तो आपकी क्या कंडीशन थी एंड हाउ आर यू नाउ? जब मैं हिम्स आई थी मैं वॉक भी नहीं कर सकती थी, मुझे होल्ड करके लाए थे मेरे हस्बैंड, प्लस बहुत ज़्यादा बॉडी में वाटर रिटेंशन था, स्वेलिंग थी, वॉमिटिंग, नोज़िया था और स्लीप डिसऑर्डर्स बहुत ज़्यादा थे। 3 रातों से मैं सोई नहीं थी। बहुत वीकनेस थी आपको? वीकनेस बहुत ज़्यादा थी, मुझे चक्कर आते थे, बहुत टायर्ड रहती थी मैं। एंड बस वहाँ पे मैंने 7 डेज का ही प्लान लिया था और वहाँ उनका ट्रीटमेंट मैंने पूरा फॉलो किया, डिलीजेंटली फॉलो किया। और वहाँ पे नो मेडिसिन पॉलिसी है, तो मेडिसिन मेरी वहाँ पे 7 दिन के अंदर आधी रह गई, बिल्कुल मतलब होम्योपैथी तो बिल्कुल ख़त्म ही हो गई, और एलोपैथी में हार्डली 1 or 2 टैबलेट्स, नथिंग एल्स। एंड इवन टुडे आई एम नॉट टेकिंग एनी मेडिसिन एंड आई एम कम्प्लीटली ऑन माई थेरेपीज। So, but before coming, what did the nephrologist tell you? आपको क्या एडवाइस किया गया था? वो एक डेडलाइन दिया था मुझे नेफ्रोलॉजिस्ट ने, उन्होंने मुझे मेरे रिपोर्ट्स देखे, मेरे हाथ में पकड़ाए, उन्होंने बोला कि मेरे पास तभी आना जब आप डायलिसिस स्टार्ट कर दोगे, क्योंकि आप कल की सुबह नहीं देख पाओगे अगर आपने इमीजिएट डायलिसिस नहीं स्टार्ट किया। तो उन्होंने मुझे ये डेडलाइन दे दिया था। अब हमें डिसाइड करना था कि हमें कल डायलिसिस पर जाना है या नहीं जाना है। तो आई डिसाइडेड टू जॉइन हिम्स। मैंने स्ट्रिक्टली मना कर दिया था, डायलिसिस तो कराना ही नहीं है, बिकॉज डायलिसिस बड़ा ईजी है कहना कि करा लो, बट उसके बाद जो आप बींग अ पेशेंट आप तो सफ़र करते ही हैं, साथ में पूरी फैमिली सफ़र करती है उसको, क्योंकि एक पेशेंट है उसको लेके जाना, 4 घंटे उसका डायलिसिस होना, फिर उसको लेकर आते, वो इतना वीक होता है घर पर आने के बाद, वो 2 दिन उसको कहते हैं नहीं, मुझे डॉक्टर ने बोला कि डायलिसिस कराने से कुछ नहीं होता, मेरे नेफ्रोलॉजिस्ट ने मुझे ऐसे समझाया, वो कुछ नहीं होता, आप अपना डायलिसिस कराओ और गाड़ी ड्राइव कर आओ, गाड़ी ड्राइव करके जाओ, आराम से ऑफिस आपको जाना है। बट इट इज़ नॉट पॉसिबल। आई हैव सीन पीपल, वो लोग डायलिसिस करा के जब घर जाते हैं वो इतने वीक और टायर्ड होते हैं कि 2 दिन उन्हें बेड से खड़े होने में लगता है, और जब वो 3rd दिन टर्न आता है कि अच्छा चलो अब खड़े होकर कुछ काम करें, तो वापस से वो डायलिसिस की टर्न आ जाती है 2 दिन के बाद। तो इसी रीज़न से मुझे नहीं कराना था एंड आई ऑप्टेड फॉर दिस। और ये ग्रैड टब एंड DIP डाइट एंड एवरीथिंग आई एम फॉलोइंग फ्रॉम पास्ट 8 मंथ्स, और उसको करने के बाद जितने मेरे सिम्टम्स हैं वो सारे रिवर्स हो गए। सिर्फ जितने सिम्टम्स हैं, नो स्वेलिंग, नो स्लीप डिसऑर्डर्स, नो स्टमक अपसेट, कोई वॉमिटिंग, वॉमिटिंग तो शायद मैं भूल ही गई हूँ कि कभी होती है, नोज़िया कभी होता है, और वीकनेस तो रहती नहीं, एवरी मॉर्निंग इज़ लाइक अ न्यू मॉर्निंग फॉर मी। मैं सुबह उठती हूँ तो मुझे एक एनर्जी होती है कि आज मुझे कुछ करना है। जब 8 महीने पहले मैं बेड पर उठती थी तो मुझे लगता था पता नहीं आज जिंदा रहूँगी या नहीं, आगे कुछ काम कर पाऊँगी या नहीं, क्योंकि मेरे से खड़ा ही नहीं हुआ जाता था, लोअर एब्डोमेन काम करना बंद हो गया था, चलना ही बंद हो गया था। नाउ आई कैन वॉक, आई कैन डू एनीथिंग व्हाट आई वांट, आज सब कुछ कर रही हूँ मैं खुद। एंड टिम्सी आल्सो टेल, सिंस हाउ लॉन्ग यू हैव बीन सफरिंग फ्रॉम दिस? आई हैव बीन सफरिंग फ्रॉम किडनी डिजीज़, विच वॉज डायग्नोज 9 to 10 years back,
और 9-10 साल से ऑब्वियसली हमें कुछ पता ही नहीं था ये होता क्या है. नेफ्रोलॉजिस्ट ने जैसा सजेस्ट किया वो करते चले गए. हर बार एक मेडिसिन बढ़ जाती थी, जब भी किसी के पास जाते थे एक और एड ऑन हो जाती थी. वो करते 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 आई थिंक 10 टैबलेट्स मेरा पर डे का, इवनिंग मॉर्निंग एंड ब्रेकफास्ट, ये मेरा पूरा रिजाइम होता था मेडिसिन का. एंड डॉक्टर्स का सिर्फ, नेफ्रोलॉजिस्ट का सिर्फ एक ही बात था कि आपको डायलिसिस कराना पड़ेगा, आप इसे अवॉइड नहीं कर सकते, दिस इज़ योर लाइफ. वो मुझे समझाते थे, मेरी काउंसलिंग ऐसे होती थी कि दिस इज़ योर लाइफ, यू हैव टू एक्सेप्ट इट, यू हैव टू अडेप्ट टू दिस लाइफ, इसको करो और ऐसे ही जियो. थैंक यू डॉक्टर. थैंक यू, ग्रेट, वंडरफुल, थैंक यू, थैंक यू. जो आप सुन रहे हैं वो ट्रुथ है, क्योंकि हॉस्पिटल का नाम भी लिखा है. ये हॉस्पिटल के वो डॉक्टर भी इसको सुन रहे होंगे, तो ये झूठ नहीं हो सकता, राइट. आप इसको वेरी, दीज आर ऑल वेरीफाइबल. ये सारे पेशेंट्स के हाथ में उनके सारे जो दस्तावेज हैं वो लेके आने बोले, वो लेके आए हैं. जो मेरे इस लेक्चर के बाद आप में से जो भी इंटरेस्टेड हैं, जो मीडिया से आए हैं, जो मेडिकल फैकल्टी से आए हैं, उनसे मिलना है, मिलके वो आप वेरीफाई कर सकते हैं, करना चाहें तो यहाँ पे आपने देखा जो हीरो है वो ये है, हॉट वाटर इमर्शन. जैसे ही एक इंसान इसमें बैठता है तो बॉडी के अंदर जो भी चीज़ खराबियाँ वो निकलती जाती हैं. हमने एक चीज़ और नोटिस किया कि उस पेशेंट का अगर ब्लड डिसऑर्डर है, अगर हीमोग्लोबिन कम था तो वो भी बढ़ने लगता है, राइट. तो ये एक इंटरेस्टिंग बात थी. तो इसका मतलब ये है कि ऐसे बच्चे जिनके ब्लड डिसऑर्डर होते हैं, और भी पेशेंट है क्या, सोम जूम पे हैं. अच्छा, देर आर सम मोर पेशेंट वेटिंग इन द जूम, राइट. ठीक है, अगर समय रहेगा तो उन पर आएंगे. देर आर मेनी मोर पेशेंट, देर दोज आर वेटिंग इन द जूम, जो हमें अभी इस वक्त सुन रहे हैं. तो ये अलग, ये जूम में जो लोग हैं, संजीत हैं जो कोलकाता से हैं, टैगोर पब्लिक हॉस्पिटल में 2 बार इनका डायलिसिस चलता था हफ्ते में, अब नाउ ही इज़ फ्री फ्रॉम डायलिसिस सिंस मार्च 2023. फिर शबाना है, ये मार्च 2023 फ्री फ्रॉम डायलिसिस. पदम कुमार है, कन्वर है, ये अप्रैल से डायलिसिस फ्री है. 22 है, कौन सा, ये पदन, यानी कि 22, 1.5 साल से डायलिसिस फ्री है. तो मतलब ये कि शुरू किए ठीक हुए भी नहीं, तो डॉक्टर बोलता अभी थोड़ी देर की बात है फिर हो जाएगा. 1.5 साल, जितने साल, राइट, ये सारे. तो डॉक्टर गया था, डॉक्टर अभी का लाइव हो गया क्या, लाइव हो गया, ठीक है. तो मैंने बोला जो किडनी ट्रांसप्लांट करने के बाद सब ब्लड टेस्ट मैचिंग होगा तो 5 से 7 साल अच्छा रहेगा. मैंने बोला तो फिर से क्या होगा, बोले फिर से डायलिसिस का जरूरत पड़ेगा. मैंने बोला डॉक्टर मैं जब क्रिएटिन दे दिया फिर से कौन देगा. तो इसके बाद मुझे पता चला हिम्स के बारे में. तो मैंने हिम्स 1 अप्रैल गया था, 7 डे उधर रह गया. तो उसके बाद मेरे पापा को डायलिसिस बंद हो गया. मेरे पापा लगभग 4 महीने का डायलिसिस बंद थे. अभी पापा बिल्कुल अच्छा है. हार्ट वाटर थेरेपी, DIP डाइट के माध्यम से मुझे पापा अभी बिल्कुल सुस्त. सो ये पेशेंट अभी वेट कर रहे हैं. आफ्टर द इवेंट हम उन पेशेंट से हम सुन सकते हैं, जूम से जुड़ के आप सुन सकते हैं. तो ऐसे पूरे भारत में अलग अलग स्टेट में पेशेंट हैं जिनके सैंपल्स आपको दिखा रहे हैं, बिकॉज हमें बहुत कुछ समझाना है आपको. यहाँ इंटरेस्टिंग बात यह है कि हीमोग्लोबिन भी बढ़ने लगता है पेशेंट का द मोमेंट वेन दे आर ऑन दिस थेरेपी. तो इसीलिए जैसे ये छोटे बच्चे, आज का तारीख 23 जुलाई, आज से 1 साल पहले 23 जुलाई 2022 में हमने एक मुहिम शुरू किया, और उस मुहिम में थैलेसीमिया के पेशेंट, ऐसे बच्चे जिनको हर महीने, हर 2 महीने, हर 6 महीने में खून चढ़ता है, और ये बोल दिया गया है कि जब तक ये ज़िंदा रहेंगे तब तक खून चढ़ता रहेगा, यानी कि ब्लड ट्रांसफ्यूजन डिपेंडेंट पेशेंट, राइट. तो उनको जब वो छोटे बच्चे हैं तो उनको बहुत ज़्यादा जगह नहीं चाहिए. आप ये देख रहे हैं उनके वीडियो फोटोग्राफ में कि ये बच्चे, इनको छोटे टब में ही बिठा के हॉट वाटर दिया, प्लस DIP डाइट, प्लस टाइम एज मेडिसिन जो मैंने बताया, और उसके बाद उनके जो रिजल्ट्स हैं वो पेशेंट्स, क्या अब भी उनको ब्लड ट्रांसफ्यूजन की ज़रूरत पड़ती है. ऐसे ढेर सारे पेशेंट हैं पूरे देश में, उसमें से कुछ मेरे ख्याल से यहाँ पे आए हैं. और यहाँ पे डॉक्टर नमिता MBBS MD जो इस
वाले थैलेसीमिया पार्ट को अभी लीडर लीड कर रही हैं। तो डॉक्टर नमिता, आप और आपके पेशेंट्स, या प्लीज़ इंट्रोड्यूस द पेशेंट, वेयर द पेशेंट, प्लीज़ कम ऑन स्टेज। सारे पेशेंट्स मेरे स्टेज पे आ जाएं, रोहन नायक, अनाया, और कुछ पेशेंट्स को बुखार हो गया था तो वो आ नहीं पाए हैं, बट उनके एक्सचेंज में और भी खुद से पेशेंट्स आ गए हैं कि हम प्रेजेंट करना चाहते हैं, तो प्लीज़ ऑल द पेशेंट्स कम ऑन द स्टेज। तो बेसिकली मैं एलोपैथिक डॉक्टर हूँ, 25 साल मैंने एलोपैथिक साइंसेस को जिया है, कुछ साल मैंने सफदरजंग हॉस्पिटल में काम किया, उसके बाद मेहरौली में स्वामी विवेकानंद हॉस्पिटल मल्टी स्पेशलिटी मैंने 15 साल तक खुद से चलाया। बट जब कोरोना आया था तो मैं खुद से बचपन से बीमार रहती थी, क्योंकि छोटी मोटी बीमारियों में एलोपैथी मेडिसिन पॉपअप करना आम बात थी। कोरोना जब आया था तब मैं एंटी डिप्रेसेंट्स पे थी और मैं इतना घबरा गई थी, जिस तरह से लॉकडाउन में लोगों ने अपने घरों में राशन स्टोर किया था, मैंने एक साल की एंटी डिप्रेसेंट्स अपने घर में स्टोर कर ली थी। मगर कोरोना में मैंने अपने फार्म हाउस पर शिफ्ट करा और मैंने फार्मिंग शुरू करा। फार्मिंग शुरू करते ही, नेचर से जुड़ते ही, मैंने देखा कि एक महीने में ही मैं दवाइयाँ खाना भूल जाती थी और दो महीने आते आते मैंने सारी दवाइयाँ डस्टबिन में डाल दी। तो ये मैंने खुद से मिरेकल देखा, क्योंकि कहते हैं सीइंग इज बिलीविंग। तो कोरोना में फिर तभी वहाँ पर भी मैंने स्ट्रक्चर्ड वाटर का भी एक्सपेरिमेंट करा, लिविंग वाटर बनाया। मुझे पता लगा कि हमारी बॉडी, सब बोलते हैं 70-75% पानी की बनी है, पर इस बात पर कभी किसी ने ध्यान नहीं दिया कि आउट ऑफ, लिसन इट केयरफुली, आउट ऑफ 100 मॉलिक्यूल्स 99 मॉलिक्यूल्स आर मेड अप ऑफ वाटर। हमारे स्कूल में हमको पढ़ाया जाता है कि वाटर एग्जिस्ट इन 3 फॉर्म्स, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस, बट किसी ने ये नहीं पढ़ाया देयर इज अ 4th फॉर्म ऑफ वाटर विच इज नोन एज स्ट्रक्चर्ड वाटर, और हमारी बॉडी उसी पानी की बनी है। तो जैसे ही आप स्ट्रक्चर्ड वाटर लेना शुरू करते हैं आपकी बॉडी ऑटोमेटिकली हील हो जाती है। तो कोरोना में मैंने डॉक्टर बीआरसी सर के वीडियो सुनती थी, क्योंकि हर घर में वो छाए हुए थे, जो उन्होंने किया था वो देश भर में कोई डॉक्टर नहीं कर पाया था। जब मैंने उनको सुना तो मुझे लगा सोच एक मिशन एक, तो मैंने कहा क्यों ना लाइफ में शॉर्टकट लेते हैं और उन्हीं के सपने में एक पंख बनकर लग जाते हैं। तो डॉक्टर बीआरसी सर को जब मैंने ज्वाइन किया तो तब हमने सोचा कि जब बॉडी को अगर आप सेलुलर लेवल पे हील करते हैं, पानी का स्ट्रक्चर्ड वाटर कर देते हैं, तो चाहे वो ब्लड हो, चाहे बोन मैरो हो, चाहे लंग्स हो, चाहे ब्रेन हो, सब कुछ रिवर्स हो सकता है। एवरीथिंग इज रिवर्सिबल। और ये जो एलोपैथी डॉक्टर्स बोलते हैं ना कि जेनेटिकल डिजीज, भाई जीन्स क्या सोने लोहे के बने हुए हैं, वो भी तो स्ट्रक्चर्ड वाटर के बने हुए हैं। जैसे ही आप अपनी बॉडी में स्ट्रक्चर्ड वाटर डालते हैं आपके जीन्स तक रिवर्स हो जाते हैं। सो दिस इज अ वाटर रेवोल्यूशन। जस्ट देर इज नो डिजीज एग्जिस्ट ऑन प्लानट अर्थ, इट्स जस्ट वाटर एंड मिनरल डिसबैलेंस, करेक्टेड एंड करेक्ट योर बॉडी। तो यही हमने इन बच्चों के साथ अप्लाई करा। सब बोलते हैं थैलेसीमिया इनक्योरेबल है, 2 महीने में क्योर कर दिए सारे बच्चे, आपके सामने प्रेजेंट कर रहे हैं, आप देखो इनसे सुनो। ये रोहन है, ये 5 साल का था, ऊपर करो इसको, ये देखो इसका स्प्लीन निकाल दिया एलोपैथी डॉक्टर्स ने। सो उन्होंने बोला कि स्प्लीन निकाल देंगे तो ब्लड चढ़ाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मगर तभी भी इसको ब्लड चढ़ता रहा और जब से ये हमारे साथ है इसको एक भी ब्लड नहीं चढ़ा है ना रोहन। और मैं रोहन को मैंने बोला बड़े होकर सर्जन बनना है, और इसका बदला तब पूरा होगा जब उसी डॉक्टर को ये ऑपरेशन थिएटर में टेबल पर लिटाएगा और उसकी स्प्लीन निकालेगा। उनको पता होना चाहिए कि किसी भी ऑर्गन को काटने से, किसी भी ऑर्गन को निकालने से आप बॉडी क्योर नहीं कर सकते हैं, यू हैव टू टेक द यू टर्न इन लाइफ। ये अनाया है, अनाया की, इसकी मॉम से आप बात करेंगे, इसका बड़ा बेटा थैलेसीमिया मेजर से मर गया, उसके बाद ये डिप्रेशन में थी और फैमिली ने फोर्स किया कि एक बार और कंसीव करो, तब इन्होंने ये डॉटर कंसीव किया और मगर इसको भी थैलेसीमिया है। ये इसके पापा हैं, ये बोलते थे, ये मुस्लिम है, ये बोलते थे मैं हमेशा दुआ में अल्लाह को बोलता था कि हे अल्लाह कोई ऐसा मसीहा भेज जो इस लाइलाज बीमारी का इलाज निकाल दे। और जब आज ये आंखें बंद करते हैं तो इनको डॉक्टर बीआरसी का चेहरा दिखाई देता है। सही कह रही हूँ ना मैं? जी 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 कह रही हूँ तो बोल सही है। और ये अनाया की मॉम से
पूछो क्या कहना चाहती है, उसने अपना बच्चा खोया थैलेसेमिया मेजर से। ये बोलती है कि अगर बीआरसी से उनको पहले मिल जाता तो इसके पास इसका लड़का भी होता। जी यही बोलना चाहते हैं हम कि शायद मुझे पहले ये इलाज मिल जाता बीआरसी सर का, तो आज मेरा बेटा मेरे साथ होता और मेरे सामने खड़ा होता। और एक बार हम लोगों ने फैंसी ड्रेस कॉम्पिटिशन कराया था अपने प्रोग्राम में, तो अनाया डॉक्टर बनी थी, तो अनाया ने वीडियो बनाया कि बड़े होकर मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ, डॉक्टर बी आर सी, डॉक्टर नमिता मैम जैसे। तो ये हमने कमाया है, क्योंकि थैलेसेमिया में तो हम पैसे लेते नहीं है, फ्री में इलाज करते हैं, बट ये हमारी कमाई है। और मैं बोलूँगी कि जब हम लोगों ने सेप्टेम्बर में प्रोग्राम किया था तो तब तक मैं बहुत क्लोज थी सब बच्चों के, उनकी मदर की तरह ही एक्ट करती थी। तो 25-26 बच्चे हमने ऐसे प्रेजेंट कर रहे थे कि जिनका ब्लड ट्रांसफ्यूजन नहीं हुआ था, बट जब से मैंने बैकआउट करा, क्योंकि अब मेरे पास 250-300 पता नहीं हजारों बच्चे हैं, तो इतना ढंग से मतलब टाइम नहीं दे पाते। तो जिन माओं ने वो पलड़ा संभाला, जैसे ये माँ हैं, जिस घर में दुर्गा माँ आई उनके बच्चे यहाँ खड़े हैं, और जिनके घर में कैजुअल अप्रोच है, कोई मेरे को फ़ोन करते हैं मैम हिम्स भेज दूँ अपना बच्चा एक हफ्ते में ठीक कर दूँगी, मैंने कहा भाई कोई डॉक्टर किसी का बच्चा ठीक नहीं कर सकता, या तो वो उस बच्चे अगर बड़ा है तो खुद से अवेयरनेस आए, और वरना उसकी माँ और उसके पापा ही उसे ठीक कर सकते हैं। तो इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो है इनकी आयुर्वेदा किचन है, सिलबट्टे पे ये खाना चटनी बनाती हैं, जूस बनाती हैं, तो ये इसका आर्ट है। और ये पहाड़ों के पास रहते हैं, तो और ये झरने में से लिविंग वाटर लेके आते हैं, तो झरने का पानी इन्होंने अपने बच्चे को पलाया, उसका खून बन गया। बताओ इसका हीमोग्लोबिन कितना, खून चढ़ा या नहीं चढ़ा? अभी तो 1 साल हो गया, हम लोग जब से 82 साल से जुड़े हैं उसी दिन से हम ब्लड नहीं दे रहे, अभी 1 साल हो गया है। आने से पहले आपने हीमोग्लोबिन टेस्ट कराया था, वो कितना है? आने के पहले हम लोग टेस्ट किया, 6.0 से ज़्यादा है, 6.4 है अभी। तो देखो हम लोग 6 में भी नहीं डरते हैं, 4 में भी नहीं डरते हैं, हम सबसे इस ये सब ट्रीटमेंट से तो हमने लोगों की बॉडी ठीक करी, बट मैंने सबसे पहले बोला कि घर से सारा फियर फैक्टर निकालो बीमारियों का, तो किसी को फियर नहीं है, चाहे हीमोग्लोबिन 5 है 6 है, क्योंकि हम सब साथ हैं, हम सब मिलजुल के उनको बाहर निकाल देते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में हम लोग साथ रहते हैं, मॉनिटर करते रहते हैं, और किसी को खून चढ़ाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और एक बहुत बड़ा मिथ है, सब लोग बोलते हैं कि छोटे बच्चों का थैलेसेमिया क्योर हो जाता है एक एज के बाद, मैम क्योर नहीं हो सकता। तो ये लो, ये हमारा सिर्फ यूट्यूब पर वीडियोज़ देख देख के, ये लड़का यहाँ पर आया है और 30 ईयर्स का है, इसका 22 दिन में खून चढ़ता था और आज 3 महीने हो गए ऐसा खून नहीं चढ़ा, और इसके मॉम डैड भी आए हैं जिनका हीमोग्लोबिन 10 रहता था और अब 13 है, DIP डाइट से। सो कैन यू बीट द DIP डाइट? और ये तो अभी अभी आए कि मैं भी आऊँगा, मेरे को भी स्टेज पे बोलना है, मुझे इनकी डिटेलिंग नहीं पता है तो खुद ही बता दो। मैं सीताराम, जयपुर राजस्थान का, मैंने इनको फॉलो किया है ये शॉर्ट में, और जल्दी जल्दी बता ना, मुझे स्पाइस होना चाहिए यार लाइफ में, मैं आता राम से मैं यह कर रहा था, कौन सुनेगा यार, पता है हम लोगों का यही प्रॉब्लम है लाइफ में, इतना डलनेस डाल देते हैं, मज़ा नहीं आता। हाँ, मैं डॉक्टर अविनाश आदिच, ये सीताराम जी कुमावत हैं, और इन्होंने अभी 6 महीने पहले से इनको डिटेक्ट हुआ था, थैलेसीमिया माइनर से डिटेक्ट हुए थे, और अभी ये 3 महीने से कोई ट्रांसफ्यूजन नहीं करवा रहे हैं और कंप्लीट DIP डाइट लाइव वाटर पे चल रहे हैं ये। और मैं नमिता मैम का, डॉक्टर BRC जी का धन्यवाद देना चाहूँगा कि इस थेरेपी से ये बिल्कुल कंप्लीट क्योर है, और ये इतने टूट चुके थे कि इनको डॉक्टरों ने इतना डरा दिया था, ये वाइसलोन 60 mg की टैबलेट TDS ले रहे थे, जो कि बहुत ही खतरनाक स्टेरॉइड है, प्रेडनिसोलोन 60 mg ले रहे थे, और अभी वो बिल्कुल नहीं ले रहे, मतलब सेम डे से मैंने इनको डिसकंटिन्यू कर दी थी इनको, और अभी ये बिल्कुल भी कुछ भी टैबलेट्स मेडिसिन वगैरह नहीं ले रहे हैं, और अभी ये बिल्कुल कम्प्लीट फिट हैं। और रैनवाल जयपुर से हैं ये, मैं डॉक्टर अविनाश आदिच फुलेरा राजस्थान से हूँ। थैंक यू, टाइम की शॉर्टेज से इन सब लोगों के वीडियोस हम लोगों ने यूट्यूब पे डाल दिए हैं, आप देख सकते हैं डिटेल में किस तरह से ये लोग हील हुए हैं। थैंक यू जा सकते हैं आप लोग, तो इन सब के रिपोर्ट्स इनके पास हैं, इसके बाद आप ज़रूर मिलिएगा इन हमारे सारे पेशेंट से, और 2 के यहाँ पर लिखे बट एवरीबडी इज़ हेयर। और थैलेसीमिया यानी कि वो इलाज जो एक बीमारी जो ठीक नहीं हो सकती, आपके सामने ये थोड़े से पेशेंट है जो देख रहे हैं आप। तो आइडिया इज़ वेरी सिंपल, जब आप हॉट वाटर इमर्शन में बैठेंगे, जैसे कि हमने देखा विद द कैंसर पेशेंट, वीडियो प्लीज़ वीडियो को, कि ये जो आप देख रहे हैं ये कैंसर पेशेंट है, अलग अलग तरह के कैंसर पेशेंट हैं, और इन्होंने अपने घर में
ही अब मिलने वाले इनसे जो कैंसर के हैं वो स्टेज पे आ जाएं। तो थेरेपी सेम है, डाइट सेम है, और कर भी घर पे रहे हैं एंड पेशेंट्स आर गेटिंग क्योर्ड। और सर आपका नाम बताएं? कमल जैन। आप थोड़ा सा एक मिनट में अपने बीमारी के बारे में और क्या थोड़ा सा बता दें। हाँ जी, मैं कमल जैन फ्रॉम मुंबई। मुझे 10-12 साल से डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर था, तो लास्ट ईयर 2022 जून में मुझे कैंसर डिटेक्ट हुआ था। तो मैं और कहीं पे गया नहीं, डायरेक्ट हिम्स को कांटेक्ट किया मैंने। वहाँ पे मैंने 7 दिन के ट्रीटमेंट प्लान लिया था, तो वहाँ 7 दिन में ही मुझे डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर की गोलियाँ सब बंद हो गई और कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे वेट लॉस हुआ था वापस गेन हो गया, वो आज भी मैं कंटिन्यू हॉट वाटर थेरेपी और उनके डाइट प्लान फॉलो कर रहा हूँ। मुझे अभी तक कोई दिक्कत नहीं है और मेरे रोज का रूटीन का काम और मेरा काम वगैरह सब मैं डेली कर रहता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है जी। थैंक यू। थैंक यू, थैंक यू, धन्यवाद, धन्यवाद, थैंक यू। तो इसके अलावा ये विकास गुप्ता अभी यहाँ पे बैठे हुए, जस्ट हाथ रेस करना है बस। आर यू सिटिंग देयर? हाँ, इधर बैठे हुए पीछे, ठीक है, आप बैठे हुए, ठीक है, थैंक यू। तो आपने देखा कि यहाँ विकास गुप्ता बैठे हैं, बीएल कपूर हॉस्पिटल में इन्होंने रीनल कैंसर कार्सिनोमा 10 साइक्लो इम्यूनोथेरेपी करा चुके हैं। एंड इसके बाद जब हालत ख़राब हुई, मैंने आपको पहले ही बताया कि वो मगरमच्छ के ग्रिप की तरह है, जितने सारे कीमोथेरेपी साइकिल करा चुके हैं उतने ज़्यादा इट्स लाइक कि उतने ज़्यादा देर आप ग्रिप में रह चुके हैं, यानी कि उतना ज़्यादा नुकसान करते जा रहे हैं। इसलिए हमेशा एक मैसेज देना चाह रहा हूँ कि जहाँ पे कीमोथेरेपी किया कराया वहीं तक रुक जाओ और आगे मत बढ़ो, राइट। तो बाकी और भी पेशेंट है लेकिन ये जूम पे हैं, जूम पे जो पेशेंट दे कैन वेट, जब हम सारा कुछ कंप्लीट कर लें देन वी कैन मीट देम, राइट। और वो भी अलग अलग स्टेट से हैं, वो मिलेंगे आपसे। तो अब एक बात जो आती है जिस पे हम बात करेंगे वो ये है कि इनकी रिपोर्ट क्या कहती है। कई बार पेशेंट आते हैं कि कोई सिम्टम नहीं, कोई डिस्कम्फर्ट नहीं, पेन चला गया, ट्यूमरस ग्रोथ चला गया, एनर्जी लेवल वापस आ गई, काम पे वापस चले गए, लेकिन सवाल वही आता है कागजी पेशेंट कि भाई मुझे रिपोर्ट में दिखा दो कि मैं ठीक हो गया हूँ तभी मैं मानूंगा, राइट। तो इस पे आते हैं कि रिपोर्ट क्या है, रिपोर्ट से कैसे निकलता है, रिपोर्ट पे कितना रिलाई आप कर सकते हैं। तो उसका मैं उदाहरण यहाँ पे देना चाहता हूँ। जो गोल्ड स्टैंडर्ड रिपोर्ट है, एक ही रिपोर्ट लेते हैं गोल्ड स्टैंडर्ड की, बायोप्सी की, बायोप्सी ने बोल दिया तो वो कैंसर ही है। तो बायोप्सी में होता है कि आपके बॉडी का एक छोटा सा अंश लेते हैं, टिश्यू लेते हैं, उसको स्लाइड बना देते हैं, वो स्लाइड आपकी आंखों के सामने है। ये वाला स्लाइड इस बुक में भी है जो बुक आपके पास में है। ये स्लाइड एक एक्सपर्ट देखता है, वो एक्सपर्ट देख के बताता है कि ये कैंसर है, नॉर्मल है, एबनॉर्मल है। अभी एक ट्रायल किया गया कुछ समय पहले, उसमें ये वाला स्लाइड एग्जैक्टली यही वाला अलग अलग 800 पैथोलॉजिस्ट को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, बोला कि भाई देख के बताओ कि ये कैंसर है, नॉर्मल सेल है, एबनॉर्मल सेल है। 19% पैथोलॉजिस्ट ने बोला ये नॉर्मल सेल है, 38% पैथोलॉजिस्ट ने बोला ये एबनॉर्मल सेल है, और बाकी सब ने बोला ये कैंसर है। यानी कि ये कि आपके बॉडी में कैंसर है कि नहीं इसके अनुसार वो निर्भर करता है कि आप कौन से वाले पैथोलॉजिस्ट के पास गए हैं, राइट। तो फिर मतलब ये कि वो रिपोर्ट लो और दूसरे पैथोलॉजिस्ट को वो स्लाइड दिखा दो, चांसेस हैं कि आपका कैंसर एक ही दिन में ठीक हो जाएगा, राइट। तो मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि ये जो रिपोर्ट हैं जिन्हें आप भगवान का बनाया हुआ आप कोई वाणी समझते हैं, ये रिपोर्ट अपने आप में बहुत ज़्यादा क्वेश्चनेबल है। फॉर एग्जांपल अगर आप इसको देखें पेट स्कैन कि अभी एक फैशन आ गया स्टेज 1, स्टेज 2, स्टेज 3, स्टेज 4, राइट। तो सिंपल बात यह है कि आपके बॉडी में रेडियो एक्टिव मटेरियल डाल दिया जाता है ग्लूकोज के साथ मिला के, और आपके बॉडी में जो वाला ऑर्गन का जो वाला सेल ज़्यादा ग्लूकोज खाएगा, यानी कि उस वाले सेल में ज़्यादा रेडियो एक्टिव मटेरियल रहेगा तो वो ज़्यादा चमकेगा। डेफिनेशन ये है कि जो ज़्यादा चमक है वही कैंसर है, और जितने ज़्यादा नंबर ऑफ चमक है उतना स्टेज आ गया है। जबकि ये सच नहीं है, शुगर ज़्यादा खाने वाला सेल कैंसर होगा कोई ऐसा कनेक्शन है नहीं जो कि ये बताते हैं, राइट। तो आप एक इमेजिन कीजिए एक सिनेरियो, आपको पता करना है कौन सा बच्चा ज़्यादा बदमाश है, तो आपने नियम बना दिए जो बच्चा ज़्यादा खाना खाएगा वो ज़्यादा बदमाश है। हो सकता है कि जो कम खाता हो वो बदमाश हो सकता है कि जो ज़्यादा खाता हो बदमाश ना भी हो। तो उसी तरह का एक रैंडम नियम पे बेस्ड है ये पेट स्कैन। पेट स्कैन जिसको जो भी करेगा, आप में से सब लोग जो 40 साल से ऊपर है इंक्लूडिंग मी,
अगर हम पेट स्कैन करेंगे हम में से 100% लोग कैंसर पेशेंट हैं, 100% लोग कैंसर पेशेंट हैं, क्योंकि हम सब में इस तरह के सेल्स हमारे थायराइड ग्लैंड में 100% लोगों का होता ही है, 70% लोगों का प्रोस्टेट में होता है, 40% वुमेन्स का ब्रेस्ट में होता है। इट इज़ वेरी नॉर्मल, जो चीज़ सभी में वो अबनॉर्मल कैसे हो सकती है? फर्क सिर्फ इतना है कि जिसने टेस्ट कराया तो वही वाला कागजी पेशेंट। मैंने कहा सर आपको कोई दिक्कत है? नहीं दिक्कत कोई नहीं, दिक्कत इस रिपोर्ट में है। मैंने कहा इसको तो चेंज कर सकते हैं, इसके कलर को कम ज़्यादा किया जा सकता है फिर भी आपके पेंट से कुछ भी। तो मैं यही बोलना चाह रहा हूँ कि कागजों पे विश्वास नहीं करना है, विश्वास करना आपको बॉडी क्या कहता है। अगर मैं आपको आंसू के बूंद दूँ बताऊँ, पूछूँ कि बताइए आंसू के बूंद जो है वो खुशी के हैं कि गम के हैं, क्या दुनिया का कोई टेस्ट है जो बता सकता है? कौन बताएगा? जिसके खुद के आंसू वही बताएगा कि खुशी के आंसू की गम के आंसू हैं। सो आपका बॉडी खुद ब खुद एक डायग्नोस्टिक सिस्टम है, तो आपके बॉडी पे अगर आप विश्वास करेंगे और इसको रेफर नहीं करेंगे, इसी की आगे की जिंदगी है। एक छोटी सी बात है, अब आते हैं क्रिएटिनिन पे। डायलिसिस सारे पेशेंट का बंद हो गया, अब ये बोलते हैं क्रिएटिनिन को नॉर्मल करो। पहली बात तो नॉर्मल क्रिएटिनिन कितना होता है ये भी एक सवाल है। तो इसमें अभी हमारे पास आर के यादव जी हैं, यहाँ पे ये खड़े बैठे हैं और ये यूनिवर्सिटी में वाइस चांसलर रहे हैं बहुत बड़े पद में, और इस वक्त ये दो रिपोर्ट है मेरे पास। ये पुनीत यादव, आर के यादव जी के रिश्तेदार, इनका रिपोर्ट है, इनका क्रिएटिनिन है, वो वीडियो के लिए तैयार है ना जूम के लिए, 28 राइट, और ये 109 नंबर रूम में है शायद, हाँ राइट, और ये 107 नंबर रूम में डेरा बस्सी में, ये भी एडमिट है, और इनका क्रिएटिनिन है 1.96 राइट। दो पेशेंट अभी आएंगे आपके स्क्रीन पे, एक का क्रिएटिनिन कितना है 28, टू मच, और एक का दो से कम। अब डॉक्टर अनु आप दोनों का इंट्रोडक्शन देके बताइए दोनों के सिम्टम्स या वीडियो। इनमें से दो पेशेंट हमारे पास इस टाइम हिम्स डेरा बसी में एडमिट हैं, ये दोनों पेशेंट्स। तो एक पेशेंट का जो सीरम क्रिएटिनिन लेवल है दैट इज 28, दैट वाज 28 व्हेन ही वाज एडमिटेड टू द हॉस्पिटल। आप तो दोनों का सिम्टम बता दो, ये मत बताना पुनीत कौन सा इसमें से। आप दोनों पेशेंट को पूरा नहीं आएगा इसमें स्क्रीन पे। एक पेशेंट जो है उनके सिम्टम्स ये हैं कि उनको एनोरेक्सिया था, यानी उनको भूख नहीं लगती थी, मुंह का टेस्ट थोड़ा ख़राब था। जब वो हमारे पास आए तो उनको कभी कभी एक आधी वॉमिटिंग हो जाती थी, जो हॉस्पिटल में एडमिट होने के बाद नहीं हुई। इस समय उनका मुंह का टेस्ट ठीक है, सब कुछ ठीक है, केवल स्किन पे थोड़ी सी रैशेज हैं। एक पेशेंट ये हैं, और दूसरे पेशेंट जो हैं वो 2006 में सार्कोडोसिस के साथ में उनको डायग्नोस किया गया, उनको स्टीरॉइड्स पे डाल दिया गया, स्टीरॉइड्स लेते लेते उनको डायबिटीज़ हो गई, डायबिटीज़ के चलते चलते उनको स्ट्रोक हुआ, स्ट्रोक के बाद उनकी जो मेडिकेशंस चली हाइपरटेंशन हो गया, और उसके बाद उनकी बॉडी में बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ गई, आँखों में स्वेलिंग थी, उनको सांस लेने में दिक्कत थी, वीकनेस थी, बॉडी में पेन था, दोनों तरफ जहाँ किडनी होती है पीठ के पीछे वाली साइड उन दोनों जगह पे उनको पेन था जब वो हॉस्पिटल में आए, यानी स्वेलिंग भी थी, सांस लेने में तकलीफ भी थी, पेरिकार्डियल इफ्यूजन के साथ उनको डायग्नोस किया गया था। तो ये दो अलग अलग तरह के पेशेंट्स हैं। एक पेशेंट ये है, इनका मैंने बताया कि इनको जो कभी कभी एक आधी वॉमिटिंग आती थी जो अभी नहीं आ रही है, और जो दूसरे पेशेंट इनके साथ बैठे हुए हैं इनको जो है जो मैंने दूसरे सारे सिम्टम्स बताए कि फेशियल पफिनेस था, सांस लेने में तकलीफ थी, वीकनेस था, पेन थी पूरी बॉडी में, और स्पेसिफिकली जहाँ किडनीज होती हैं वहाँ पर दोनों तरफ पेन थी। तो ये दो पेशेंट इस समय डेरा बस्ती में हैं। ये इसमें से जो कॉम्प्लिकेटेड जो ज़्यादा डिस्कम्फर्ट वाले पेशेंट कौन सा है? वो ये है जी। और जो बहुत कम डिस्कम्फर्ट वाले पेशेंट वो कौन से हैं? वो है। ये हैं जी। तो यहाँ दो पेशेंट हैं, एक का नाम पुनीत है जिसका क्रिएटिनिन 27 है, और एक पेशेंट उनका नाम क्या है? राकेश जी। राकेश हैं जिनका क्रिएटिनिन 2 से कम है, 1.96 है, जिनका क्रिएटिनिन 2 से कम है। तो सिम्टम ज़्यादा किसके हैं? सिम्टम्स इनके ज़्यादा, इसके ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा हालत ख़राब, और ये थोड़ा बहुत। आप मुझे बताइए इनमें से पुनीत कौन है? सिम्टम ज़्यादा वाला क्योंकि उसका क्रिएटिनिन ज़्यादा है, या सिम्टम कम वाला? कौन पुनीत है दोनों में से?
आपको पता है कि ये दिखा रहे हैं एग्जाम्पल तो जरूर कुछ उल्टा ही होगा, राइट? तो लेट्स कम टू द पॉइंट, पुनीत कौन है इनमें से? ये पुनीत हैं जिनका क्रिएटिनिन 28 है, और ये राकेश जी हैं जिनका क्रिएटिनिन वाज 1.96। तो ये दोनों ही एक ही, अब वापस कर लो वापस। ये डेराबसी हॉस्पिटल में जो हमारा थिएटर है वहीं से वो लाइव हमें देख पा रहे हैं और हम भी उनको देख रहे थे। तो ये 28 नहीं 27 है ये, राइट? क्रिएटिनिन, और पुनीत के रिश्तेदार यहाँ बैठे हैं, और पुनीत के सिम्टम ना के बराबर, अभी एडमिट हुए थे 109 नंबर रूम में, और ये क्रिएटिनिन ओनली 2, लेस देन 2, और खूब सारे सिम्टम्स, राइट राकेश? तो अगर हम क्रिएटिनिन को बेसिस माने तो ये क्रिएटिनिन का मतलब 10 गुना 20 गुना 100 गुना हज़ारों गुना ज़्यादा है, तब भी वो आप देख रहे हैं कि सिम्टम्स एंड क्रिएटिनिन दोनों में कोई कोरिलेशन नहीं दिख रहा है। तो क्रिएटिनिन इज नॉट द बेसिस ऑफ डायग्नोसिस ऑफ द कंडीशन ऑफ योर किडनी फंक्शनिंग। इस बात को अगर आपको समझना है तो जो किताब आपके पास है उसमें पेज नंबर आई थिंक इट इज 39, उसमें क्रिएटिनिन क्या है और कैसे उसको देखते हैं और उससे कितना रिलाय कर सकते हैं वो आपको दिख जाएगा। तो बोलने का मतलब है कि अगर आपको क्रिएटिनिन ही ठीक करना है तो वी आर नॉट द राइट पीपल, राइट? अगर आपके सारे सिम्टम ठीक करने देन ओनली वी आर द राइट पीपल। दो दिन पहले हमारी बात हुई, कहा कि सर आप क्रिएटिनिन कैसे कम करेंगे, मैंने कहा आप गलत जगह आ गए। तो दूसरा सवाल, पेशेंट जिंदा रहेगा? पेशेंट जिंदा रहेगा और उनको सारी हेल्थ सही हो जाएगी, लेकिन अगर आप क्रिएटिनिन की बात कर रहे हैं तो आप गलत जगह आ गए हैं। तो मैं यही बोलना चाह रहा हूं कि अगर आप कागजी कार्रवाई में लग गए तो कागज वाइज आप कभी भी ठीक नहीं हो सकते, और अगर आपको सिम्टम से मतलब है जस्टिस कोलसे जी की तरह तो वो हम ठीक कर सकते हैं, राइट? क्योंकि ये जो बना है ये सारे टेस्ट, इसके बैकग्राउंड में जाएंगे तो टेस्ट ऐसे बना है कि टेस्ट में कोई ठीक हो जाए वो पॉसिबल ही नहीं है, कुछ ना कुछ बढ़ेगा कुछ ना कुछ घटेगा, राइट? इस बात को समझना पड़ेगा। इस बात को समझते हैं अच्छी तरह से गुजरात के वो डॉक्टर पराग हैं क्या? गुजरात के डॉक्टर पराग हैं, इमरजेंसी मेडिसिन के स्पेशलिस्ट हैं। उन्होंने अपने हॉस्पिटल में हॉट वाटर इमर्शन को अभी यूज़ करना शुरू किया। ऐसे बहुत सारे हॉस्पिटल हैं देश में विदेश में जिन्होंने हॉट वाटर इमर्शन शुरू किया। डॉक्टर पराग वेलकम, अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो क्रिएटिनिन के बारे में आपने जो ऑब्जर्व किया जब पेशेंट को आप हॉट वाटर इमर्शन में रखते हैं तो थोड़ा सा आप अपना बताइए। डॉक्टर पराग, एम आई ऑडिबल? या आपसे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं? डॉक्टर पराग वेलकम, अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो हॉस्पिटल में हॉट वाटर इमर्शन को अभी यूज करना शुरू किया। ऐसे बहुत सारे हॉस्पिटल हैं देश में विदेश में जिन्होंने हॉट वाटर इमर्शन शुरू किया। डॉक्टर पराग वेलकम, अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो क्रिएटिनिन के बारे में आपने जो ऑब्जर्व किया जब पेशेंट को हॉट वाटर इमर्शन में रखते हैं तो थोड़ा सा आप अपना बताइए। हेलो, नमस्ते। नमस्ते सर, मैं डॉक्टर प्रेक पंड्या, एमबीबीएस एमडी मेडिसिन, वर्किंग इन बड़ौदा गुजरात। एक्चुअली मैं जस्ट मेरा बेसिक एक्सपीरियंस आपसे शेयर करता हूँ। इन 2021 आई कंप्लीटेड माय पोस्ट ग्रेजुएशन इन एमडी मेडिसिन। उसके बाद बीइंग एन एलोपैथिक डॉक्टर, मुझे कई सारे डिसीज के क्योर नहीं मिल रहे थे जो एलोपैथी में नहीं दिए गए हैं, तो उसकी वजह से मैं डॉक्टर प्रवीण पटेल सर, डॉक्टर विश्वरूप रॉय सर के कॉन्टेक्ट में आया। फिर मैंने डिसाइड किया सर से मिलने का। मैं पर्सनली सर से मिला, सर का एक्सपीरियंस, उनका ऑरा, उनका द वे ऑफ टॉकिंग, उनकी हम्बलनेस, काइंडनेस से मैं काफ़ी इंस्पायर हुआ। सर से मिलके काफ़ी अच्छा लगा, थैंक यू सो मच सर। और सर ने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया तो मैंने जस्ट अपने पेशेंट्स के, क्रॉनिक किडनी डिजीज के पेशेंट्स पे ये थेरापीज ट्राई की, जस्ट एज ए ट्रायल बेसिस। बिलीव करना मेरे लिए डिफिकल्ट था, बट मैंने किया तो रिजल्ट मुझे जो मिले वो अनबिलीवेबल थे। क्रॉनिक किडनी डिजीज के पेशेंट्स के क्रिएटिन के डायलिसिस स्टॉप हुए फॉर 7 डेज, उससे मुझे काफी अच्छा लगा। फिर मैंने उसके क्रिएटिनिन लेवल्स पे, पेशेंट्स मुझे पूछ रहे कि क्रिएटिनिन लेवल तो बढ़ गया, तो उसका एक सिंपल लॉजिक है। फॉर इनिशियल 7 to 8 डेज क्रिएटिनिन लेवल है वो राइज होता है, जो नॉर्मल होता है उससे भी बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि वो बॉडी रिएक्ट करता है, बॉडी अपने टॉक्सिन्स वॉश आउट करता है, तो इनिशियल लेवल पे वो राइज होगा, धीरे धीरे आफ्टर 7 to 8 डेज वो डिक्लाइनिंग ट्रेंड में बाद में जाएगा। ये क्रॉनिक किडनी डिजीज के पेशेंट्स में मैंने ऑब्जर्व किया। उसके बाद मैंने मेरे कार्डियक पेशेंट, एक है हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी, जो
एलोपैथी में उसका क्योर नहीं है, उसमें पेसमेकर लगाना पड़ता है जिनको पता होगा, जिससे हार्ट बीट रेगुलेट होती है। उसमें मैंने ये स्टार्ट की हेड डाउन टिल्ट, हॉट वाटर इमर्शन और सर का कस्टमाइज डाइट, सब ट्राई सब साथ में किया, तो मुझे उसमें रिजल्ट्स मिला विद इन 7 डेज। उसका पल्पिटेशंस है वो बिल्कुल नॉर्मलाइज हो गया, पेशेंट्स काफी अभी हैप्पी है, काफी खुश है, जिससे मैं इंस्पायर हुआ और मैंने मेरा थेरेपी मेरी जो हॉस्पिटल है वो स्टार्ट किया है बड़ोड़ा में, ओम हॉस्पिटल करके है, जहाँ पे जो आप स्क्रीन पे अभी देख सकते हैं, जिसमें हॉस्पिटल में मेरे जो है हॉट वाटर इमर्शन जो है, साथ में जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, साथ में हेड डाउन टिल्ट जो आप देख रहे हैं, कस्टमाइज डाइट, साथ में ओजोन थेरेपी, विटामिन थेरेपी का कॉम्बिनेशन भी है जो मेरा हॉस्पिटल बड़ोड़ा में है, जो सर की थेरेपी से मैं इंस्पायर होकर पूरा सब कुछ साथ में लेके हम लोग ट्रीटमेंट कर रहे हैं। तो अगर मेरा एक सजेशन है आपको, अगर आप एक बार सर विश्वरूप सर रॉय सर से मिलिए, उनका एक्सपीरियंस उनका और आप देखिए वो कैसे ट्रीट करते हैं, द वे ही टॉक्स, और आप ठीक हो सकते हैं। तो अगर आप गुजरात में हैं, बड़ोड़ा में हैं, तो विजिट करना चाहें तो हमें भी विजिट कर सकते हैं, हमारा हॉस्पिटल विजिट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच विश्वरूप सर, थैंक यू सो मच, थैंक यू। तो यस सर, तो इसको तो यहाँ पे आपने क्रिएटिनिन का सच देखा कि वो बढ़ जाएगा घट जाएगा, तो उसका अपना एक बॉडी का एक रिदम है। अब जो जरूरी नहीं कि हॉट वाटर इमर्शन हर जगह जरूरी है, डीआईपी डाइट भी अपने आप में काफ़ी है। तो यहाँ पे हमारे डायबिटीज़ टाइप 1 के जो पेशेंट्स हैं, एक टाइम पे इंसुलिन डिपेंडेंट थे, इंसुलिन पे थे, अब वो पूरी तरह इंसुलिन मुक्त हो गए, ऐसे पेशेंट्स यहाँ पे स्क्रीन पे भी हैं, और स्टेज पे आ जाएं प्लीज़। यहाँ और बस है जयंत धैया, जो जिसका इलाज चलता था बच्चे का गिरधर हॉस्पिटल सोनीपत से, और रोज़ वो 20 से 23 यूनिट इंसुलिन पे होते थे तब, लेकिन अब इंसुलिन मुक्त हैं। डायबिटीज़ टाइप 1 बच्चे की बात कर रहा हूँ, 2021 सितंबर से इंसुलिन फ्री हैं, और अभी इंसुलिन फ्री होने के बाद देर इज़ नो डिस्कम्फर्ट वॉट्स एवर। तो गिरधर हॉस्पिटल में जयंत दहिया, आर यू देयर जयंत, माइक दे दो, गिव द माइक, दो शब्द आप बोलना चाहेंगे। नमस्कार सभी को, सबसे पहले सर को मैं जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहती हूँ। ये हमारा बेटा जयंत है, अगस्त 2021 में इसको यूरिन प्रेशर ज़्यादा आता था, ये कंट्रोल नहीं कर पाता था, तभी हम सोनीपत में ये हॉस्पिटल में गए, तो वहाँ इसका टेस्ट किया गया और पता लगा कि इसको डायबिटीज है। उस टाइम पर इसका HbA1c 11.7 था, और 2-3 दिन वहाँ पे इसको रखा गया, इंसुलिन कैसे इंजेक्ट करने हैं ये बताया गया हमें भी। वहाँ से आने के बाद हम एक नहीं बहुत सारी जगह गए कि कोई डॉक्टर इसका कोई और दूसरा अल्टरनेट हमें बताए, लेकिन हर जगह हमें यही पता लगा कि इंसुलिन ही अब इसका लाइफ टाइम इलाज है। लेकिन अगस्त 2021 के लास्ट वीक में हमें यूट्यूब के थ्रू डॉक्टर BRC सर की वीडियो देखी हमने, और वहाँ से हमने DIP डाइट को स्टार्ट किया, हमें उसमें रिजल्ट मिलने लग गया। तो सितंबर के फर्स्ट वीक में हमने VOPD के थ्रू DIP चार्ट को परचेज किया, और उसको हमने फॉलो करना स्टार्ट किया। हमने उसको स्टार्टिंग में 100% फॉलो किया, विद इन 10-12 डेज में ही इस बच्चे की इंसुलिन बिल्कुल बंद हो गई, और अब इसको 2 साल हो जाएंगे ये बिल्कुल इंसुलिन फ्री है, इसको कोई भी इंसुलिन नहीं लेना पड़ता अभी। और DIP डाइट से मैं कहना चाहूँगी कि सिर्फ इसकी इंसुलिन ही बंद नहीं हुई है, इसका जो स्टेमिना है, इम्यूनिटी सिस्टम है, टेंशन पावर है, हर चीज़ इंक्रीज हुई है। स्टेमिना की बात करूँ, ये बच्चा पहले 100 से 200 मीटर भागने में ही हाँफने लग जाता था, वोमिटिंग करता था, लेकिन अब ये 6.5 से 7 किलोमीटर की रनिंग एक साथ कर लेता है। थैंक यू मैम। अब हमारे नेक्स्ट पार्टिसिपेंट हैं, आई विल डू इट। ओके, प्रियांशी गुप्ता, आर यू देयर? यस,
ये CMC वेलोर पटना में इनका इलाज चलता था, 20 यूनिट इंसुलिन पे थे और 11 अक्टूबर 2022 से आप इंसुलिन या थोड़ा सा एक मिनट में थोड़ा बताइए। मैं पटना से प्रशांत कुमार, मेरी बच्ची का नाम प्रियांशी गुप्ता है। ये अक्टूबर 2022 में ही हमको पता चला कि ये शुगर पेशेंट है टाइप 1 डायबिटिक की, तो हम लोगों ने अपोलो हॉस्पिटल मुंबई नवी मुंबई गए, वहाँ पर हम लोग को इंसुलिन सब्सक्राइब किया कि इंसुलिन आपको लेना पड़ेगा और होल लाइफ लेना पड़ेगा तभी आपको सही रहेगा। फिर हम लोग को सही नहीं लगा कि हमको लगा कि इंसुलिन हमको छुड़ाना है, इसके लिए हम CMC वेलोर गए कि वहाँ पर शायद छूट जाए, वहाँ पर भी सेम बात बोला गया कि आपको इंसुलिन लेना पड़ेगा। तब एक मेरे अंकल है जानने पहचाने वाले जो BRC सर का फॉलोवर है, वो हमको बोले कि आप सर का DIP डाइट कीजिए और सही होगा। तो मैंने वर्चुअल OPD सर का लिया और सब चीज़ 4 से 5 दिन में ही शुगर फ्री हो गई बच्ची मेरी और अभी बढ़िया है, और ये पूरे 6 महीने से अभी कोई भी इंसुलिन नहीं लेती है। ग्रेट, थैंक यू। साथ में यहाँ पे स्पाइस हॉस्पिटल में इलाज चलता था हार्दिक का, हार्दिक है यहाँ पे राइट, हार्दिक का, और वो 16 से 18 यूनिट इंसुलिन पे थे लेकिन अभी भी इंसुलिन एक यूनिट लेना पड़ता है राइट, 16 से 1 तक पहुँच गए, 1 से 0 तक आने की देर है बस राइट। नमस्कार आप सभी को, ये मेरा बेटा हार्दिक है जो अभी 4 साल का है, जब इसको डायबिटीज़ हुआ था तब ये 2 साल का था और इसकी बॉडी में एसिड लेवल इतना ज़्यादा बढ़ गया था कि जब हम इसको डॉक्टर के पास लेके गए स्पेस हॉस्पिटल में, तो उन्होंने बताया कि बच्चे का एसिड लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और इसको शुगर की वजह से ऐसा हुआ, आप लोगों ने इसको इंसुलिन नहीं दिया इस वजह से इस बच्चे का एसिड लेवल इतना ज़्यादा बढ़ गया है और इतना हाई शुगर है। उस टाइम पर इसका हाई शुगर था क्योंकि इसको फीवर भी था साथ में, तो उन्होंने बोला कि आप अपने बच्चे को इंसुलिन नहीं दे रहे। हमने बोला कि हम अभी छोटा बच्चा है, इसको इंसुलिन कैसे देंगे, तो वो बोले कि वो तो देना ही पड़ेगा, अगर नहीं दोगे तो बच्चा मौत के मुंह में धकेल दोगे आप अपने बेटे को, अगर आप नहीं दोगे तो, अगर बचाना चाहते तो एकमात्र यही उपाय है कि आप इसको इंसुलिन दो। तो उन्होंने हमें बताया कि आप इसको 4-4 यूनिट 4 टाइम के लिए एक दिन में दो, मतलब बच्चे को 20 यूनिट देने के लिए बताया उन्होंने कि एक दिन में दो। इतना छोटा सा 2 साल का बच्चा, इसने मेरा फीड ही करता था ये, तब तक इसने बाहर का कुछ खाया भी नहीं था, जिस और जब हमें एकदम पता चला तो बिल्कुल शॉक्ड हो गए थे हम कि डायबिटीज़ कैसे हो गया, और उन्होंने एकदम से बोल दिया कि लाइफ टाइम के लिए इसको इंसुलिन देना पड़ेगा। वहाँ पे फिर हमने आते ही हमारे ये अंजू दीदी हैं जो, इन्होंने हमें बताया कि मेरा बेटा बिल्कुल ठीक हो गया, आप डॉक्टर सर की डाइट को फॉलो करो और आपका बेटा भी ठीक हो जाएगा। तो आते ही वहाँ हॉस्पिटल से हमने डिस्चार्ज लेते ही सर की डाइट को फॉलो किया और मेरे बेटे ने 100% डाइट को फॉलो किया। ये छोटा था, घूम फिर नहीं सकता था, इसलिए इसका एक यूनिट रहा, अभी तक चल रहा है शायद, बट ये डाइट को बिल्कुल अच्छे से फॉलो करता, बाहर की चीज़ें तो बिल्कुल भूल ही गया है और इसी में इसका संसार बचता है। ये वेजिटेबल और फ्रूट्स, कोकोनट वाटर, यही सब चीज़ें लेता जो कि 2 साल का था, अगर ये कोऑपरेट नहीं करता मेरे को तो शायद मैं इसका आज 20 से 25 यूनिट इसका चल रहा होता। तो मैं डॉक्टर सर का दिल से धन्यवाद करती हूँ, थैंक यू सर, जो इतना छोटा बेटा था आपकी मोटिवेशन से और आपकी डाइट से मेरा बेटा इतना यहाँ तक पहुँचा कि आज सिर्फ एक यूनिट एक ही टाइम देती हूँ और जो इतना अच्छे से। और इसको जब हमने हॉस्पिटल में करवाया था इसका हीमोग्लोबिन 6.5 था और आज मेरे बेटे का 14.7 हीमोग्लोबिन है जो कि बहुत अच्छी, और ना ही तब के बाद 2 साल हो गए हमने कभी इस हॉस्पिटलाइज करवाने की नौबत ही नहीं आई है मेरे बेटे को, और ये आज बिल्कुल ठीक है, एक्टिव रहता है और इंटेलिजेंट भी बहुत हो गया। थैंक यू सर, थैंक यू। साथ में हमारे साथ है शिशु हॉस्पिटल में इलाज करने वाले आनंदिता राइट। तो इनके भी स्टोरी ऐसे ही है लेकिन इन्होंने शायद इंसुलिन दिया ही नहीं और सीधे ही डाइट पे आ गए राइट, मतलब मगरमच्छ के मुंह में जाने से पहले ही। सबसे पहले मैं आप विश्वरूप सर को धन्यवाद देना चाहूँगा कि हमें ऐसी वर्ल्ड में जैसे जहाँ पे सारे माफियाओं को, मेरे हिसाब से माफिया ही है हमारे, जैसे कि एलोपैथी को मैं माफिया भी मानता हूँ क्योंकि मैंने अपने आँखों के सामने लोगों को मरते हुए देखा है दवाई खाने के बावजूद भी, जो कि मेरे एज के बच्चे जो हैं, खास करके कोविड के टाइम पर जिनको जो बच सकते थे वो भी मौत के मुँह में चले गए। तो ऐसे उस टाइम में कोविड के टाइम से मैं डॉक्टर सर को फॉलो करता था, जब मेरी बेटी बीमार हुई तो उस टाइम ये 4 साल की थी,
उस टाइम इसको यूटीआई इन्फेक्शन हुआ था जब मैं कोलकाता में था। फिर वहाँ पे मैं अपनी बेटी को लेके गया शिशु हॉस्पिटल, जो कोलकाता का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है। वहाँ पे गया, वहाँ पे एडमिट होने के बाद 14 दिन के लिए एडमिट रहा। वहाँ पे डॉक्टर ने सारे टेस्ट वगैरह करे, उसके बाद डॉक्टर ने बताया कि इसको डायबिटीज़ टाइप 1 है, इसको इंसुलिन लगेगी पर डे। फिर उस वहाँ पे जो 400 वहाँ पे जो रेटिंग इनकी जो डायबिटीज जैसे ब्लड टेस्ट टेस्ट हुआ था तो 400 ऊपर ही था। फिर उसके बाद मैंने डॉक्टर से कहा कि सर इसका पूरा ठीक हो सकता है ताकि इसको दवाई की ज़रूरत ना पड़े। डॉक्टर ने सीधे मना कर दिया कि हम इसको रोक सकते हैं वहाँ तक, उससे बढ़ने नहीं देंगे। तो मैंने कहा सर जब ठीक ही नहीं होगा तो फिर उसको दवाई चलाने से क्या फ़ायदा। फिर मैंने सीधे वहाँ से, जैसे वहाँ से बच्ची मेरी डिस्चार्ज हुई, वहाँ से डिस्चार्ज के बाद सीधे एक दिन के बाद मैं वहाँ से चंडीगढ़ चला गया। चंडीगढ़ जाने के बाद वहाँ मेरी बेटी का ट्रीटमेंट हुआ। आज मेरी बेटी बिल्कुल बढ़िया है, फर्स्ट क्लास, आज सब कुछ खाती है अपनी मर्जी से, जो मर्जी करता है वो खाती पीती है, सब मस्त है। ग्रेट, वंडरफुल, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। जा सकते हैं। तो ये आपने देखा कि मगरमच्छ के मुंह में जाने नहीं देना है, पहले ही शुरू कर दो, और अगर चले ही गए तो थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। हमारे बीच में यहाँ पे है सुरेश चंद जी, आप हैं सर, और इनका आर्टेरियल सेप्टिक डिफेक्ट यानी कि हार्ट में होल, जो कि जेनेटिक डिसऑर्डर बोला जाता है लेकिन वो बाद में सामने आता है। तो करीब 2 मिनट में अपना थोड़ा स्टोरी बताइए। सर के जो बेटे हैं वो हमारे मित्र भी हैं। आप सभी को नमस्कार। विशेष रूप से डॉक्टर CRC सर को मैं अपना धन्यवाद प्रणाम अर्पण करना चाहता हूँ। इनकी वजह से ही मैं आज जिंदा हूँ। नवंबर 2018 में हॉस्पिटलाइज हुआ, सांस लेने में तकलीफ थी, ऑक्सीजन लेवल काफ़ी कम हो गया, 7-8 दिन मुझे इमरजेंसी हॉस्पिटल में रखा गया, लेकिन उनके पास कोई इलाज नहीं था। उन्होंने कहा एकमात्र इलाज इसका सर्जरी है, और उन्होंने मुझे रेफ़र कर दिया। रेफ़र करने के बाद जहाँ जयपुर में या अलग अलग जगह हॉस्पिटल्स में मेरे बेटे ने दिखाए, लेकिन उन सब ने ये कहा कि अब इनकी ऑपरेशन लायक स्थिति नहीं है। अगर साल भर पहले आते तो ऑपरेशन हो सकता था, अब तो केवल ये जो दवाएं प्रेस्क्राइब की है वो लेते रहें, जितना टाइम ये निकाले निकाल सकते हैं। तब हमने डॉक्टर BRC सर से संपर्क किया, इन्होंने जो डाइट चार्ट हमें दिया उसके अनुसार वो मैं लेता रहा। कंटिन्यूसली 4-5 साल इसको लिया। उसके बाद मैंने चार्ट लेने के बाद कोई तरह की मेडिसिन नहीं ली, लेकिन इसके बाद 2022 में मेरे को कोरोना वैक्सीन लेने के कारण थोड़ी तकलीफ हो गई है, जो कि मुझे नहीं लेनी चाहिए थी, लेकिन उसका भी थोड़ा बहुत दुष्परिणाम है, वो मैंने डॉक्टर साहब को बताया। थैंक यू टू ऑल, थैंक यू डॉक्टर सर, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। तो यहाँ पे राजेश महाजन जी हैं, आप हैं यहाँ पे? यस, आप यहाँ पे डिजीनेस पेन एंड हार्ट के पेशेंट हैं, लेकिन आप पूरी तरह ठीक हैं। यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग केस जॉय का भी है, समय के पाबंदी कर रहे, मैं शॉर्ट में कर रहा हूँ। जॉय आप इधर आ जाओ, और हाँ, तो टेक्नोलॉजी ऑफ फेलो, ये एक बीमारी है जिसमें 4 हार्ट में डिफेक्ट हो बचपन से तो ये बीमारी बोली जाती है, टेक्ट्रोलिक 4, और इनकी इनका सर्जरी होना था। सर्जरी कहाँ होना था इनका? रविंद्रनाथ टैगोर हॉस्पिटल में। अभी टाइम कम है, तो वी हैव टू फिनिश इट ऑफ। होना था लेकिन तब कोरोना आ गया, लॉकडाउन लग गया, तो सर्जरी नहीं हो पाया और ये बच गए सर्जरी से। लेकिन उसके बाद हमारे नाइस एक्सपर्ट के कॉन्टैक्ट में आए, कॉन्टैक्ट में आने के बाद DIP डाइट पर रहे, और अब ये यहाँ पे आपसे मिलने आ पाए। इनकी जो दिक्कतें थी, चाहे ब्लड की वॉमिटिंग था, नीला पड़ जाना स्किन का था, बॉडी ग्रोथ कम हो जाना, ब्रीदिंग में डिफ़िकल्टी, ये सारा कुछ सिर्फ और सिर्फ अपना लाइफस्टाइल एंड DIP डाइट थोड़ा सा चेंज किया, और उसके बाद नाउ इट इज़ ऑलरेडी 3 ईयर्स ही इज़ ऑलरेडी ओके। साथ में यहाँ पे और जो कैंसर के कुछ और पेशेंट हैं, अस्मित भट्टाचार्य जी, ताराबेन पटेल एंड अजीत सिंह, आप यहाँ पे आए। और अस्मित भट्टाचार्य जो कि 73 ईयर ओल्ड हैं, और अस्मित नहीं सॉरी ताराबेन पटेल यहाँ पे हैं, और थोड़ी देर पहले मैं मिला, और कीमोथेरेपी करने के बाद भी सारे सिम्टम वैसे के वैसे ही, जैसे आपको ऑलरेडी पता है कीमोथेरेपी कैनॉट क्योर, इट कैन ओनली मेक द थिंग मोर कॉम्प्लिकेटेड। और अस्मित भट्टाचार्य आप कहाँ पे ये हैं, और
ब्लड का डिसऑर्डर यानी कि ब्लड का कैंसर इन्हें बोला गया और उसके बाद सारे एक मिनट में आप थोड़ा बता देंगे। 2021 में इसको प्रॉब्लम शुरू हुआ, इसका हीमोग्लोबिन लेवल बहुत डाउन हो गया था, 2.7 हो गया था। तभी दो तीन बार इसको ब्लड देना पड़ा और डॉक्टर ने कहा अभी बोन मैरो टेस्ट करना पड़ेगा उसका। तो कलकत्ता गए हम, कलकत्ता में बोन मैरो टेस्ट हुआ और डॉक्टर ने बताया कि ल्यूकोमिया है उसको, ALL जो ब्लड कैंसर बोलते हैं। तो 2021 से 2022 तक एक साल तक उसका केमोथेरेपी चला, लगभग 60-65 केमो चला उसका। उसके दौरान भी उसको ब्लड देना पड़ा, प्लेटलेट देना पड़ा, हालात बहुत ख़राब हो गया था उसका। और उसके दौरान भी दो तीन बार उसका बोन मैरो भी टेस्ट हुआ और लास्ट 2022 के अप्रैल में डॉक्टर ने कहा अभी वो ठीक है, आप घर जा सकते हैं, अभी उसका मेंटेनेंस चालू रहेगा, उसमें भी स्टेरॉइड रहेगा उसका, ओरल केमोथेरेपी चलेगा। तो वो चलता था लेकिन 9 महीने बाद फिर उसका प्रॉब्लम शुरू हुआ, हीमोग्लोबिन लेवल डाउन हुआ, प्लेटलेट डाउन हुआ, प्लेटलेट 5000 तक आ गया था उसका। तो गए डीएम उस टाइम, फिर हम कलकत्ता गए, फिर उन्होंने बोला कि अभी तो एक ही ट्रीटमेंट है उसका, बोन मैरो ट्रांसप्लांट करना पड़ेगा, इसके अलावा कोई और इलाज नहीं है। तो हमने ट्रीटमेंट शुरू भी किया क्योंकि वो लोग बहुत डराते हैं, बहुत डराते हैं। हम डर के मारे शुरू भी किया ट्रीटमेंट और 1 महीने तक चला। 1 महीने में उसका 10 केमो चला जिसमें हीमोग्लोबिन लेवल और भी डाउन हो गया, प्लेटलेट डाउन हो गया, 9 प्लेटलेट देना पड़ा उस दौरान, 3 हीमोग्लोबिन देना पड़ा। ऐसा चल रहा था, हम अपने बेटे के तरफ आँख उठा के देख नहीं पा रहे थे, ऐसा हालात हो गया था उसका। तो तभी हमें सर के बारे में पता चला, तो हमने सर से कॉन्टेक्ट किया और अभी 3 महीने से वो डाइट पर है और अभी पिछले हफ्ते उसका टेस्ट किया हमने, हम खुद से ही किए, तो उसका हीमोग्लोबिन लेवल अभी 12.2 है और प्लेटलेट 1,70,000-72,000 है। और मेरा बेटा आपके सामने है, बिल्कुल ठीक है अभी, बिल्कुल। पहले ये उठ भी नहीं पाता था, ये रोता रहता था हर टाइम। अब नेक्स्ट है ताराबेन पटेल जी, आइए मैम। एंड शी इज़ अ 73-year-old पेशेंट और ये सर्विक्स कैंसर की पेशेंट रही हैं। एक टाइम पे डॉक्टर्स ने इनको बोला था कि इनके पास सिर्फ 1 साल है और 3 साल हो गए हैं, आज ये खुद चल के आई हैं और कल ये सरोजनी मार्केट में शॉपिंग कर रही थी। That's great. वंदे मातरम दोस्तों, मैं सर को बधाई देना चाहता हूँ उनकी बर्थडे की एक बार आज। तो दूसरा मैं ये कहना चाह रहा हूँ, 2020 के अंदर डिटेक्ट हुआ था, वो दिन बहुत ख़राब था हमारे लिए जिस दिन डिटेक्ट हुआ था कि माता जी को प्रॉब्लम है सर्विक कैंसर की। और इस उम्र में सारी चीज़ों के सब डॉक्टरों से, अमेरिका से लेके, बॉम्बे से लेके, अहमदाबाद से लेके, जयपुर से लेके, सब जगह मैंने डॉक्टरों से बात करी और उन सब से ये की रिजल्ट आया, सिर्फ और सिर्फ एक रिजल्ट कि इस चीज़ का इलाज कीमोथेरेपी है, नथिंग एनी अदर्स, कोई चीज़ और नहीं लग सकती इस पर, सिर्फ कीमो लगेगी। ठीक है, हम क्या करते ना करते, कीमो दी इस एज में, 73 इयर्स की एज में। आप सुनना सर, सब लोग, 73 इयर्स की एज में दिल पे पत्थर रख के हमने कीमोथेरेपी माता जी को 5.5 कीमोथेरेपी दी है। एक महीने में 3 कीमोथेरेपी 7-7 डेज की करके 5.5 कीमो दी है। 5.5 कीमोथेरेपी जब उस समय स्टार्ट की थी कीमोथेरेपी, तब मेरी माता जी 108 परिक्रमा करती थी ठाकुर जी की। जब 5.5 कीमो से पहले पहले चौथी कीमो पे हम आए तो मेरी माता जी बेड पे थी, एकदम इस अवस्था में थी कि हम उनको उठा के वॉशरूम ले जाते थे और सारी स्किन निकल गई, बाल निकल गए, सब कुछ एकदम डैड हो गया था उस समय। और हम ठाकुर जी को प्रार्थना करते थे या तो ले ले या दे दे, दोनों में से एक ही काम करने के, दे देने कहने कहते थे ठाकुर जी को, कुछ ना कुछ ऐसा कर जिससे हमको इसके लिए रास्ता दिखे। 5.5 कीमो के बाद में एक इंस्पायरिटी मिली, एक बंदा ठाकुर जी ने भेजा BRC के रूप में, जिससे हम इंस्पायर होके इनसे जुड़े और विद इन अ मंथ मेरी माता जी जो यूँ चम्मच लेके खाना नहीं खा सकती थी वो खाना खाने लग गई, उठ के बेड से वॉशरूम जाने लग गई। 3 महीने के अंदर अंदर तो 5 परिक्रमा ठाकुर जी के करने लग गए, 6 मंथ में 108 परिक्रमा करने लग गई और आज आपके सामने खड़ी है। 21 साल से मेरी माता जी BP की दवाई खा रही है, 6 साल से नींद की गोलियां खा रही थी,
11 साल से हार्ट की पतला खून करने वाली गोलियां खा रही थी। आज की तारीख में जब से इनका इलाज चालू किया है, एक भी मेडिसिन एक भी बार नहीं खाई, सब जीरो। कैन यू बिलीव, सब जीरो है। हमें भी विश्वास नहीं है, पर जीता जाता नमूना आप लोगों के सामने है। बहुत बहुत मैं आपको कह रहा हूँ धन्यवाद सर का, बहुत धन्यवाद जिन्होंने इस तरीके की चीज़ों के लिए सब कुछ समर्पित कर रखा है। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू, धन्यवाद, थैंक यू। सो हम इस इवेंट के आखिरी 2 मिनट में हैं अभी, और अब हमें करना क्या है, तो यहाँ पे करना क्या है, इससे हम इस इवेंट के को एंड करेंगे। वो बहुत सारे ऐसे लोग जिनके पास पैसे नहीं होते हैं, गरीब होते हैं, उनके लिए भी हमने थोड़ा सोचा है। और दयानंद आयुर्वेदिक कॉलेज जो कि हमारा पार्टनर भी है, तो डॉक्टर गगन आप हैं यहाँ पे? डॉक्टर गगन प्लीज़ स्टेज पे आ जाएं। आर आर फुलिया जी आप भी आ जाएं, और जस्टिस कोलसे साहब आप भी आ जाएं। तो एक डॉक्टर गगन फ्रॉम दयानंद आयुर्वेदिक कॉलेज इज हेयर विद अस, और आज आपके सामने ये ऐलान कर रहे हैं इन द प्रेजेंस ऑफ ऑल ऑफ यू कि ये हॉस्पिटल अब हमने गरीबों के लिए डेडिकेट कर दिया, फ्री इलाज गरीबों के लिए। हमारे आचार्य मनीष जी प्लीज़ आएँ स्टेज पे। गरीबों का डेफिनेशन ये, जिनकी उम्र, जिनकी जो टोटल आमदनी मशाल से इसको जला के, सर मशाल से जला के इसको, आई सर इसको मशाल लगाना है आपको और आपको मिलके, तो यानी कि जिनकी आमदनी 50,000 से नीचे है पर मंथ, और ऐसे जला के दे दो, ऐसे मरीज अगर इस हॉस्पिटल में आएंगे तो हम उनसे फीस नहीं लेंगे, और ये हॉस्पिटल इसी मरीज के लिए ही है। और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आप इस के माध्यम से मैं आपको दे रहा हूँ टू द नाइस एक्सपर्ट्स। हमारे देश में हर शहर में नाइस एक्सपर्ट्स हैं, तो आप जो उन पेशेंट को रिकमेंड करेंगे उन्हीं को यहाँ पे भर्ती करेंगे। इस मशाल के साथ, सर हाथ लगाइए, ये मशाल जला दी हमने, आप ये ध्यान रखिए बुझे ना कभी, राइट। तो ये हुआ एक पार्ट, और आखिरी जो 1 मिनट है वो ये कि आप सब भी जो लोग मुझे सुन रहे हैं यहाँ पे, जो टीवी में देख रहे हैं, जो ऑनलाइन देख रहे हैं, ये समय आ गया कि आप अपना डॉक्टर खुद बन जाइए, और कोई तरीका नहीं है। अगर ये वॉर का मैदान होता तो मैं बोलता कि खुद ही अब बंदूक उठा लीजिए, इट्स लाइक दैट। तो आपके लिए प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन कोर्स इन सर्कैडियन क्लॉक एंड आयुर्वेदिक पंचकर्मा, आयुर्वेदिक पंचकर्मा इस हॉस्पिटल में जो कि देश का सबसे पुराना आयुर्वेदिक कॉलेज है, 200 साल पुराना, सिखाया जाएगा। ये ऑनलाइन 3 महीने का ट्रेनिंग है, इसमें सर्केडियन क्लॉक, बॉडी क्लॉक कैसे काम करता है, हाउ वी कैन क्योर थ्रू ब्लड बॉडी क्लॉक, और पंचकर्मा, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से कैसे आप घर पे अपना इलाज कर सकते हैं, हाउ यू कैन डू इट सोशली एंड प्रोफेशनली। ये सर्टिफिकेशन कोर्स है जिसमें श्रीधर यूनिवर्सिटी के प्रो वाइस चांसलर सर प्लीज़ स्टेज पर आएँ, और श्रीधर यूनिवर्सिटी से सर्टिफिकेशन होगा, पंचकर्मा का सर्टिफिकेशन दयानंद आयुर्वेदिक कॉलेज से होगा। यानी कि मेडिकल कॉलेज से और यूनिवर्सिटी से प्रोफेशनल सर्टिफिकेट मिलेगा, और ये मेडिकल के इतिहास में पहली बार हो रहा है कि पंचकर्मा थेरेपी फॉर ए जनरल मास मिल रहा है। और बेल बेल, और इस प्रोग्राम को सिंबॉलिकली लॉन्च करने के लिए श्रीधर यूनिवर्सिटी के प्रो वाइस चांसलर से मैं दरख्वास्त करूंगा, आप आए, इन घंटी को जब बजाएंगे तो समझ लीजिए कि हमने ये लॉन्च कर दिया है। जोर जोर से, ग्रेट, थैंक यू। आपके पास जो किताब है उस किताब में ही इस कोर्स का लास्ट पेज में डिस्क्रिप्शन दे दिया गया है, तो ये कोर्स मुझे लगता है कि बहुत दिन चलेगा कि नहीं। पहले कोर्स के पहले बैच में मैं भी रहूंगा एज ए स्टूडेंट, बिकॉज पंचकर्मा थेरेपी मुझे भी सीखना है। ये बहुत ही स्ट्रांग आयुर्वेदिक मेथड है जिस जो लुप्त होता जा रहा है, तो मैं यही बोल रहा हूँ कि आप ये मेथड ज्वाइन कीजिए। अब ये प्रोग्राम के नेक्स्ट पार्ट, ये प्रोग्राम यहीं पर ख़त्म होता है। आप में से जो लोग डायबिटीज़ पेशेंट, थैलेसीमिया पेशेंट, हार्ट पेशेंट हैं, तो आधे ऊपर चले जाएंगे। जो
डायलिसिस के पेशेंट से मिलना चाहते हैं, जो डायलिसिस फ्री हो चुके हैं वो यहीं पे रहेंगे, वो यहीं आएंगे, तो वो लोग यहाँ, और जो किसी से नहीं मिलना चाहते तो बाकी लोग मेरे साथ यहाँ से लंच के लिए जाएंगे। एंड विद दिस आई कंक्लूड। और बाकी हमारे साथ। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक यू।